نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي اللهم فقهنا في الدين رب زدني علما اللهم إني أسألك علما نافعا رزقا طيبا وعملا متقبلا آمين ثم آمين. تفسير سورة النور نو رکوعات مدنی سورت ہے, نو رکوعات 64 آیات, ترتیب کے اعتبار سے 24th اور نزولی اعتبار سے 102nd نمبر پر آنے والی سورت ہے. اس کا نام اس حوالے سے کہ پانچویں رکوع کی پہلی آیت میں فرمایا گیا اللہ نور السماوات والارض, تو اس حوالے سے اس سورت کا نام. اگر زمانہ نزول اور شان نزول کے حوالے سے دیکھا جائے تو یہ سورت حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا پر جو واقعہ عفق, آپ پر جو جھوٹا الزام لگایا گیا تھا غزوہ بنی مستلق کے بعد, واپسی کے سفر کے بعد, تو یہ اس کے بعد نازل ہوئی. غزوہ بنی مستلق کے بارے میں کچھ اگر ہم دیکھیں تو حیات طیبہ میں کچھ اختلاف ہے. کچھ کے نزدیک یہ کہ یہ سورہ غزوہ احزاب سے پہلے 5 ہجری میں یہ غزوہ رونما ہوا, اور کچھ کے نزدیک یہ کہ غزوہ بنی مستلق غزوہ احزاب کے بعد 6 ہجری میں رونما ہوا. تو گویا اس کو اگر ہم سیٹل کرتے ہیں تو اس سے یہ فیصلہ کرنا ممکن ہوگا کہ سورہ نور یا سورہ احزاب میں سے پہلی نازل ہونے والی سورت کون سی ہے. اکثر روایات اگر ہم تاریخ کی کتب میں دیکھیں تو غزوہ بنی مستلق سورہ احزاب کے بعد 6 ہجری میں ہوا, اور اس مناسبت سے سورہ احزاب کے احکامات ابتدائی اور سورہ نور کے احکامات اس کے بعد آنے والے احکامات ہیں. سورہ نور میں اور سورہ احزاب میں اگر ہم دیکھیں گے اور پڑھیں گے تو ایک اسلامی معاشرے میں انسداد بے حیائی کی روک تھام کے سٹیپس کا تذکرہ واضح طور پر ڈیفرنٹ سٹیپس کی شکل میں موجود ہے, کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہر دین کا ایک بنیادی وصف ہوتا ہے اور اسلام کا بنیادی وصف حیا ہے, اور حدیث مبارکہ کے یہ بھی الفاظ ہیں کہ جب تجھ میں حیا نہ رہے تو تو جو چاہے کر. تو یہ دو صورتیں بنیادی طور پر اسلامی معاشرے میں حیا, چیسٹی اور ماڈسٹی کی تعلیمات دینے والی بنیادی صورتیں. اللہ ہمیں نے کھلے دل اور دماغ سے سننے, شرع صدر ہو کے ان کو مان کے اپنی زندگی میں اپنانے کی توفیق عطا فرمائے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سورتن, یہ جو تم پڑھنے جا رہے ہو یہ ایک سورت ہے. انزلناها, اس کو ہم نے نازل کیا ہے. قرآن سارے کا سارا اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف سے نازل کرتا ہے, لیکن اس سورت کے بیان کرنے اور احکامات دیے جانے سے پہلے ایک امپورٹنس کو ہائی لائٹ کیا جا رہا ہے کہ یہ جو تم پڑھو گے, اس کے احکامات جو تم پڑھو گے, اس میں کوئی شک اور شبہ نہ کرنا کہ یہ من جانب الہی ہیں. امپورٹنس کو, احکامات کی فرضیت کو ہائی لائٹ کیا گیا. وفرضناها, قرآن کے سارے ہی احکامات فرض ہیں. جہاں اللہ کا ایک ڈو آ جاتا ہے, جہاں اللہ کا ایک امر آ جاتا ہے, تو وہ فرض ہوتا ہے اور اس میں کسی قسم کا کوئی شک اور شبہ نہیں ہوتا. لیکن سورہ نور کے احکامات یہ وہ احکامات ہیں جن پر لوگ بہت ہی شک کرتے ہیں, بہت ہی تردد کرتے ہیں, پردے کے احکامات کو ماننے سے جو ہیں وہ خائف ہوتے ہیں. کہاں لکھا ہے فرض ہے, کہاں لکھا ہے کہ یہ حکم خداوندی ہے. اللہ نے احکامات دینے سے پہلے فرما دیا وفرضناها, ان میں کوئی شک اور شبہ نہ کرنا کہ یہ سارے احکامات جو سورہ نور میں دیے گئے وہ فرض ہیں, وہ فریضہ دین ہے, وہ حکم خداوندی ہیں, اور ان کو چھوڑنے کا کوئی تصور نہیں ہے. وہ فرض احکامات ہیں جن کو چھوڑنے پر حساب کتاب, سوال جواب, مباحثہ اور سزا کا بھی امکان ہے. اللہم حاسبنا حساب یسیرا. وانزلنا فیہا آیات بینات, اور اس صورت میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ ہم نے بڑی بین, کلیئر کٹ, دو ٹوک احکامات پر مشتمل آیات نازل کی, اور ان کا مقصد کیا ہے, لعلکم تذکرون, تاکہ تم نصیحت اور یاد دہانی قبول کرو. تو گویا ابتدا ہی میں ایک بڑا ہی جامع, ایک دو ٹوک اور ایک کلیئر کٹ تعارف سورہ نور کا دے دیا گیا. عز
जानिया तो वजानी, जानी मर्द और जानी औरत क्या करो, फजली दू, इनको कोड़े मारो। कोड़े को जिल्द के साथ इसका नाम क्यों रखा गया, क्योंकि सबसे पहली बात तो ये कि कोड़े की मार जिल्द पर होती है, खाल के ऊपर उसकी मार और उसका असर होता है, और दूसरी बात है कि कोड़े जो है वो जानवर की जिल्द यानी खाल और चमड़े से बनाए जाते हैं। अल्लाह ने फरमाया जानी मर्द और जानी औरत दोनों को, दोनों में से हर एक को 100 कोड़े मारो, और उन पर तरस खाने का जज्बा अल्लाह के दीन के मामले में तुम्हें दामनगीर ना हो, अगर तुम अल्लाह और आखिरत के दिन पर ईमान रखते हो और उनको सजा देते वक्त अहले ईमान का एक गिरोह मौजूद रहे। ये सूरह नूर के बिल्कुल आगाज में अल्लाह सुभाना ताला ने अब जिना की हद तजवीज कर दी। हद शरीयत में उस सजा को कहते हैं जो अल्लाह सुभाना ताला ने, जिस सजा का कानून और हुक्म जो है वो खुद कुरान में तजवीज कर दिया है, उसको हद कहते हैं। हदूद जो कुरान में वजा की गई है वो कसास, चोरी का कत्ल के बदले कत्ल, चोरी की सजा सरका, हद जिना और फिर उसके बाद हद कसफ। लेकिन इसके बरखिलाफ वो सजा जो कुरान ने खुद तजवीज नहीं की, उसको वक्त के काजी या कोर्ट के डिस्क्रिप्शन पर छोड़ दिया गया है, उसको ताजीर कहा जाता है। गोया ये जिना की हद है। जिना की हद के हवाले से मैं मुख्तसरन अगर बता दूं तो शादीशुदा मर्द और औरत अगर जिना का मुर्तकिब हो तो उसकी सजा रिजम है। रिजम का मतलब पत्थर मारना, स्टोनिंग टू डेथ। ये वो सजा है जिसका हुक्म हमें हजरत उमर रजी अल्लाह तआला की रवायत से पता चलता है कि ये रिजम की आयत नाजिल हुई, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसे तलावत करके हमें सुनाया, हमने सुना लेकिन फिर उसको नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाफजे से महव कर दिया गया, मिटा दिया गया। वो जो हमने सूरह बकरा में पढ़ा था, अल्लाह ने फरमाया मन नंसखु मिन आयातिन व नुंसिहा नाति बि खैरिम मिनहा व मिस्लिहा अलम तालम अन्नल्लाह अला कुल्लि शैइन कदीर। तो कुछ आयात को अल्लाह मनसूख कर देता है, दे स्टे इन द कुरान, बट कुछ को नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाफजे से ही मिटा दिया गया। रिजम की आयत उनमें से एक थी, ये नाजिल हुई थी, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाफजे से इसको महव किया गया था। लेकिन हमें पता चलता है कि इसके महव किए जाने और मिटा दिए जाने और भुला दिए जाने के बावजूद भी हयाते तैयबा में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सजा बहरहाल शादीशुदा मर्द या औरत को रिजम या संसार ही की थी। इसके अलावा गैर शादीशुदा मर्द या औरत अगर जिना का इर्तिकाब करते हैं तो उनकी सजा जैसे ये सूरह नूर की आयत में मौजूद है 100 कोड़े मारना। ये याद रखिएगा, ये सिर्फ हमारी शरीयत में नहीं है, हमसे पिछली शरीयतों में भी, तौरात में भी, इंजील में भी इसके अहकामात मौजूद है। और ये सजा बहुत सख्त है, बहुत सख्त, सवेयर और इंटेंस है। इतनी सख्त सजा क्यों? क्योंकि मैं आपको बताऊं कि ये अमल जो है वो इंतहाई घनौना और कभी अमल है और बहुत बड़ा अमल है। ये गुनाह जब किसी माशरे में और ये अमल सरगर्मी जब किसी माशरे में राइज हो जाती है तो वो माशरा फिर इंसानों का माशरा नहीं, हैवानों का माशरा बन जाता है। और ये अमल जब किसी माशरे में, किसी कौम के अंदर जब राइज हो जाते हैं और वो बढ़ने फलने फूलने लगता है तो फिर जो माशरे का बेसिक यूनिट है, जो घर जो माशरे का बेसिक यूनिट है, वो जो छोटे छोटे नन्ने नन्ने पौधे हैं, जो उनकी नर्सरी है, वो घर का सिस्टम टोटली खराब हो जाता है, बर्बाद होके रह जाता है। उस घर का सुकून, उसकी मोहब्बतें, उसका अमन, वो सारे का सारा सिस्टम जो है वो नीस्तो नाबूद होके रह जाता है। घर के निजाम के अंदर जब फितना फसाद और बिगाड़ होगा तो माशरे के अंदर भी फितना फसाद और बिगाड़ होगा। इसलिए ये जो अमल है, जब वो माशरे के फितने फसाद और बिगाड़ और इतने इंटेंस रिजल्ट जो है इसकी वजह से मुरतब होते हैं, इसलिए इसकी सजा इतनी इंटेंस और सवेयर रखी गई है। लेकिन ये याद रखिएगा, हमारी सजाओं की तनकीद जो है वो वेस्ट हमेशा ही इस्लाम के खिलाफ बात करने के लिए करता है, लेकिन अगर हम देखें तो सारी हदूद और ये सारी चीजें बहुत सख्त हैं, लेकिन उनका बाकायदा एक चार्टर है। अगर रिजम या स्टोनिंग टू डेथ जैसी सख्त सजा जो है वो दी गई है तो उसके पीछे कुरान ने इससे पहले इंस्तिदादे बेहयाई का पूरे का पूरा जाब्ता बताया है।
मसलन आप देखें कि सूरह आराफ में भी पढ़ा, नूर और अहजाब में भी पढ़ेंगे, आज भी हम इसका मुतालिया करेंगे। पूरे का पूरा जाब्ता है, खवातीन जिनका हुसन और जीनतें फितना बनने का इम्कान है, उनको अल्लाह ने लिबास तकवा की ताकीद कर दी, उनको कह दिया कि तुम क्या किया करो, वला युबदीना जीनता हुन्ना, तुम अपनी जीनतों को जाहिर न किया करो। अल्लाह ने उनको कह दिया वकरना फी बयूतकुन्ना, अपने घरों में टिक के बैठी रहा करो। अल्लाह ने कहा बाहर निकलना है तो वला तबर्रुज ना तबर्रुजुल जाहिलियतिल उला, जाहिलियत की औरतों की तरह तबर्रुज करके बन ठन संवर के ना निकला करो, और अगर निकलना है तो फिर कैसे की निकला करो, युदनीना अलैहिन्ना मिन जिलाबी बिहिन, अपने हुस्न को इस फितने को बचाओ माशे को उसके फितने से, और अपने ऊपर वो बड़ी बड़ी ओढ़नियां। इंशाल्लाह हम पढ़ेंगे कल, ये सारे का सारा चार्टर तो ख्वातीन इस्लाम को इंसदाद बेहयाई के लिए सिखाया गया। और फिर घरों में दाखिले से पहले इस्तीजान का हुक्म है, मर्दों और औरतों के इख्तलात और फ्री मिक्सिंग को रोकने के लिए शरीयत के अहकामात हैं, वो घर के अंदर का इस्तीजान है, घर के बाहर का इस्तीजान है। फिर निकाह को प्रमोट किया गया, निकाह की तरफ माइल और तरवीज की गई, फिर उसके बाद तलाक की इजाजत दी गई, तादुद अजवाज की इजाजत दी गई, फिर मकातबत का तसव्वुर है, फिर हद कसब जो है बुराई की बेहयाई की तशहीर के लिए वो हद कसफ का तरीका सिखाया गया। ये सारे क्या हैं? ये इंस्तदाद बेहयाई के स्टेप्स हैं, टू स्टॉप बेहयाई इन मुस्लिम माशा, ये सारे के सारे स्टेप्स। और फिर इस बैकग्राउंड के अंदर उस इस्लामी माशे के अंदर अगर को बेहयाई और जिना का इर्तिकाब करता है तो फिर उसकी सजाएं बहुत इंटेंस और सवेयर। और ये भी हमारी शरीयत में है कि हदूद के मामले में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने माफ करने को भी पसंद फरमाया। आपने फरमाया ना कि हदूद को आपस में मुझ तक पहुंचने से पहले माफ कर दिया करो, क्योंकि हद जब मेरे पास पहुंच जाती है तो फिर उसको नाफिज करना मेरे लिए लाजिम हो जाता है। तो इवन इन हदूद में माफ करना, इग्नोर करना, उस शख्स को माफी की तरफ माइल करने की जो है वो भी तरीका मौजूद है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने एक शख्स ने आके इतराफ किया था और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ अभी उसने बाजमात नमाज पढ़ी थी, तो आपने फरमाया क्या तूने हमारे साथ नमाज नहीं पढ़ी? और आपने फरमाया इन्नल हसनत युज़हिबन सय्यिआत, कुछ नेकियां ऐसी हैं जो गुनाहों को ले जाती हैं। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह के बंदे, अगर रात के अंधेरे ने तेरे ऐप पर पर्दा डाल दिया तो तूने भी अपने ऐप पर पर्दा क्यों नहीं डाला? तो गोया माफ करना, दरगुजर करना, इग्नोर करना और ऐबों पर पर्दा डाल के बुराई की तशहीर से रोकने का तरीका, लेकिन हदूद को जारी करने और उनको कंडक्ट करने का भी एक पूरे का पूरा चार्टर है। ये रिजम की सजा या 100 कोड़ों की सजा एनी टॉम डिक एंड हैरी को पकड़ के नहीं कोड़े लगाए जाते और उसकी पीठ पर कोड़े बरसाए जाते, जब 4 आकिल बालिग जवान मर्द, मुसलमान आकिल बालिग मर्द इस बात की, इस अमल की गवाही दें उसकी देखने की, तो फिर उस पर हद जारी की जाती है। यानी बेहयाई जब इतनी हद से बढ़ जाए तो फिर उस पर हद जारी की जाती है। और फिर अगर आप देखें कि सिर्फ ये नहीं कि 4 मर्दों की गवाही, 4 दफा का इतराफ भी जरूरी है। आज के माशरे में तो ये चीजें सोची नहीं जा सकती ना कि कोई गुनाह का इतराफ भी करेगा इतनी बड़ी सजा को लेने के लिए, लेकिन हयात तैयबा में तो फिर तकवा का पैमाना था। बनू असलम का एक शख्स माज बिन मालिक, उनका पता चलता है कि उनसे ये काम हुआ तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुए और उन्होंने इतराफ किया। रावी कहते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना चेहरा दूसरी तरफ फेर लिया, उन्होंने दूसरी तरफ जाके फिर एतराफ किया, आप फिर खामोश है, अपना चेहरा दूसरी तरफ फेर लिया, उन्होंने तीसरी दफा एतराफ किया, आप फिर खामोश है और आपने इग्नोर किया। हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला बैठे हुए थे और उन्होंने फरमाया कि देख, अगर तूने चौथी दफा एतराफ किया तो फिर तुझ पर हद जारी करना नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए लाजिम हो जाएगा। उन्होंने फिर चौथी दफा इतराफ किया। ये वो लोग थे जो चाहते थे कि हमें दुनिया में सजा मिल जाए, हमसे गुनाह हो गया, हमें दुनिया में सजा मिल जाए ताकि हम जहन्नम की सजा से बच जाएं और उस अबदी सजा से बच जाएं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सवाल जवाब किए, तहकीक तस्दीक की। सहाबा कहते हैं आपने कभी हयात तैयबा में इतनी डिटेल में नहीं पूछा, आपने तहकीक की, सवाल जवाब किए, आपने साथियों से पूछा कि ये शख्स मजनू तो नहीं है, यानी अपने जुनून में आके तो ऐसा बहकी बहकी बातें और इतराफ नहीं कर रहा, लोगों ने तर्दीद की। फिर आपने पूछा कि इसने कहीं शराब तो नहीं पी हुई, फिर इसकी तर्दीद हुई, आपने कहा उठो इसका मुंह सूंघो। और जब ये सारी बातों की तस्दीक हुई तो फिर इन पर हद जो है वो, रिजम की हद जो है वो जलाई गई। और फिर हमें पता चलता है कि जब ये फौत हो गए और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बताया गया, इनका नमाज जनाजा भी अदा किया गया था और आपने फरमाया था कि माज ने ऐसी तौबा की है कि अगर इसको सारी उम्मत पर भी तकसीम कर दिया जाए तो उनके लिए भी काफी हो जाए।
और इसी तरह सिप्तिया गामदिया बनू गामदिया की एक खातून ने भी एतराफ़ किया और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुई कि मुझ पर हद जारी करें। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जाओ वज़ाए हमल के बाद आना, वज़ाए हमल के बाद बच्चे को लेकर आएं। आपने फरमाया जाओ इसको रज़ात करो, रज़ात के बाद 2 साल के बाद बच्चे के हाथ में रोटी का टुकड़ा लेकर आई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दरख्वास्त करती हैं, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुझ पर हद जारी करें और मुझे गुनाहों से पाक करें। इनको भी रिजम किया गया था और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिप्तिया गामदिया के लिए फरमाया था कि इसने ऐसी तौबा की है कि अगर इसको मदीना की बस्ती के सारे लोगों पर तकसीम कर दिया जाए तो उनके लिए भी वो काफी हो जाएगी। तो गोया उसके बाद उनका नमाज जनाजा भी अदा किया जाता था। और हमें यह भी हदीस से पता चलता है कि अगर पैदा होने वाले बच्चे पर कोई वलदुल हराम का इल्ज़ाम लगाता था तो उस पर 80 कोड़ों की हद कज़फ लगाई जाती थी। और फिर पूरे का पूरा चार्टर है कि कोड़े जो हैं वो कैसे मारे जाएंगे। हमें हदीस से पता चलता है कि बाकायदा इंस्ट्रक्शन हैं कि कोड़ा ना ज़्यादा मोटा होगा ना ज़्यादा बारीक होगा, मोटा होगा तो मार ज़्यादा है, ज़्यादा अजियत है, बारीक है तो वो ऐसे कट गा, स्किन को काटेगा ना, उसके अंदर 2 शाखा होगा कि आगे से उसके 2 मुंह नहीं है कि एक कोड़े में 2 ज़र्बें लग रही हैं, ना उसके अंदर कोई गिरा या नॉट होगी। फिर अगर गर्मी का मौसम है तो जरा सर्दी के वक्त में, सर्दी का मौसम है तो जरा गर्म वक्त में कोड़े लगाए जाएंगे। बांध के खड़े करके कोड़े नहीं मारे जाते, बिठा के कोड़े लगाए जाते, कपड़े उतार के नंगे जिस्म पर कोड़े मारने का तरीका नहीं है। और फिर यह कि कोड़े मारने के लिए यह भी है कि जिस्म के एक हिस्से पर मारने के तरीका नहीं है, सारे जिस्म ने चूंकि जिना में अपना किरदार अदा किया तो सारे जिस्म के आज़ा जो हैं सब पर मार होगी, सबको सजा दी जाएगी। और बात यहां तक बताई गई है कि कोड़े मारने वाला अपनी बाजू जो है वो इतनी नहीं उठाएगा कि उसकी बगल खुल जाए। और वो काजी जिसने कोड़ों की सजा तजवीज की है, हमें हदीस से पता चलता है कि इब्तदाई कोड़े वो काजी लगाएगा ताकि सजा देने से पहले वो 100 दफा सोचेगा भी और फिर वो एक्चुअली डेमोन्स्ट्रेट करेगा वो पढ़ा लिखा शख्स उस मारने वाले को। आज तनकीद तो इन चीजों की जाती है, लेकिन अगर आज आप देखें कि इसके बरखिलाफ आज के टॉर्चर सेल्स में जो कोड़े लगाए जाते हैं उस शख्स को टिकटिकी पे बांध दिया जाता है और फिर टिकटिकी पे बांध के उसका लिबास उतार के जिस्म के एक ही हिस्से पर लगातार वो जल्लाद की तरह कोड़े मारे जाते हैं और पीटे जाते हैं और खाल उखड़ जाती है, गोश्त निकल आता है, हड्डियों तक गोश्त उतर जाता है और फिर उसके ऊपर स्पिरिट और उसके ऊपर पता नहीं किन किन चीजों के फाये रखे जाते हैं ताकि उसकी तकलीफ और अजियत जो है वो बढ़ जाए। ये सारा काम करने वाले टॉर्चर सेल्स के अंदर इन्वेस्टिगेशन में ये सब कुछ करने वाले जो पता भी नहीं कि अभी वो मुजरिम है, वो आज हमारी तनकीद करते हैं और हमारी शरीयत की हदूद की तनकीद करते हैं। ये कुरान के कवानीन हैं और ये कुरान की हदूद हैं। और मैं आपको हदीस के अल्फाज सुना देती हूं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सही हदीस में बताया कि इन कोड़ों में कमी और अल्लाह की हदूद में कमी और ज्यादती की सजा क्या है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि कयामत के दिन एक हाकिम लाया जाएगा, एक हाकिम लाया जाएगा जिसने 100 कोड़ों की बजाय सिर्फ 99 कोड़े मरवाए थे। उससे अल्लाह सुबहाना ताला पूछेंगे कि बता तूने 100 कोड़ों में एक कोड़े की कमी क्यों कर दी, तो वो कहेगा कि अल्लाह सुबहाना ताला तेरे बंदों पर रहम करके, यानी ऐन मुमकिन है कि उसको ये ख्याल आ गया हो कि वो उसको जब 99 लगे थे तो वो बहुत ही तकलीफ में था तो बस आखिरी कोड़ा इसने रहम करके छोड़ दिया, तो उसे कहा जाएगा कि तू अल्लाह के बंदों में मेरे से ज्यादा रहम करने वाला था। और इस हाकिम को जिसने 99 कोड़े मरवाने के बाद एक कोड़ा अल्लाह की हद में कम किया था उसका हुक्म दिया जाएगा उसको जहन्नुम की आग में फेंक दिया जाएगा। और फिर एक हाकिम लाया जाएगा जिसने 100 के बाद एक कोड़ा एक्स्ट्रा लगवा दिया था, उससे भी पूछा जाएगा कि तूने 101 कोड़े क्यों लगवाए, तो वो कहेगा तेरे बंदों को गुनाह से रोकने के लिए। हो सकता है उसको 100 मारने के बाद भी वो अकड़ रहा हो और वो बाज ना आने वाला हो तो इसने कहा इसको एक और लगवा दो। तो अल्लाह सुब्हाना ताला ने फरमाया तू मुझसे ज्यादा हिकमत वाला था। और फिर इसको भी जिसने कोड़े में एक ही ज्यादती कर दी होगी उसको भी जहन्नुम में फेंक दिया जाएगा। अगर आज हम अपने माशे का जायजा लें और अपने माशे के हालात का जायजा लें तो आपको पता चलेगा हमारे माशे में तो ये हदूद ही नहीं है, हमारे माशे में तो ये कवानीन ही नहीं है। अल्लाहुम्मा हासिबना हिसाबें यसीरा, अल्लाह हमें समझने की तौफीक अता फरमाए और यह हदीस समझने और समझाने और इनका पैगाम आम करने की तौफीक अता फरमाए कि एक कोड़े की कमी और ज्यादती का अंजाम क्या है। हम मिन हैसुल कौम इन हदूद से ही गाफिल हैं, इन कवानीन से ही गाफिल। अल्लाह हमें कुरान की हदूद को अपने कवानीन में शामिल करने और फिर उनकी बरकात और फयूज समेटने की तौफीक अता फरमाए।
अल्लाह सुबहाना ताला ने फरमाया कि इनको सजा दो तो कैसे दो, इनको सजा देते वक्त अहले ईमान का एक गरोह मौजूद रहे। ये मैं आपको पीछे भी बता चुकी हूँ कि इस्लाम की सजाओं की जो दो तीन खास कैरेक्टरिस्टिक्स होती हैं कि एक तो वो बहुत इंटेंस और सिवियर होती है, बहुत सख्त होती हैं, और दूसरी बात वो बहुत फौरी और इंस्टेंटेनियस होती हैं, ताखीर नहीं होती, डिले नहीं होती, पता नहीं अगली रिजीम आके वादा माफ गवाह बना देगी या पता नहीं क्या कर लेगी, कोई रिश्वत लेके कैदियों को इसको छोड़ देगी जालिम को, फौरी, बहुत इंटेंस, बहुत फौरी और इंस्टेंटेनियस। और तीसरी बात यह है कि ये पब्लिक होती है, किसी काल कोठड़ी में किसी अंधेरे कमरे में उसको कोड़े नहीं मारे जाएंगे, पब्लिक प्रोसिक्यूशन है ताकि माशरे के लोग देखें, और उसकी सजा सिर्फ उसको टॉर्चर और उसको अजियत देने वाली नहीं, पूरे माशरे के जेनों और सोचों को बदलने वाली हो। जब पता हो किसी जानी को जना किया और पकड़ा गया तो चौराहे में खड़े होकर कोड़े लगाए जाएंगे, एक कोड़े मारे जाने और एक जोड़े को रिजम करने की जरूरत है और मेरे माशरे के अंदर से ये जिना की लत जरूर निकल जाएगी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसे तो नहीं फरमाया था कि इंसाफ से जारी करदा एक हद 40 दिन की मुसलसल बारिश से ज्यादा बेहतर है। अल्लाह हमें इन अहकामात को समझने की तौफीक अता फरमाए। जानी निकाह ना करे मगर जानिया के साथ, मुशरिक के साथ, और जानिया के साथ निकाह ना करे मगर जानी या मुशरिक, ये हराम कर दिया गया है अहले ईमान पर। और जो लोग पाक दामन औरतों पर तोहमतें लगाते हैं फिर चार गवाह नहीं लाते, उनको 80 कोड़े मारो और उनकी शहादत कभी कबूल ना करो, वो खुद ही फासिक हैं, सवाए उन लोगों के जो इस हरकत के बाद तायब हो जाएं और इस्लाह कर लें, अल्लाह जरूर उनके हक में गफूर और रहीम है। हाँ जनाब, अब अगली हद है, इसे हद कज़फ कहते हैं। हद कज़फ वो हद है कि जब कोई शख्स किसी दूसरे पर एक जिना का इल्ज़ाम लगा देता है और जिना का इल्ज़ाम लगाने वाला शख्स फिर अपनी गवाही के तौर पर चार गवाह या तो ला ही नहीं सकता, और अगर लाता है तो फिर उसके गवाह गवाही देने का इनकार कर देते हैं। गोया इल्ज़ाम लगाने वाले के पास अगर चार अकिल बालिग मर्द उसकी गवाही देने के लिए मौजूद नहीं है कि जो इल्ज़ाम उसने लगाया है वो सच्चा है उस इल्ज़ाम में, तो फिर उसको 80 कोड़ों की हद लगा दी जाती है। ये क्या बात है, इसने तो कोई बदकारी नहीं की, इसने तो कोई जिनाकारी नहीं की, इसकी पीठ पर कोड़े क्यों बरसाए जा रहे हैं? ये बेहयाई की तशहीर को रोकने के लिए, प्रोपगेशन ऑफ बेहयाई और बेहयाई की तशहीर को रोकने के लिए, ताकि किसी पर इल्जाम लगाने से पहले, किसी का ऐब उछालने से पहले, किसी की बदकारी को निरेट करने से पहले कोई शख्स 50 दफा सोचेगा कि अगर मैं सिर्फ सुनी सुनाई बात को आगे पहुंचा रहा हूं और मेरे पास गवाह नहीं तो मेरी पीठ पर 80 कोड़े बरसा दिए जाएं। ये बेहयाई की तशहीर को रोका जा रहा है, ये गंदगी है, और गंदगी को उछालना मोमिन और मुस्लिम का तरीका नहीं है। मोमिन का तो तरीका जब गंदगी के ढेर से गुजरता है तो कैसे गुजरता है? मर्रू करामा, इज्जत के साथ, शराफत के साथ गुजर जाता है, इल्ला ये कि वो बेहयाई बहुत हद से बढ़ गई है तो फिर गवाहों के साथ उसके रोकथाम का और इंसदाद का तरीका इख्तियार करेगा। मैं आपको बताऊं, बेहयाई की के लिए यह हद कज़फ इस हवाले से है। आप देखें कि जब एक शख्स एक बदकारी का अमल देखता है तो फिर एक आंख देखती है, एक कान सुनता है और एक दिल महसूस करता है, लेकिन अगर वो अपने तक रखे तो वो यहीं तक महदूद रहेगा, लेकिन अगर वो उसको निरेट कर दिया जाता है और उस दास्तान को आगे बयान करके लोगों तक पहुंचाया जाता है तो फिर बहुत सी आंखें वो नजारा देखती हैं, बहुत से कान वो बातें सुनते हैं और बहुत से दिल इन चीजों को महसूस करते हैं। जैसे आज हमारे माशरे में आप देखें, स्कूलों में, कॉलेजों में, बहुत सी जगहों पर यह तशहीर बेहयाई की इतनी आम है कि दीनदार घरानों के, नेक घरानों के भोले भाले बच्चियां बच्चे स्कूलों, कॉलेजों, यूनिवर्सिटियों में जाते हैं और ये रुदादे सुन के उनको वो बातें पता चलती हैं जो उनके घर में रहकर उनके इल्म ही में नहीं थी, और फिर उनको वो बातें और वो तरीके समझ में आ जाते हैं जो शायद कभी उनको सूझने ही नहीं थे, और उनकी हिम्मतें ऐसे ऐसे काम करने पर बुलंद हो जाती हैं किसी और की रुदाद सुन के जो शायद कभी उनके वहमो गुमान में भी नहीं थे, और यही वो चीज है जो आज हमारे माशरे के बिगाड़ का जरिया बनी हुई। तो अल्लाह सुभान ताला ने फरमाया कि अगर वो तौबा कर लें तो अल्लाह उनके हक में गफूर और रहीम है।
और जो लोग अपनी बीवियों पर इल्जाम लगाएंगे और खुद उनके पास अपने सिवा कोई और गवाह नहीं होगा। हाँ जी, सबसे पहले हमने जिना की हद देखी, उसके बाद हद कज़फ की बात हुई है, और अब ये लान है। लान वो हालत है कि जब एक शोहर अपनी बीवी की बदकारी की हालत को खुद देखता है और उसको उस कैफियत में देखने के बाद वो कोई गवाह नहीं ला सकता, तो फिर वो क्या करे। असल में वाकया हजरत हिलाल बिन उमैया रजी अल्लाह तआला का आता है कि उन्होंने ऐसी ही रुदात को जब एक्सपीरियंस किया तो वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में अपनी रुदात बयान करने के लिए अपनी परेशानी की हालत लेकर आए। उनके पास गवाह तो नहीं था, और कुछ रवायात में आता है उन्होंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ये भी फरमाया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अगर मैं चार गवाह नहीं लाऊंगा और इल्जाम तो मैं लगा रहा हूं, तो फिर आप मेरी पीठ के ऊपर हद कज़ब के 80 कोड़े बरसाएंगे। और अगर ये कि अगर मैं इल्जाम भी नहीं लगाऊंगा, तो फिर दूसरी बात है कि मैं गुस्से और गजब में आके उसमें से किसी एक को कत्ल कर दूंगा, तो आप मुझ पर हद कसास जारी करेंगे। और अगर मैं इसको पी के रहूंगा, तो फिर मैं वलदुल हराम को कैसे बर्दाश्त करूंगा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, कुछ रवायात में आता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि गवाह लाओ वरना तुम पर हद कज़ब जारी होगी, और कुछ रवायात में आता है कि आप वही के इंतजार में खामोश। और हजरत हिलाल बिन उमैया रजी अल्लाह ताला ने बड़े प्यारे अल्फाज फरमाए, वो फरमाते हैं, उस खुदा की कसम जिसने आपको नबी बनाकर भेजा, मैं बिल्कुल सही वाकया अर्ज कर रहा हूं जिसे मेरी आंखों ने देखा है, मेरी कानों ने सुना है, और मुझे यकीन है कि अल्लाह मेरे मामले में कोई ऐसा हुक्म नाजिल कर देगा जो मेरी पीठ को कोड़ों से बचा देगा। अल्लाह सच्चों की मदद करता है, सच पर जमने वालों की मदद करता है, सच्ची गवाही देने वालों की मदद करता है, झूठ से बचने वालों की मदद करता है, हया को थामने वालों की मदद करता है। और फिर याद रखिएगा, जो अल्लाह से जैसा गुमान करता है ना, फिर अल्लाह उस गुमान से बढ़ के मामला करता है। इनको यकीन था, ये सहाबा इकराम है जिनका अल्लाह के साथ एक ऐसा रेसिप्रोकल सा रिलेशनशिप था, उन्हें यकीन था कि अल्लाह कोई हुक्म नाजिल करके मेरी पीठ को कोड़ों से बचा देगा। जो ऐसा यकीन और तवक्कुल अल्लाह की साथ करता है, अल्लाह उसके मामला उससे बढ़ के मामला करता है। बहरहाल ये लान की आयात नाजिल कर दी गई। आप पढ़िए कि तरीका लान से निकलने का क्या था, कि अगर उसके पास गवाह ना हो तो उनमें से एक शख्स ये गवाही देगा, यानी मर्द वो ये गवाही देगा, वो चार मर्तबा अल्लाह की कसम खाकर गवाही देगा कि वो अपने इल्जाम में सच्चा है, और पांचवीं बार ये कहेगा कि उस पर अल्लाह की लानत, और लानत का मतलब होता है अल्लाह की रहमत से महरूमी और ये कबीरा गुनाह है, उस पर अल्लाह की लानत हो और वो अपने इल्जाम में झूठा हो। औरत से सजा इस तरह टल सकती है कि वो चार मर्तबा अल्लाह की कसम खाकर गवाही दे कि ये शख्स अपने इल्जाम में झूठा है, और पांचवीं मर्तबा कहे कि उस बंदी पर अल्लाह का गजब टूटे अगर वो अपने इल्जाम में सच्चा हो, तुम लोगों पर अल्लाह का फजल और उसका रहम ना होता और ये बात ना होती कि अल्लाह बड़ा ही इल्तिफात फरमाने वाला और हकीम है, तो बीवियों पर इल्जाम का मामला तो तुम्हें बड़ी पेचीदगी में डाल देता। ये लान के जब जो कस्मे खाने का तरीका वही के जरिए पता चला, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत हिलाल बिन उमैया और उनकी बीवी को बुलाया, लान का तरीका समझाया, और फिर आपने हिलाल बिन उमैया रजी अल्लाह तआला को फरमाया कि तुम अब कस्मे खाओ। इन्होंने कस्मे खाई, अभी पांचवीं कसम खाने वाले थे तो सहाबा इकराम ने इनको मुतनब्बे किया, इनको कहा कि देखो झूठ से बच जाओ, सच पे जम जाओ, दुनिया का अजाब आखरत के अजाब से ज्यादा सख्त है। ये सच्चे थे। बहरहाल इन्होंने चौथ पांचवी कसम भी खा ली। अब जाहिर है, अब औरत ने अपने आप से इल्जाम को उतारना था, वो जब आई और वो कसमें खाने लगी तो सहाबा इकराम ने उसे बार बार कहा, अल्लाह की बंदी, अल्लाह से डर जा, दुनिया का अजाब आखरत के अजाब से बहुत ज्यादा, आखरत का अजाब दुनिया के अजाब से बहुत ज्यादा सख्त है। लेकिन बहरहाल ये बड़ी मुतकब्बिर भी थी और जिद्दी और ढीठ भी थी और वैसे भी बेहया भी थी, इसने बड़े अकड़ के कहा कि मैं खुदा की कसम, मैं कसम खाऊंगी और ना मैं अपने बाप को जलील करूंगी ना अपने भाई को रुस्वा करूंगी, और ये इसने पांचवी कसम खा ली। बहरहाल ये लान का तरीका था, लेकिन हमें हदीस से पता चलता है और शरीयत का हुक्म है कि जब लान की कस्में हो जाती हैं तो फिर निकाह टूट जाता है, तलाक हो जाती है, और ये तलाक तलाक के बायन है। जो लोग ये बोहतान घर लाए हैं वो तुम्हारे अंदर ही का एक टोला है। ये वो बोहतान है, जाऊ बिल इफ्क, ये वाकया इफ्क है जो हजरत आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हा के खिलाफ वो झूठा इल्जाम लगाया गया था, ये वो वाकया इफ्क है।
रुदाद कुछ ऐसे थी कि हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब ग़ज़वाए बनी मुस्तलिक पर रवाना होने वाले थे तो आपने अपने मामूल के मुताबिक आपने कुरा अंदाजी के ज़रिए यह फ़ैसला किया कि अज़वाज मुताहिरात में से कौन जाएगा। फरमाती हैं कि मेरा नाम कुरे में निकला और मैं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हमरा ग़ज़वाए बनी मुस्तलिक के सफ़र में साथ गई। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फतह हुई। वापसी के सफ़र पर हज़रत आयशा फरमाती हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब एक सारा दिन सफ़र करने के बाद रात के वक्त एक जगह पड़ाव किया तो अंसार और मुहाजरीन के एक एक फर्द के दरमियान पानी के किसी मामले में झगड़ा और तनाजा हो गया। देखिए अफराद है ना, अफराद के दरमियान झगड़ा होना ऐन मुमकिन है। एक अंसारी था, एक मुहाजिर था, पानी के मामले में इनका तनाजा हो गया और तनाजा और झगड़ा थोड़ा सा बढ़ गया और तूल पकड़ गया। और फिर जब ये झगड़ा बढ़ गया तो मौका गनीमत जाना मुनाफिकीन के टोले ने और अब्दुल्ला बिन उबई ने। आपको पता है ना कि मुनाफिकीन की तो सबसे बड़ी सिफत क्या होती है, उलाइका हुमुल मुफसिदून, फितना फसाद करना और जल्दी पर तेल डाल के लड़ाई को और भड़काना जो है ये मुनाफिकीन की सिफत है, हमने शुरू में ही पढ़ी थी। अब अब्दुल्ला बिन उबई और मुनाफिकीन के टोले जो हैं वो अंसार और मुहाजरीन को मुश्तइल करने लगे, जल्दी पर तेल डाल के उन्होंने लड़ाई को बढ़ाया। और अब्दुल्ला बिन उबई ने तो बहुत ही सख्त जुमले कहे। उसने कहा, अपने अंसार जो साथी था उससे मुखातिब होकर कहा कि देखो ये मुहाजिर, ये कंगले, भूखे, प्यासे, फकरे, ये मदीना में आए और तुमने इन पर एहसान किया, तुमने अपने घर बांटे, सेखन बांटे, बाग बांटे, कारोबार बांटे, सारी इनके साथ मदद और मुआवनत की और अब ये तुम्हारे गिरेबान पकड़ने को आते। और फिर अब्दुल्ला बिन उबई ने बहुत ही बुरी मिसाल बताई, ये सूरह मुनाफिकून में भी ये वाक्य आएगा। अब्दुल्ला बिन उबई ने कहा कि इनकी यानी कि इनकी मुहाजरीन की इनकी मिसाल तो बिल्कुल नाउज़ुबिल्ला सुम्मा नाउज़ुबिल्ला उस कुत्ते की सी है जो पहले बिल्कुल कमजोर और बीमार और ज़ईफ़ हो और वो एक शख्स के पास आए और वो शख्स उसका मालिक उसको खिलाए पिलाए और जब वो कुत्ता मोटा ताज़ा हो जाए, भला तगड़ा हो जाए तो फिर वो क्या करे, वो अपने मालिक को भंभोड़ने लगे। तो इनकी मिसाल तो उसकी। और फिर अब्दुल्ला बिन उबई ने कहा कि खुदा की कसम अब जब हम मदीना जाएंगे ना तो हम में से जो ज्यादा इज्जत वाला है ना वो जलीलों को मदीना से निकाल देगा। गोया नाऊज़ बिल्ला नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुहाजरीन साथियों के लिए इतने बुरी मिसालें और इतने बुरे अल्फाज। अब लड़ाई जो है वो बढ़ गई, गिरेबान पकड़ने तक मामला आ गया और झगड़ा जो है वो तूल पकड़ गया। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब आवाजें बुलंद हुई और आपको पता चला तो रावी कहते हैं कि आपने अपने खेमे में से अपना पर्दा हटाया और आपने फरमाया, अयलबु बि किताबिल्लाहि व अना बैन अज़हरकुम, क्या तुम अल्लाह की आयात का मजाक उड़ाते हो और मैं भी तुम्हारे दरमियान मौजूद हूँ। आगे जाने से पहले सोच लीजिए, मोमिनों के झगड़े और तनाजे, मुसलमानों के झगड़े और तनाजे जब इतने ज्यादा हो जाएं कि आवाजें बुलंद हो जाएं और गिरेबान पकड़ने तक मामला हो जाए तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसको अल्लाह की आयात का मजाक कहा। हम तो इससे बहुत ज्यादा बड़े हुए, हमारी तो मस्जिदों में धड़धड़ों के अंदर मुसलमानों के खून हो रहे हैं और हम एक दूसरे के गले काटते हुए नजर आ रहे हैं उस फिरकावारियत की आग में। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बहुत स्ट्रिक्टली इसको नापसंद फरमाया और फिर झगड़े को खत्म करने के लिए जो मैंने गुस्सा पीने का आपको तरीका बताया था, आपने वहां से कूच का हुक्म दिया। आपने कूच का हुक्म दिया कि अब यहां बैठे रहोगे, बैठ के लड़ते रहोगे, झगड़ते रहोगे तो फिर ये झगड़ा तूल पकड़ जाएगा। अब क्या है, यहां से तुम मुंतकिल हो जाओगे, सारे दिन के थके हारे अभी पड़ाव किया था, फिर सफर का हुक्म दिया, वो सारी रात सफर करने के बाद ये झगड़ा जो है वो आई गई हो गई बात और झगड़ा कुछ हद तक खत्म हो गया और ये शोले जो है वो कुछ हद तक बुझ गए। ये रुदात तो यहां हुई, उधर एक और रुदात साथ के साथ हजरत आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हा अपनी सुनाती हैं। फरमाती हैं कि जब लश्कर ने पड़ाव किया तो जैसे ही पड़ाव किया मैं रफ़ा हाजत के लिए निकली, रफ़ा हाजत से फारिग होकर जब मैं वापस ही आ रही थी तो मैंने गले में अपने हार को जब देखा तो मेरे गले का हार गिर गया हुआ था। ये कहती है मैंने आर्यतन उधार रस्ते में पहनने के लिए लिया था अपनी बहन से। कहती है अब ये अमानत भी थी, मैं वापस उस हार को तलाश करने के लिए जब गई तो वो आने जाने के चक्कर में मुझे कुछ ताखीर हो गई। अब जब ताखीर होने के बाद मैं अपने उसी पड़ाव वाली जगह पर पहुंची तो ये जो पीछे सारी खिचड़ी पकी है ना, लड़ाई हुई है, इसकी वजह से हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती है कि काफिला वहां से जा चुका था, काफिला वहां से जा चुका था और वो मुझे पीछे छोड़ के जा चुके थे। तन तन्हा अकेली वहां मौजूद है और काफिले वाले इनको छोड़ के चले गए। आज की कोई खातून होती ना तो पता नहीं कितने ताने तिशने देती,
कितना रोना धोना शिकवे शिकायत, मुझे छोड़ जाते हैं, मेरी परवाही नहीं किसी को, nobody is bothered about me, nobody is concerned about me, मैं ही भूल जाती हूँ, मतलब पता नहीं कितने शिकने शिकायतें होती। लेकिन हजरत आयशा रजी अल्लाह तआला ना कोई ऐसा लफ्ज ही नहीं है कोई, बल्कि ऑन द कॉन्ट्ररी हजरत आयशा रजी अल्लाह तआला ना बहुत ही अच्छा सा गुमान करके वजह एक्सप्लेन कर रही है कि वो मुझे क्यों छोड़ गए। ये पॉजिटिव आउटलुक है जिंदगी में, ये बदगुमानी से बचने का तरीका है। और याद रखिएगा, जिसका ये तरीका होता है ना, वो खुद ही खुश और शादा रहता है और खुद ही मुतमईन और कंटेंटेड रहता है। हजरत आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हा ने बताया कि असल बात ये थी, उन्होंने कहा कि मामूल ये हुआ करता था कि जब पड़ाव के बाद कूच का तरीका होता था तो वो सवारी जिस पर हमने सवार होना था उस सवारी को बिठा दिया जाता था, उसकी पुश्त पर जो हुदा वो जिसके अंदर ये लोग बैठते थे उस हुदे को उठा के जमीन पर रख दिया जाता था और वो उठाने वाले एक साइड पे बैठ जाते थे। हम पर्दा नशीन खवातीन उस हुदे में बैठ जाती थी और जब उनको पता चलता था कि खातून बैठ गई है तो उस हुदे को उठा के सवारी पर रखा जाता था और नकेल पकड़ के सवारी को ले जाया जाता था। कहती कि ये मामूल था, मेरे लिए भी ये सब कुछ किया गया होगा, लेकिन कहती कि उन दिनों में फाके और भूख और माल की कमी की वजह से मैं बहुत पतली दुबली थी और मैं बहुत कमजोर थी और वो जो उदा उठाने वाले और रखने वालों ने मेरे होने और ना होने यानी मौजूदगी और अदम मौजूदगी के फर्क को महसूस ही नहीं किया और उन्हें पता ही नहीं चला कि मैं वहां पे नहीं हूं और वो इज्यूम करते रहे कि मैं बैठ गई हूं और वो उठा के ले गए। यानी कोई बदगुमानी और कोई हार्श फीलिंग्स नहीं थी। आप देखें जब सोच इतनी पॉजिटिव थी ना तो कितनी मुतमईन है और कितनी पुरसकून है। कहती है कि अकेली मैं यहाँ पे सहरा में थी, अब मैंने क्या किया, काफिला निकल गया, अब रोने धोने से तो वेलिंग और रोने से तो कोई मकसद नहीं है। कहती है मैंने क्या किया, मैं सहरा में लेटी, मैंने अपने ऊपर चादर ली और मैं सो गई, खुले आसमान के नीचे लको दक सहरा। आप देखिए कितना हैबतनाक और कितना खौफनाक नजारा और सिचुएशन है, अकेली औरत डेजर्ट में खुले आसमान के नीचे, कितने खौफ होंगे, कोई चोर डाकू रहजन आ जाएगा, कोई जिन और भूत का डर होगा, कुछ नहीं तो हशरातुल अर्ज होंगे, कोई कीड़े मकोड़े होंगे, कोई सांप बिच्छू होगा, कितनी चीजों का डर है। लेकिन कितनी बहादुर हैं और कितनी जुर्रत वाली हैं और कितनी निडर है और कितनी बेखौफ है। मेरा तो ख्याल है आज उम्मत की खवातीन और बेटियों के लिए इसी में बहुत बड़ा पैगाम है। आज क्या हाल है, आज क्या हाल है, ये नंगे जमीन के ऊपर सहरा के अंदर आसमान से लेट गई और सो गई हैं। आज हमारी उम्मत की बेटियों का हाल ये कि वो दरवाजे के पास एक छोटा सा कॉकरोच आ जाते तो चीखे मारने लगती हैं, चूहिया आ जाती है तो बेड के ऊपर चढ़ के नाचने लगती हैं। हम छिपकलियों से डरते हैं, हम कॉकरोचों से डरते हैं, ये उम्मत मुस्लिमा की बेटियां। मैं एक दफा पिछले कुछ साल पहले अपने एक दोस्त के घर गई और घर माशाल्लाह भरा हुआ था, बेटी भी आई हुई थी, उसके बच्चे भी आए हुए थे, तो उसने कहा आज ना सुबह सुबह ही मेरी बेटी आ गई है, असल में ना उसके बेडरूम में उसके छत पे ना एक छिपकली आ गई थी। अल्लाह की बंदी, छिपकली छत पे आ गई, तुझे क्या कहेगी। लेकिन ये हमारे फोबियाज हैं और ये हमारे फियर्स हैं। मैं तो जवान बच्चियों को आज भी कहती हूँ, अरे तुम लोगों की गोदों में, तुम्हारी गोदों में ये जो बच्चे हैं ना, उन्होंने कल का मुजाहिद बनना है इंशाल्लाह, इन्होंने कल के मुहाफिज दीन बनना है इंशाल्लाह। आज अगर तुम्हारे दिलों में तुम्हारे गलत रवैयों की वजह से कुछ फोबियाज हैं तो खुदा के लिए अपने इन फोबियाज को स्पीक आउट और वॉइस आउट करके ये फोबियाज उन तक मुंतकिल मत करो। हजरत आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हा सारी रात सोई रही और सुबह इनकी आंख खुली, एक सहाबी हजरत सफवान बिन मुअत्तल, हजरत सफवान बिन मुअत्तल रजी अल्लाह तआला अन्हु ये भी पीछे रह गए थे और काफिले से पीछे रह गए थे, और जब इनकी जाग उठी तो ये भी निकले, और जब इन्होंने हजरत आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हा को वहां पे सोए हुए देखा तो इनकी जबान से बेख्तियार अल्फाज निकले, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जौजा मोहतरमा तो पीछे रह गई। जब हजरत सफवान की जबान से ये अल्फाज निकले तो हजरत आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हा की जाग खुली और उनको उनको जाग आ गई, और जब उनको देखा तो उम्मत की माँ हजरत आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हा ने ना मुझ पर और आप पर और उम्मत की सारी खवातीन पर बहुत बड़ा एहसान किया, अगर ना किया होता ना तो बहुत सी मिसअंडरस्टैंडिंग्स और बहुत से मिसकंसेप्शंस उसका एक वजह और एक जवाज बन जाते। वो लोग जो पहले ही बहुत ही बहाने और हीले करते हैं ना पर्दे के अहकामात के खिलाफ, उनको बहुत सा जवाज मिल जाता। हजरत आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हा ने फरमाया कि सफवान बिन मुअत्तल ने मुझे पर्दे और आयाते हिजाब के नाजिल होने से पहले देख रखा था।
गोया कुरान की आयत हिजाब और पर्दे की आयत के नजूल के बाद इट वॉज लाइक नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल। उसके बाद सहाबा इकराम किसी उम्मुल मोमिनीन के चेहरे पर निगाह डालने का, क्योंकि उनके चेहरों पर तो पर्दे थे, उनके चेहरों पर तो निकाब थे, तो हज़रत आयशा ने फरमा दिया, वजाहत कर दी सफवान बिन मुअत्तल रजी अल्लाह तआला ने कि उन्होंने मुझे इसलिए पहचान लिया कि पर्दे की आयत के नाजिल होने से पहले वो मुझे देख चुके थे। और फिर उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हा ने, ये तो उन्होंने बोल के क्लेरिफिकेशन और वजाहत कर दी बदगुमानियों से बचाने के लिए, और दूसरा अमल कर दिया। हज़रत आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हा ने फरमाती हैं कि जब मैंने हज़रत सिफवान को सुना तो मैंने चादर अपने चेहरे पर डाल ली, चेहरे के पर्दे के जवाज को साबित करने के लिए और हर किस्म की कोई बदगुमानी का तसव्वुर ज़हनों से निकालने के लिए उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हा ने यह फरमा दिया, मैंने चेहरे पर अपने चादर डाली। फरमाती है कि सिफवान जरा साइड पे हट के बैठ गया, उन्होंने अपनी ऊँटनी को बिठा दिया, मैं उस पर सवार ही, उन्होंने नकेल पकड़ी और मुझे जहां पे काफला था वहां पे ले आए। कहते हैं जब मैं वहां पहुंची, हजरत आयशा को कोई इल्म नहीं था, कहती हैं जब मैं वहां पहुंची तो एक अजीब सी चेमगोइयों और बातें और इल्जामात की बोछार लगने शुरू हो गई और लोगों ने नाउज़ुबिल्लाह ये कहना शुरू कर दिया कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जौजा मोहतरमा एक सहाबी के साथ नाउज़ुबिल्लाह शब्बाशी करके लौटी। बहरहाल बहुत से एतराजात की बोछार जो है वो शुरू हुई और इस पर फिर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा जब मदीना गए हैं तो फिर ये चेमगोइयों और एतराजात और ये वाकया इफ बहुत हद तक बढ़ता चला गया, यहां तक के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक भी इसकी खबरें पहुंची और आप बहुत ज्यादा परेशान थे। महबूब तरीन जौजा मोहतरमा, आपसे जब पूछा गया था कि आपको सबसे ज्यादा महबूब कौन है तो आपने क्या फरमाया था? आयशा। सहाबा इकराम ने पूछा कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हम मर्दों के बारे में पूछ रहे हैं, तो आपने फरमाया आयशा का बाप। अब तो मोहब्बत से हजरत आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हा को कभी कभी आश कह के पुकारते थे, इतनी मोहब्बत है और ये बीवी के साथ इतना ज्यादा वो मोहब्बत का ताल्लुक है और बीवी के ऊपर इल्जाम लगे एंड प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप कुछ नहीं कर सकते, कोई गवाह, कोई प्रूफ, कोई तहकीक, कोई तस्दीक नहीं है, लेकिन आप बहुत परेशान हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुतबा भी इरशाद किया था और फिर आपने हजरत अली रजी अल्लाह तआला को बुला के मशावरत की कि ये इल्जाम है, मुझे बताओ मैं क्या करूं। तो इस पर हजरत अली रजी अल्लाह तआला ने फरमाया कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऐसे करें कि आप हजरत आयशा का कि उनकी लौंडी को बुला के पूछे, मतलब वो तो घर के अंदर के हालात को जानती होंगी ना। लौंडी को बुलाकर जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा तो कितनी प्यारी सी गवाही लौंडी ने दी ना, कभी हमारी भी खादमाएं हमारे हक में ऐसी गवाही देंगी। लौंडी ने कहा कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैंने बीबी में खैर के अलावा कुछ भी नहीं पाया, मैंने बीबी में खैर यानी भलाई और नेकी और खैर के अलावा मैंने बीबी में कुछ भी नहीं पाया, बस बीबी में सिर्फ एक मसला और ऐब था, वो ये था कि जब मैं आटा गूंथती थी और आटा गूंथ के मैं बीबी को कहती हूँ कि जरा इसका ख्याल रखना बकरी खा ना जाए, तो बीबी सो जाती और आटा बकरी खा जाती। She was just 18 when the Prophet sallallahu alaihi wasallam passed off. एक छोटी सी teenager बच्ची जरा सो जाती थी और बकरी आटा खा जाती थी, इसके अलावा उस लौंडी के पास करने की कोई बात थी नहीं। बहरहाल इसके बावजूद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुन डू मच, क्योंकि कोई गवाही और कोई तहकीक नहीं थी, ये अदल का तकाजा था, मेरी भी बीवी हो तो जब तक वाज़े गवाही नहीं होगी मैं उसके खिलाफ बात नहीं कर सकता। हजरत आयशा फरमाती हैं कि मुझे तो कुछ भी पता नहीं था, कहती हैं कि सफर की मुशक्कत की वजह से जब मैं मदीना पहुंची तो वहां मैं जाके कुछ बीमार हो गई, कुछ देर तो कहती हैं कि मैं अपने शौहर के घर में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर ही में रही, लेकिन वो इतने मसरूफ और इतने बिजी और प्री ऑक्यूपाइड थे कि मैंने फिर उनसे इजाजत ली और फिर मैं अपनी वालिदा तो मैं रुमान का कि मैं उनके पास चली गई। आगे जाने से पहले ये सोच लीजिएगा कि बीमारी की हालत में भी हजरत आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हा जैसी लाडली बीवी भी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इजाजत लेके जाती हैं। हजरत आयशा अपनी वालदा के घर तशरीफ ले गई और वो आदत करती रही। हजरत आयशा फरमाती हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रोज आते जरूर थे मेरे पास आदत के लिए, लेकिन कुछ खामोश खामोश से होते थे, बस सिर्फ मेरी चारपाई पे खामोशी से बैठते थे, कोई लंबी चौड़ी बात नहीं करते थे, सिर्फ इतना पूछते थे कई फती की कि तू कैसी है, और बस इतनी सी आदत करके आप चले जाते थे। इस पर भी ना उन्होंने कोई बदगुमानी नहीं की, कोई खफगी का इजहार, कोई शिकवा नहीं किया, मैं इतनी बीमार हूँ, आप मतलब कितनी आजकल क्रिबिंग्स होती हैं और कितने शिकवे शिकायतें होती हैं। और हजरत आयशा ने यहाँ पे भी सोचा कि शायद आजकल बहुत मसरूफ हैं और जहन पे बहुत से काम है, शायद इसलिए मुझे अटेंड नहीं कर पा रहे। बहरहाल कहती हैं कि मुझे तो पता ही नहीं था कि मदीना में हो क्या रहा है कि एक रात मैं अपनी रिश्ते की खाला के साथ जब रफा खाचत के लिए निकली
तो कहती हैं कि रस्ते में ना मेरी रिश्ते की वो जो खाला थी उसके पाँव को कहीं ठोकर लगी अंधेरे में, और उसने जैसे गुस्से में फिर इंसान बुड़बुड़ाता है ना, तो कहती हैं कि उसने कहा हला को बर्बाद हो मिस्ता, इनका बेटा था मिस्ता, बर्बाद हो हलाक हो मिस्ता। कहती मैंने कहा तुम कैसी माँ हो कि अपने बेटे की हलाकत और बर्बादी की दुआ कर रही, उसके लिए बददुआ दे रही उसको। तो कहती मेरी खाला ने कहा कि वो है ही इसी काबिल, और फिर मेरी खाला ने मुझे रुदाद सुनाई कि उनके बेटे मिस्ता बिन उसासा ने कैसे कुछ और लोगों का, मुनाफिकीन का और अब्दुल्ला बिन उबई के साथ मिलके हजरत आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हा के खिलाफ ये झूठा इल्जाम नाउज़ुबिल्लाह बदकारी का लगाने का एक पूरे का पूरा प्रोपेगेंडे में मिस्ता बिन उसासा ने रोल प्ले किया, मैं इसलिए उसको बद्दुआ दे रही हूं। हजरत आयशा फरमाती है आज तो मुझे भूल गई, और मैं रोती सिसकियां लेती वापस अपने घर पहुंची, और सारी रात मेरी आंखों में गुजरी और सारी रात मैंने रोके गुजारी। फरमाते हैं कि जब सुबह हुई तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लाए जैसे मामूल में आते थे, और मेरी चारपाई पे मेरे बिस्तर पे मेरे पास बैठे और मुझसे मुखातिब होकर फरमाया आयशा मैंने एक बात सुनी है, आयशा मैंने तुम्हारे बारे में एक बात सुनी। आप देखिए कितना तहम्मुल है। हाँ आयशा अगर तुमने वो गुनाह नहीं किया तो मुझे यकीन है कि अल्लाह सुबहाना ताला तुम्हारी बिरात के लिए कोई तरीक़ाकार इख्तियार करेगा, यानी तुम्हारी पाक दामनी के इजहार के लिए अल्लाह कोई ना कोई वसीला ज़रूर इख्तियार करेगा, और अगर तुमने वो गुनाह किया है तो फिर मैं तुम्हें यही कहूँगा कि अल्लाह बड़ा गफूर रहीम, मैं तौबा करके उसकी तरफ पलट जाऊँ। बड़ी क्लियर कट सी बात थी। हजरत आयशा फरमाती हैं कि मैंने फिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जवाब में फरमाया, कहती है मैंने कहा कि असल बात यह है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक बात आपके कानों में पड़ गई है जो आप लोगों के दिलों में घर कर गई है, एक बात आपके कानों में पड़ गई है जो आपके दिलों में घर कर गई है, और अब इस हालत और इस सिचुएशन में वो काम जो मैंने नहीं किया, वो काम जो मेरा अल्लाह जानता है कि मैंने नहीं किया, अगर उसके बारे में मैं ये कह दूंगी ना कि मैंने किया है तो आप कहेंगे कि मैं सच कह रही हूं, और अगर वो काम जो मेरा अल्लाह जानता है कि मैंने नहीं किया उसके बारे में अगर मैं ये कहूंगी कि मैंने नहीं किया तो आप समझेंगे कि शायद मैं गलत कह रही हूं। फिर हज़रत आयशा फरमाती कि मैं इतनी परेशान थी और मैं इतनी घबराई हुई थी कि मुझे उस वक्त ना हजरत याकूब अलैहिस्सलाम का नाम भी भूल गया, और कहती है मैंने फिर कहा मैं बस सिर्फ वही कहूंगी जो हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम के वालिद ने कहा था सब्रुन जमीलुन। अब अल्लाह को कौन महबूब है, इन्नल्लाह युहिब्बु सबिरीन, इन्नल्लाह मा सबिरीन, अल्लाह बा हया बा किरदार नेक सीरत स्वाले और सच्चे लोगों को तो पसंद करता है सब्र करने वालों को। फौरन ही नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर हज़रत आयशा फरमाती है वही की कैफियत तारी हो गई। अब जाहिर है ये वही ने तो कुछ ब्लैक एंड व्हाइट में जाहिर करना था ना। फरमाती है कि मेरे दोनों वालिदैन भी वहीं पे मौजूद थे, और कहती हैं कि उनका हाल ये था कि उनके जिस्म का खून खुश्क हो गया, उनका रंग जर्द था, और हज़रत आयशा ने बड़ी प्यारी मिसाल दी, कहती हैं कि वो इतने परेशान थे कि उनके जिस्म का कोई टुकड़ा काट भी दिया जाता ना तो खून का कतरा ना निकलता। और फरमाती है कि फिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जब वही ये वाली आयात जब वही की कैफियत तकमील तक पहुंची तो आप मुस्कुराए और मुझे मुखातिब होकर आपने कुरान की ये आयात सुनाई कि आयशा अल्लाह ने तुम्हारी बिरात का मामला जो है वो नाजिल किया। कहती है मेरी वालदा उम्मे रुमान रजी अल्लाह तआला अन्हा उठी, उन्होंने मेरे चेहरे पर बोसा लिया और मुझे प्यार करके कहा उठो अब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कि इनका शुक्रिया अदा करो। तो फरमाती हैं कि मैंने जरा खफगी में कहा ना मैं इनका शुक्रिया अदा करूंगी और ना मैं आप दोनों का शुक्रिया अदा करूंगी, मैं तो उस अल्लाह का शुक्रिया अदा करूंगी, उसका शुक्र अदा करूंगी जिसने मेरी बिरात के लिए आयात नाजिल कर दी। और हज़रत आयशा फरमाती हैं कि जब ये सारी रुदाद मुझे पता चली थी ना तो मुझे ये उम्मीद ज़रूर थी कि अल्लाह सुबहाना ताला मेरी पाक दामनी के लिए कोई ना कोई वसीला और ज़रिया ज़रूर निकालेगा, अल्लाह मेरी पाक दामनी के इजहार के लिए कोई ना कोई ज़रिया और वसीला ज़रूर पैदा करेगा। लेकिन कहती हैं मुझे ये गुमान भी नहीं था कि अल्लाह मेरी पाक दामनी के इजहार के लिए अपने कलाम की कुरान की आयात नाजिल कर देगा। ये हैं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अज़वाज मुतहररात, और ये हैं उम्महातुल मोमिनीन की रुदातें। अल्लाह हमें
इनको इन अनअमता लेहिम को जिनके हक में कुरान की आयात उतरी, अल्लाह हमें उन बाहया खवातीन के तरीकों को अपनाने और उनको अपनी जिंदगी का नमूना बनाने की तौफीक अता फरमाए। इनके किस्से अपनी बेटियों को, अपनी नवासियों पोतियों को सुनाने और इनके रूपदादों से अपने अहले खाना को मुतारिफ करवाने और इनके नमूनों पर चलने चलाने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह सुबहाना ताला फरमाते हैं कि जो लोग ये बोहतान घड़ लाए हैं वो तुम्हारे अंदर ही का टोला है। मुनाफिक थे ना जो लेके आए थे, इस वाक्य को अपने हक में शर ना समझो बल्कि ये तुम्हारे लिए खैर है, क्योंकि ये वाक्य रूनुमा हुआ था फिर ही हद कजफ और हद जिना और ये सारा कुछ इवॉल्व हुआ ना। जिसने इसमें जितना हिस्सा लिया उसने उतना ही गुनाह समेटा। इसमें कुछ सहाबा भी थे, हमें पता चलता है एक तो वो मिस्ता बिन उसासा जो है वो मुनाफिकीन के साथ, और हजरत हमना बिन जहश भी साथ शामिल। और जिस शख्स ने उसकी जिम्मेदारी का बड़ा हिस्सा, ये कौन था? ये अब्दुल्ला बिन उबई। तो अल्लाह ने फरमाया जो बड़ा हिस्सा लिया उसके लिए तो अजाब अजीम है। जिस वक्त तुम लोगों ने इसे सुना था उसी वक्त क्यों ना मोमिन मर्दों और मोमिन औरतों ने अपने आप से नेक गुमान किया और क्यों ना कह दिया कि ये सरी बोहतान था। वैसे ही लाया जा रहा कि तुमने आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा के बारे में ऐसी बात सुनी थी, तुमने उसको फौरन ही निगेट क्यों नहीं कर दिया था, जबान से जबान लेती क्यों चली? और निगेट किया भी तो था, हजरत अली ने भी तो निगेट किया, उस लौंडी ने भी तो निगेट किया। और वो वाकया था ना हजरत अबू अयूब अंसारी रजी अल्लाह ताला अन्हा के घर में क्या हुआ, हजरत उम्मे अयूब अंसारिया रजी अल्लाह ताला अन्हा इन्होंने ना कुछ मुनाफिक औरतों से ये रुदाज सुनी, और जब ये वाकया इफ्क हजरत उम्मे अयूब अंसारिया रजी अल्लाह ताला अन्हा ने सुना, आपको पता है बीवी जब कोई बात सुनती है तो सबसे पहले आके शोहर को बताती, उन्होंने घर आके ना ये रुदाज हजरत अबू अयूब अंसारी रजी अल्लाह ताला अन्हा को सुनाई, तो उन्होंने फौरन ही उनको उनकी तरबियत की और उनको करेक्ट किया। उन्हें कहा कि देखो अगर तुम हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का, कि तुम अगर उनकी जगह होती तो क्या तुम कभी ऐसा काम करती? उन्होंने कहा कि नहीं। तो फिर फौरन ही उन्हें कहा आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा तो तुमसे बदरजहा बेहतर है, मतलब दिन हाउ कुड यू एक्सपेक्ट कि उन्होंने ऐसा काम किया होगा। फिर साथ ही हज़रत अबू अय्यूब अंसारी रज़ी अल्लाह ताला ने फरमाया कि देखो अगर मैं भी सफ़वान रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का उनकी जगह होता तो मैं भी कभी ऐसा काम नहीं करता, और हालांकि सफ़वान मुझसे बदरजहा बेहतर है। तो लिहाजा इन्होंने नेक गुमान किया। और वो लोग अपने इल्ज़ाम के सबूत में चार गवाह क्यों नहीं लाए? अब कि वो गवाह नहीं लाए ना तो अल्लाह के नज़दीक वो ही झूठे हैं। अगर तुम लोगों पर दुनिया और आखिरत में अल्लाह का फजल और रहम और करम ना होता तो जिन बातों में तुम पड़ गए थे उनकी पादाश में बहुत बड़ा अजाब तुम्हें आ लेता। ज़रा गौर तो करो उस वक़्त तुम कैसी सख्त गलती कर रहे थे, जबकि तुम्हारी एक जबान से दूसरी जबान इस झूठ को लेती चली जा रही थी, और तुम अपने मुँह से वो कुछ कह रहे थे जिसके बारे में तुम्हें कोई इल्म ही नहीं था, तुम इसे मामूली बात समझ रहे थे, हालांकि अल्लाह के नजदीक ये बहुत बड़ी बात। क्यों ना इसे सुनते ही तुमने कह दिया, हमें ऐसी बात जबान से निकालना ही जेब नहीं देता। सुभान अल्लाह, ये तो बोतान अजीम है। अल्लाह तुम्हें नसीहत करता है आइंदा कभी ऐसी हरकत ना करना अगर तुम मोमिन हो। अल्लाह तुम्हें साफ साफ हदायत देता है, वो अलीम और हकीम है। जो लोग चाहते हैं कि ईमान लाने वालों के घरों में फहश फैले और दुनिया और आखिरत में दर्दनाक सजा के मुस्तहिक हैं, अल्लाह जानते हैं तुम नहीं जानते। अगर अल्लाह का फजल और उसका रहम और करम तुम पर ना होता और ये बात ना होती कि अल्लाह बड़ा शफीक और रहीम है, तो ये चीज़ जो तुम्हारे अंदर अभी फैलाई गई थी ना ये बदतरीन नतायज दिखाती। ऐ लोगों जो ईमान लायो, शैतान के नक्शे कदम पर ना चलो, उसकी पैरवी कोई करेगा तो वो उसे फहश और बदी ही का हुक्म देगा। अगर अल्लाह का फजल और उसका रहम और करम तुम पर ना होता तो तुम में से कोई शख्स पाक ना हो सकता, मगर अल्लाह ही है जिसे चाहता है पाक कर देता है, और वो समी उन अलीम है। तुम में से जो लोग साहिब फजल और साहिब मकदरत है, यानी इकोनॉमिक जिनकी जेब पसली इजाजत देती है, वो इस बात की कसम ना खा बैठे कि अपने रिश्तेदार मस्कीन मुहाजिर फी सबीलिल्लाह लोगों की मदद नहीं करेंगे। उन्हें क्या करना चाहिए? उन्हें माफ कर देना चाहिए और दरगुजर करना चाहिए। क्या तुम नहीं चाहते कि अल्लाह तुम्हें माफ करे? और अल्लाह की सिफत भी ये है कि वो गफूर और रहीम है। ये असल में आयत नंबर 22 जो सूरा नूर की है, ये इसी वाक्य इफ के बाद हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हु के एक रवैये के हवाले से नाजिल हुई। अब जब मिस्ता बिन उसासा ने हजरत आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा पर ये झूठा इल्जाम लगाने में अपना रोल प्ले किया, तो असल में उससे पहले रुदाद ये थी कि हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हु हजरत आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा की जो ये रिश्ते की खाला है ना, जो मिस्ता बिन उसासा की वालिदा थी, ये इनकी और इनके पूरे अहले खाना की माली कफालत करते थे।
इनकी माली मुआवनत और इनकी अपने सदके खैरात के साथ मिस्ता बिन उसासा की और उनकी वालिदा की खबरगीरी करते थे। गोया देख लीजिए, अपनी ससुराली रिश्तों की भी कफालत का तरीका इख्तियार किया जा रहा है। वैसे तो सालियों को कोई देख के राजी नहीं होता, कोई मिल के बुला के राजी नहीं होता, और यहाँ पे ये कि रिश्ते की खाला जो है वो हजरत आयशा की, उनकी माली कफालत हो रही। अल्लाह हमें सिला रहमी का सही तरीका समझना हम सब के लिए आसान करे, और हर पलड़े के रिश्तेदारों के साथ अदल करना हम सब के लिए आसान करे। बहरहाल हजरत मिस्ता बिन उसासा की वालदा की कफालत तो करते थे, लेकिन जब उनके ही बेटे ने इतनी एहसान फरामोशी का तरीका इख्तियार किया कि ये इतनी लाडली इतनी प्यारी आंखों का तारा बेटी उस पर इतना ही बड़ा इल्जाम लगा दिया, तो बस फिर इस पर दिल तो मैला होता है ना, दिल तो मैला होता है, इंसान तो है। तो बहरहाल बशर्ते इन्होंने कसम खा ली कि आज के बाद ना मैं इनकी माली कफालत नहीं करूंगा। जब ये कसम खाई तो साथ ही ये कुरान की आयत नाजिल हो गई। सहाबा इकराम का तरीका था कि जब कुरान की आयत नाजिल होती थी ना तो सिर्फ उसको समझते, उसकी ग्रामर को समझते, उसका तर्जुमा याद करते या उसको हिफ्ज करते या उसको लिखते या पढ़ते नहीं थे। क्या करते थे? वो जो अल्लाह कहता है ना अफला या तफक्करून, अफला या तदब्बरून, वो उसमें गौर और फिक्र भी करते थे कि ये आयत हमें पैगाम क्या दे रही है, असूल क्या बता रही है, और फिर ये जो पैगाम और असूल दे रही है उसमें वो अपना मुहासबा करते थे, वेयर एम आई, Where do I stand? मैं क्या कर रहा हूँ इसके मुकाबले। आप जब हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला ने इस आयत का मुहासबा अपनी जात का किया तो फौरन समझ आया कि ये तो मेरे हवाले से है, और फिर जब ये समझ आ गया कि इसमें मुझे पैगाम दिया जा रहा है तो उसके बाद क्या किया था, उसके बाद उन्होंने अपनी कसम तोड़ी थी, कफारा अदा किया था। क्योंकि हदीस कहती है ना कि जब तू कोई गुनाह के काम को करने और तू नेकी के काम को छोड़ने का कोई कसम खा ले तो तुझे चाहिए कि तू अपनी कसम तोड़ दे, कफारा अदा कर दे और नेकी करता रहे और गुनाह से बचा रहे। हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला ने कफारा दे दिया, और कफारा देने के बाद इन्होंने वादा कर लिया। ये लोग इस्लाह करते थे और तौबा करते थे, और तौबा तो नसू करते थे। तौबा तो नसू यही है ना कि गुनाह करने का तो सोचना ही दरकिनार है, गुनाह का ख्याल भी इनके दिलों में नहीं आता था। इन्होंने तौबा की और फिर उसके बाद इन्होंने वादा कर लिया कि जितनी मदद और मुआवनत वो पहले करते थे उससे ज्यादा अब करेंगे, और मरते दम तक फिर इस घर वालों की वो मदद और मुआवनत अपने सदके से करते रहे। जो लोग पाक दामन बेखबर मोमिन औरतों पर तोहमतें लगाते हैं उन पर दुनिया और आखिरत में लानत की गई है और उनके लिए बहुत बड़ा अजाब है। आपको पता है ना, मैंने आपको बताया था कि कबीरा गुनाहों की एक डेफिनेशन क्या होती है, जब लानत के अल्फाज हो जाएं, तो ये कबीरा गुनाह है जिसका यहाँ पे तस्करा किया जा रहा है, पाक दामन भोली भाली औरतों पर इल्ज़ाम लगाना। यहाँ पे भी कबीरा गुनाह, और हदीस के अल्फाज हैं मोबिकात, मोबिकात, सात बड़े बड़े खलाक होने वाले गुनाहों से बचो। इनमें से एक क्या है? पाक दामन भोली भाली औरतों पर इल्जाम लगाना, यानी बाहया औरत है और उसके ऊपर किसी गलत किस्म का स्कैंडल जो है वो बनाकर उसकी तशहीर और उसकी बदनामी की जाती है। और वैसे भी हदीस के अल्फाज हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया पाक दामन औरत के ऊपर तोहमत लगाना 100 साल की इबादत को जाया कर देता है, करते फिरो नेकियां। आज कैसे हमारे मीडिया के अंदर, प्रिंट मीडिया के अंदर, सोशल मीडिया के अंदर स्कैंडल्स बना दिए जाते हैं, स्कैंडल्स की तशहीर कर दी जाती है, ना हद कजफ है, ना खुदा का खौफ है और ना हया का रंग है। तो अल्लाह सुभाना ताला ने फरमाया वो इस दिन को भूल ना जाए जब उनकी जबाने और उनके अपने हाथ उनकी इन करतूतों की गवाही देंगे। उस दिन अल्लाह वो बदला उन्हें भरपूर देगा जिसके वो मुस्तहिक हैं, और उन्हें मालूम हो जाएगा कि अल्लाह ही हक है और सच को सच कर दिखाने वाला। खबीस औरतें खबीस मर्दों के लिए, खबीस मर्द खबीस औरतों के लिए, पाकीज़ा औरतें पाकीज़ा मर्दों के लिए, और पाकीज़ा मर्द पाकीज़ा औरतों के लिए। उनका दामन पाक है उन बातों से जो बनाने वाले बनाते हैं, और उनके लिए मगफिरत और रिज़्क़े करीम है। अल्लाह कह रहे हैं कि खबीस औरतें खबीस मर्दों के साथ और नेक औरतें नेक मर्दों के साथ। ये आयत ना बस औकात कुछ लोगों को कंफ्यूज करती है, असल में उसको सही माने से समझ नहीं रहे होते। आपने बहुत दफा इस आयत को सुनाने के बाद लोगों को ये कहते हुए देखा है कि अल्लाह कह रहे हैं कि खबीस मर्दों
को खबीस औरतें मिलेंगी और नेक मर्दों को नेक औरतें मिलेंगी और नेक मर्दों औरतों को नेक मर्द मिलेंगे। हालांकि हमने तो नहीं देखा है इसे, हमने तो इसके बरखिलाफ बहुत दफा देखा है, हमने तो कई दफा देखा है कि इतना इतनी नेक सौले दीनदार इबादत गुजार औरत होती है और वो किसी फासिक फाजिर जानी शराबी के पल्ले बांध दी जाती है। और हमने ये भी बड़ी दफा देखा है, बड़ा अच्छा बारिश सा नेक सा सौले सा बंदा होता है और उसको कोई बड़ी कार और बड़ी फहश औरत उसके मत्थे लग जाती है। हाँ, ये तो हमने बहुत दफा देखे। तो ये अल्लाह कुरान में क्या कह रहे? अरे अल्लाह के बंदो, ये अल्लाह अपना तरीका नहीं बता रहे, ये अल्लाह पैमाना और अंदाज बता रहे कि तुम निकाह के लिए ये पैमाने मुरतब किया करो। अल्लाह ये नहीं कह रहा कि मैं ऐसे करवाऊंगा कि खबीसों के पल्ले खबीस बांधूंगा और नेकोकारों को नेकोकार दिलाऊंगा। अल्लाह हमें कुरान पढ़ने वालों को तरीका और जाब्ता बता रहे कि जब तुम निकाह करने लगो तो नेकोकारों के पल्लड़े खबीस ना बांध दिया करो, नेकोकारों को किसी नेकोकार के मत्थे के साथ लगाया करो, नेकोकारों को बदकारों और खबीसों के हवाले करके उनके साथ रिश्ता अजवाज के नाते में जोड़ के उनका दीन बर्बाद ना कर दिया करो। आज हमारे माशरे में क्या होता है, एक अच्छी बड़ी नेक स्वाले बा हया बा पर्दा बच्ची होती है और उसके घर वाले महज किसी लड़के का सिर्फ माल, उसकी कोठी, उसकी जायगीर, उसकी उसका पता नहीं बहुत ही कोई अच्छा सा जॉब और वो सब कुछ देख दिखा के वो क्या करते हैं, वो उसको देखते हैं कि वो इतना इतना मालदार है और इतना साहिब सलाहियत है और चाहे वो शराबी और जानी और उस नेक को उसके पल्ले सिर्फ उसका माल और उसकी कोठी और जायदाद दे के उस गुनाहगार के पल्ले बांध देते हैं। इसी तरह कई दफा हम देखते हैं कि अच्छा भला नेकोकार सा बेटा, नमाजी परहेजगार बेटा होता है, लेकिन ये कि कोई बड़ी स्मार्ट सी रिफाइंड सी कोई मॉडल सी या कोई बड़ी सक्सेसफुल सी कोई प्रोफेशनल सी कोई मालदार बाप की बेटी के उसकी तरक्की का जीना बन जाएगी, वो बेहया बच्ची जो है वो इस नेकोकार लड़के के पल्ले बांध दी जाती है। ये देखा जाता है, बहुत दफा माशरे में देखते हैं। तो ये अल्लाह बता रहे कि ऐसे मत करो इनका दीन बिगाड़ने के लिए। और फिर कई दफा ये भी आपने देखा होगा कि वालिदैन को पता है कि उनका बेटा शराबी है, जानी है, बदकार है और जब बहू ढूंढने लगते हैं तो कोई बड़ी नेकोकार सी बड़ी फरमाबरदार और नमाजी सी बच्ची जो है वो उसका रिश्ता ढूंढते हैं और फिर कहते हैं क्या, कोई नहीं आपे आके इसको ठीक कर लेगी। उसको कैसे ठीक कर लेगी, जिसको 28 साल में 27 साल में ना माँ ठीक कर सकी ना बाप ठीक कर सका, उसको ये बेचारी क्या आके ठीक करेगी, वो ये नहीं ठीक करेगी, वो इसका भी दिन खराब कर देगा। तो ये है वो पैमाना जो सिखाया जा रहा है, वो जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ना कि जब तुम्हें किसी ऐसे शख्स की तरफ से निकाह का पैगाम आए जिसके दीन और अखलाक से तुम मुतमइन हो तो निकाह के पैगाम को कबूल कर लिया करो, नेकोकारों के लिए नेकोकार ढूंढो और गुनाहगारों को नेकोकारों के पलड़े बांध के नेकोकारों का भी दीन खराब न करो। ये पैमाना है जो अल्लाह सिखा रहा है। सूरह नूर की आयत नंबर 27 में अब इंस्तेदादे बेहयाई के वो मुख्तलिफ स्टेप्स का सिलसिला जारी है। अब अगला स्टेप, या युहल्लज़ीना आमनू, ए लोगो जो ईमान लाए हो, तुम अपने घरों के सिवा दूसरों के घरों में दाखिल ना हो। इस हुक्म को, घरों में दाखिले का हुक्म, इसको इस्तीज़ान कहकर पुकारा। इस हुक्म को इस्तीज़ान यानी इजाजत का तलब करना कहा गया है। ये किसी दूसरे या अपने घर में दाखिले का एक अदब, एक सलीका और एक एथिक्स सिखा रहा है कि इजाजत लेकर किसी दूसरे के घर में दाखिल हो। असल में ये आयतें जिस पस मंजर में नाजिल हुआ था वो ये ना कि आपको पता है कि उस दौर के जो जाहिल गंवार उजड़ वो बद्दू थे, वो तो बिल्कुल ही क्रूड थे, वो लाइल्म और जाहिल गवार वो बद्दुओं का हाल ये था। और वैसे भी उनके घरों में दरवाजे तो थे कोई नहीं, ना दरवाजे थे ना कवाड़ थे ना पर्दे हुआ करते थे, ये बद्दू क्या करते थे, दस्तक शस्तक देते कोई नहीं थे, इजाजत विशादत लेते कोई नहीं थे, ये सिर्फ घर के आंगन में ही नहीं घुसते थे, वो तो सीधे लोगों के घर के अंदर वाले हिस्सों में घुसते थे। तो बुनियादी तौर पे तो उस दौर में लोगों को तरीका सिखाया जा रहा है, लेकिन हर दौर में मर्दों और औरतों के इख्तलात और फ्री मिक्सिंग को रोकने के लिए ये इस्तेज़ान का तरीका और अदब सिखाया जा रहा है। अदब सिखाते हुए सबसे पहले तो बताया जा रहा है कि तुम घरों में दाखिल ना हो। हत्ता तस्ता निसू, दो मतलब आ जाते हैं ये, घरों में दाखिल ना हो यहां तक के नंबर वन तुम उनका अनस मालूम कर लो।
उनस मालूम कर लो का मतलब घर में दाखिल होने से पहले तुम उनका उनस, उनकी चाहत, उनकी ख्वाहिश, उनकी रगबत, उनकी डिजायर तो पता कर लो। वो चाहते भी हैं कि तुम उनके घर आओ, उनको पसंद भी है कि तुम उनके घर आओ, आर दे फाइन विद इट कि तुम उनके घर आओ। ये पहले उनकी रगबत और ख्वाहिश तो मालूम कर लो, उनकी डिजायर और उनकी आरजू तो मालूम कर लो। हो सकता है वो चाहते ही ना हो कि तुम उनके घर आओ, उनको अच्छा ही ना लगता हो तुम्हारा उनके घर जाना। तो एक तो मतलब ये, और दूसरा इसका मतलब ये कि दाखिल होने से पहले घर वालों से दाखिल होने की इजाजत, परमिशन तलब करो। ये इसलिए कहा जा रहा है कि आप देखें कि बहुत दफा हम, अगर कोई नामहरम मर्द घर के अंदर आता है तो उस नामहरम मर्द के अंदर आने से हम घर की खवातीन बसाकर अपने घर के अंदर हम एक बहुत डिफरेंट ड्रेस कोड में होती हैं। हम काम कर रही हैं, हम झाड़ू लगा रही हैं, हम फर्श धो रही हैं, कपड़े धो रही हैं, हमारी बाजू ऊपर की हुई है, पैंचे ऊपर किए हैं, सर के ऊपर दुपट्टा है वो शक्ल में नहीं है। तो ऐसी हालत में अगर बगैर इजाजत कोई नामहरम अंदर आएगा तो क्या होगा? घर की खवातीन का पर्दा खराब होगा। इसी तरह सिर्फ ये मर्दों के अंदर आके औरतों के पर्दे के हवाले से नहीं है। आप देखें कि घर के मर्द जो हैं वो अंदर है और बाहर से एक नामहरम औरत अंदर आ जाती है, घर के मर्द किसी और अटायर में, किसी और ड्रेस कोड में फिर रहे हैं, जो किसी दूसरी नामहरम औरत के लिए देखना उनको उस हुलिये में कोई डिसेंसी का मामला या कोई मॉडेस्टी का तरीका नहीं है। तो लिहाजा इस हालत में औरतों के लिए भी बिला इजाजत किसी के घर में घुसना नापसंदीदा होगा। और मोर ओवर ये दिस इज टू इंश्योर द प्रिवेसी ऑफ द फैमिली एज इट इज। आप देखेंगे कई दफा हमारा घर जो है वो टॉपसी टर्वी, उल्टा पुल्टा, गंदा मंदा वावा होता है ना, और बाहर से कोई मेहमान आते हो तुम क्या करते हो? सारा घर भागते हो, ड्राइंग रूम साफ, ये वो, बिकॉज वी डोंट वांट पीपल टू सी द हाउस द वे इट इज, है ना। हमारे घर का एक पर्दा होता है, हम उस घर के पर्दे को लोगों के सामने उस हालत में नहीं डेमोन्स्ट्रेट करना चाहते। और फिर कई दफा ये होता है घर में 100 ऊंची नीची होती है, कभी लड़ाई, कभी झगड़ा, कोई मार तूर तिकार हो रही होती है, और हम वो हमारे घर का अपना इंट्रिंसिक मसला होता है, हम लोगों के सामने थोड़ा इसकी तशहीर करना चाह रहे होते। अब उस लड़ाई झगड़े में माँ बेटे की कोई ऊपर नीचे बात हो रही है और वो घंटे के बाद रफा दफा भी हो जानी, बट उस कॉन्वर्सेशन को एकदम से आ धमकने वाला सुनेगा तो क्या तासुर होगा? तो ये घर वालों की प्रिवेसी को इंश्योर करने के लिए ये जाब्ता हयात बताया जा रहा है कि जब तुम किसी के घर में दाखिल हो तो इजाजत और अनस दोनों मालूम कर लिया करो। इस्तेज़ान में इजाजत तलब करने वाले को यह भी याद रखना है कि ये ना हो कि इजाजत तो तलब की जा रही है लेकिन इजाजत मिलने से पहले पहले ताक झांक भी हो गई, देख भी लिया और कान लगा के अंदर की रुदाद सुन भी ली। हदीस के अल्फाज आते हैं ना कि जब निकाह दाखिल हो गई, जब निगाह दाखिल हो गई तो फिर इजाजत लेने के लिए, खुद दाखिल होने के लिए इजाजत लेने की क्या जरूरत है? मतलब कई दफा होता है ना कि लोग ने बेल तो की हुई है, इजाजत तो मांगी हुई है, लेकिन वो गेट के दरमियान जो जगह है उसमें से झांक के देख रहे हैं, ऊपर से झांक झांक के देख रहे हैं, कान लगा के सुन रहे हैं। तो मकसद तो यही था ना कि उनकी प्राइवेसी को मेंटेन किया जाए। अगर सारा कुछ सुन भी लिया, सुनगुन ले भी ली, बात पता भी कर ली, तजस्सुस भी कर लिया, क्यूरियोसिटी CID भी लगा ली, तो फिर इजाजत मांगने की क्या जरूरत है? फिर घुस जाओ। और बगैर इजाजत के घुसने वाले और ताक झांक करने वाले के लिए तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बड़े सख्त अल्फाज फरमाए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर कोई तेरे घर में झांके बिला इजाजत, अगर तेरे घर में कोई झांके और तू पत्थर मार के उसकी आंख फोड़ दे तो तुझ पर कोई मुआख्जा नहीं। वैसे तो अल्लाह कुरान में कहता है ना कि जख्मों का बदला आंख के बदले आंख, कान के बदले कान, दांत के बदले दांत, वल जुरूहिल किसास के जख्मों का बदला, तुम जो इन्फ्लिक्ट करोगे तुम्हें वो बदला देना पड़ेगा। लेकिन यहां पर अगर किसी के घर में कोई झांक तांक कर रहा है तो फिर क्या है, वो अंदर वाला पत्थर मारता है उसकी आंख फूट जाती है, इस पर कोई पकड़ ही नहीं ना उसको कोई सजा है, क्योंकि उसने झांका क्यों था? ये इतना नापसंदीदा है। और फिर इंशाल्लाह सूरह हुजरात में भी परसों बात होगी कि ये तजस्सुस और कुरेद और टो लगाना दूसरों की जिंदगियों में ये इंतहाई नापसंदीदा है, और ये कुरान का ला है, वला तजस्सु, इजाजत लेना। और साथ ही अल्लाह ने कहा वत्तुसल्लिमु, सिर्फ ये ना करो कि तुम इजाजत तलब करो, तुम दाखिल होने से पहले घर वालों पर सलाम भी करो।
हज़रत अनस रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं ना कि मैं छोटा था, ये खुद साख्ता खादिम है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के, और फरमाते हैं कि अगर कभी मैं इजाज़ सलाम किए बगैर दाखिल हो जाता था ना, तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरा हाथ पकड़ के ना बड़ी मोहब्बत से मुझे दरवाजे से बाहर ले जाते थे। तरबियत का बड़ा प्यारा सा तरीका है, कहते बड़ी मोहब्बत से मेरा हाथ पकड़ के मुझे बाहर ले जाते थे और फिर फरमाया करते थे, बेटा जब घर में दाखिल हो तो घर वालों पर सलाम किया करो, ये सलामती और बरकत का जरिया है। तो गोया अपने घर में भी दाखिल होते हुए सलाम करना है, लेकिन किसी के घर में दाखिल होने से पहले एक तो इजाजत लेनी है इस्तीजान, और फिर तो सल्लिमो अच्छी तरह से सलाम करना है। और हयात तैयबा के कुछ वाकयात मिलते हैं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की महफिल में वो एक बद्दू ने बाहर से दस्तक दी, और जब उसको पूछा गया तो उसने कहा, क्या मैं घुस्सा हूं? बड़ा क्रूड सा जुमला था, क्या मैं घुस्सा हूं? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इसको दाखिल होने की इजाजत सिखाओ, इसको दाखिल होने का अदब सिखाओ। ताने तिश्ते नहीं दिए थे, दिस वाज लाइक प्यार का तरीका, नहीं पता है तो उसको मोहब्बत से उसको सिखा दो, आ अदखिल, अस्सलामु अलैका, आ अदखिल, सलामती की पहले दुआ की और फिर बड़ी मोहब्बत के साथ और एक एथिक्स के तरीके के मुताबिक पूछ लिया, क्या मैं दाखिल हो जाऊं? इसी तरह हजरत जाबिर बिन अब्दुल्ला रजी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि मेरे वालिद की कुछ वसीयत और वरासत के मामला थे, वो मैं पूछने के लिए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर गया और मैंने दस्तक दी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, जब मैंने दस्तक दी तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा, कौन? जैसे हमारे यहाँ भी होता है, तो फरमाते हैं कि मैंने कहा मैं। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सवाल किया, कौन? तो कहते हैं मैंने कहा मैं। हम भी कई दफा कहते हैं ना मैं, एक तो ये मैं बहुत बड़ी है, भाई मैं हूं तो मैं को पहचानो। आप देखें कि बाहर वाला तो पता होता है कि अंदर कौन होगा, बिकॉज वो तो चल के आ रहा है, उसे पता है घर में चार बंदे। अब अंदर वालों को क्या पता कि बाहर में 2000 हमारे जानने वालों में से कौन है? और ये माँ मैं वैसे भी तकब्बुर की अलामत है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं कौन? जब तुम किसी के घर जाओ तो अपना नाम बताओ, अपनी एंटिटी तो बताओ। इसी तरह हजरत उमर रजी अल्लाह तआला का तरीका बहुत ही बैलेंस था। हजरत उमर रजी अल्लाह तआला जब भी तशरीफ लाते थे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के काशाना मुबारक पे, तो आप दस्तक देते थे और फिर आप फरमाते थे, अस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और फिर आप फरमाते थे, आ अदखिल उमर, क्या उमर दाखिल हो जाए? यानी सलाम भी कर लिया, इजाजत भी ले ली और अपना तारुफ भी करवा दिया। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का भी पता चलता है कि आप जब दस्तक देते थे और इजाजत लेते थे तो आप 3 दफा सलाम करके इजाजत लेते थे। हज़रत उबैदा बिन सामित रजी अल्लाह ताला अपना वाकया बताते हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे घर तशरीफ लाए, आपने दस्तक देने के बाद फरमाया, अस्सलामु अलैका या अहलल बैत, कि सलामती की दुआ की ना घर वालों के लिए। तो हज़रत उबैदा फरमाते हैं कि मेरा दिल कह रहा था कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमारे लिए सलामती की दुआ, मैंने चुपके से क्या किया, दरवाजे के पीछे मैंने वालेकुमुस्सलाम व रहमतुल्लाह कह दिया, क्योंकि ज़ाहिर है सलाम का जवाब देना तो कुरान का हुक्म है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ताकीद है, आहिस्ता से कर दिया, यानी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बताया नहीं। आपने दूसरी दफ़ा भी यही कहा, हज़रत उबैदा फरमाते हैं मैंने फिर आहिस्ता से जवाब दे दिया, आपने तीसरी दफ़ा कहा, 3 दफ़ा इजाज़त लिया, वापस पलट के। हज़रत उबैदा कहते हैं मैं जल्दी से वापस गया, मैंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को रोका और फिर पूरी बताई कि जब आप मेरे और मेरे अहले खाना के लिए सलामती की दुआ कर रहे थे तो मुझे हिरस आ रहा था कि आप ये दुआ बार बार करते जाएं, मैं चुपके से आपके दुआ का जवाब देता जा रहा था, तो आप जब वापस चले गए तो फिर मैं इसलिए आपको रोकने के लिए आया हूं। तो गोया जाने के बाद 3 दफ़ा इजाजत लेना, सलाम करना, ये इस्तीजान का तरीका। अल्लाह फरमा रहे कि घर वालों की रजा और इजाजत ले लो और घर वालों पर सलाम ना भेज लो, ये तरीका तुम्हारे लिए बेहतर है। तवक्को है कि तुम इसका ख्याल रखोगे, फिर अगर वहां किसी को ना पाओ तो दाखिल ना हो जब तक तुम्हें इजाजत ना दी जाए। यानी तुम जाओ, तुम इजाजत लो, कोई है नहीं या कोई खोल नहीं रहा है तो क्या करो? हमारे यहां अगर कोई खोल ना रहा हो तो हम क्या करते हैं? हम तो बस अब आ गए हैं तो बस आ गए, ऐसा ही होता है ना। फिर तो कोई जाने वाला सीन ही नहीं होता ना, कोई जाने की रुदाद ही नहीं होती। पहले जनाब दरवाजा और गेट जो है उसको बजाया जाता है, फिर उसके बाद घंटी हॉर्न वगैरह किया जाता है, पूरी हॉर्न घंटियों के ऊपर तो ऐसे हाथ रख देते हैं ना कि जैसे अब ये घंटी से हाथ उठेगा ही नहीं, सारे मोहल्ले को जगाते हैं। फिर उसके बाद हॉर्न करते हैं और हॉर्न करते रहते हैं, रात का वक्त है, पूरा मोहल्ले की नींद बर्बाद कर रहे हैं, फिर गेट को जोर जोर से पटकना शुरू कर देते हैं, फिर उसके बाद अगर कोई ना निकले तो फिर टांग झांग, लाइटें तो जल रही हैं, लगता है कि जाग रहे, किसी ने पर्दे के भी ना पीछे से झांका है। बदगुमानियों को तो हम पहले ही बहुत तैयार होते हैं ना बदगुमानी करने के लिए, और फिर उसके बाद आजकल वो मोबाइल का आला सबके हाथ में होता है, फिर उसके बाद बेलने लगाना शुरू कर देते हैं, जान के नहीं उठा रहे, और अगर कोई ना देखे और ना करे
तो उसके बाद क्या होता है कि अगली मुलाकात पे जो उस शख्स का हाल किया जाता है, कितने शिकवे शिकायत। अल्लाह कह रहे हैं कि जब तुम्हें इजाजत ना दी जाए तो तुम ना जाओ, और अगर तुमसे कहा जाए वापस चले जाओ। लो जी, यहाँ कभी हो सकता है कि कोई कहे वापस ही चले जाओ? भाई घर में कभी कोई ऐसा सिचुएशन होगी वो नहीं चाहते कि तुमसे मिले, वो नहीं इस वक्त इंटरेक्ट करना चाहते, या घर के अंदर कोई ऐसी सिचुएशन क्रॉप अप हुई हुई है कि तुम्हारा आना उस वक्त नापसंदीदा है और मुनासिब नहीं है। तुम्हें कह रहे हैं वापस चले जाओ, तो तुम अना का मामला क्यों बना रहे हो? तुम अपनी अना का मामला क्यों बना रहे हो? वापस चले जाओ, ये तुम्हारे लिए ज्यादा पाकीज़ा तरीका है, और जो कुछ तुम करते हो ना अल्लाह उसे खूब जानता है। अलबत्ता तुम्हारे लिए इसमें कोई मुजायका नहीं कि ऐसे घरों में दाखिल हो जाओ जो किसी के रहने की जगह ना हो और जिनमें तुम्हारे फायदे या काम की कोई चीज भी ना हो। जो कुछ तुम जाहिर करते हो, जो कुछ तुम छुपाते हो, सबकी अल्लाह को खबर है। सूरह नूर की आयत नंबर 30, कुलिल मुमिनीना, आप मोमिनों को कह दें, क्या करें, या गुद्दुमिन अबसारिहिम, आप मोमिनों को कह दें कि वो अपनी निगाहों को क्या करें, या गुद्दु, मोमिन मर्दों को पहले और फिर मोमिन औरतों को बाद में हुक्म दिया जा रहा है। या गुद्दु का रूट वर्ड गैन वाद वाद है। गद्दा का मतलब है झुका लेना, कम कर लेना, पस्त कर लेना, हल्का कर लेना, नीचे कर लेना। गोया अल्लाह मुसलमान मर्दों को कह रहा है कि तुम अपनी निगाहों को झुका लो, पस्त कर लो, नीची कर लो। इसका मतलब बाय नो मीन्स इसका मतलब ये नहीं है कि अब अल्लाह ने मर्दों को कह दिया कि निगाहें नीची रखनी है, अब तुम ऊपर देख ही नहीं सकते, बस सर फेंक के चलना है, चाहे ठोकरें लग रही हैं, टक्करें लग रही हैं, नहीं। ये बीच में मिन भी है, मिन अब सॉरी, निगाहें सारी नहीं, निगाहों में से कुछ निगाहों को, ये तबईज के लिए, ये बाज के लिए, सारी निगाहों को नहीं, कुछ निगाहों को झुका लिया करो। वो कुछ निगाहें कौन सी हैं? वो निगाहें जिनके अंदर आवारगी है, जिनके अंदर बेहयाई है, जिनके अंदर पीछे बदकारी के और गलत किस्म की तमन्नाओं और आरजुओं के रवैयों वाले जज्बात है ना, उन निगाहों को झुका लिया करो, उन निगाहों को झुका लिया करो। या वो निगाहें जो किसी ऐसे सीन पर, मंजर पर, फिल्म पर, किसी ऐसी पिक्चर पर, या किसी के जिस्म के उस हिस्से पर जो तुम्हारे लिए देखना जायज और हलाल नहीं है, जब उस जगह या उस नजारे पर तुम्हारी निगाह पड़ जाए तो फिर क्या किया करो, अपनी निगाहों को जब्त करके अपनी निगाहों को झुका लिया करो। ये कुछ निगाहों का तसव्वुर सिखाया जा रहा है, क्योंकि मैं आपको बताऊं कि कान और आंखें ये दिल की दो खिड़कियां हैं, और सोर्स ऑफ इंफॉर्मेशन जो दिल में जाता है ना, वो आंखों और कानों के जरिए सबसे ज्यादा जाता है। तो ये जो दोनों मीडियाज है ना, वो दिल को खराब करने के लिए उस निगाह का जब्त और उस निगाह का कंट्रोल सिखाया जा रहा है। और वैसे भी वो हदीस के अल्फाज है ना जिना के हवाले से, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इंसान अपने तमाम ही हवास के साथ जिना करता है, इंसान अपने तमाम हवास के साथ जिना करता है। लज्जत से देखना यानी मोहब्बत या शौक और रगबत से देखना आंखों का जिना है, शौक के साथ सुनना कानों का जिना है, बोलना जबान का जिना है, छूना हाथों का जिना है, चल के जाना पाओं का जिना है। और फिर इन सारे जिना के असबाब के बाद या तो शर्मगाहें उसकी तकमील करती हैं और या तकमील से रुक जाती हैं। तो गोया ये जो यगुद्दु मिन अबसारिहिम है, इसमें क्या है, वो जो सारे मुतहर्रिकात है ना, जो ट्रिगरिंग फैक्टर्स है ना जिना के, उसमें से जो सबसे पहला ट्रिगरिंग फैक्टर है ना, उसको रोक दिया गया है। जो पहला मुतहर्रिक है ना जिना का, उसको रोक दिया गया है। वो जो कहते हैं ना, व्हाट द आई एडमायर्स द हार्ट डिजायर्स, वो जो चीज नजर को अच्छी लगती है ना, उसी की दिल में दिल मांगे और की ख्वाहिश पैदा होती है। और वो जो कहा गया कि निगाह जहरीले तीरों में से इब्लीस के, ये हदीस नहीं है लेकिन ये हकीकत है कि वाकई इब्लीस के जो तीर है ना, उनमें से एक जहरीला तीर जो है वो निगाह का तीर है। ये दिलों को खराब करता है, और ये दिलों के अंदर वो ख्वाहिश और तमन्नाएं और आरजुएं जो है वो हराम की पैदा करता है। इसलिए वो हम जो कहें ना कि निप द ईवल इन द बड, इसको शुरू ही में इसके इसके मुतहरिक फैक्टर्स को ही निकाल दिया गया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसीलिए हजरत अली रजी अल्लाह तआला को मुखातिब होकर फरमाया था, अली लकल उला वलैसत लकल उखरा, अली तेरे लिए पहली निगाह तो जायज है लेकिन उसके बाद दूसरी निगाह तेरे लिए जायज नहीं है। पहली तो कोइंसिडेंटली पड़ जाती है ना, इंसान को पता ही नहीं। आज के दौर में आप देखें, इतने बड़े बड़े कद्दे आदम, टीवी वो साइन बोर्ड्स लगे हुए हैं, यहाँ इधर घरों में देखें टीवी चैनल, देखते देखते धम से कोई ऐसा नजारा आ जाता है, कोई ऐसा इश्तेहार आ जाता है, तो वो तो
कोइंसिडेंटल है ना, इंसान जानबूझ के इरादतन नहीं देख रहा होता, लेकिन अगर निगाह पड़ गई तो फिर क्या करना है, फिर उस निगाह को झुका देना है और उस निगाह को पलटा देना है, और यही तरीकाकार है जब्ते निगाह का। और कितना कितना इसमें बरकात और फयूज़ हैं। हदीसे मुबारका के अल्फाज हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब किसी मुसलमान मर्द की निगाह किसी औरत के हुसन पर पड़ती है और वो उस निगाह को झुका लेता है तो अल्लाह उसकी इबादत में हलावत और लुत्फ पैदा कर देता है, उसकी इबादत में हुसन और उसकी इबादत में लुत्फ पैदा कर देता है। और फिर जब कोई औरत के हुसन को देखकर अपनी निगाह झुका लेता है तो अल्लाह उसको ईमान की हलावत और मिठास और चाशनी अता करता है। आज ना ईमान की हलावतें महसूस हो रही हैं, ना ईमान की चाशनियाँ हैं, और ना ही हमारी इबादत में दिल लग रहा है और ना इबादत के अंदर लुत्फ है। ये आज़ाद आवारा निगाहें हैं, ये आजाद आवारा निगाहें हैं जो ये सारा कुछ हमारे माशरे में करती हुई नजर आ रही है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात तैयबा का वो वाक्या भी आता है ना कि आप हजतुल विदा के मौके पर आप अपनी सवारी पर थे और हजरत फजल बिन अब्बास रजी अल्लाह तआला ने आपके चचाजाद हैं वो पीछे सवारी पर रदीफ बैठे हुए थे और एक खातून आई और उस नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, बहुत ही हसीन खातून थी, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सवाल पूछ रही थी, आप उसका जवाब दे रहे थे। बस थोड़ी देर के बाद रावी कहते हैं कि आपने रियलाइज किया कि हजरत फजल बिन अब्बास टिकटिकी बांध के उस खातून को देख रहे हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या किया, आपने हजरत फजल बिन अब्बास का चेहरा उधर फेर दिया। तो गोया ये मर्दों को हुक्म दिया जा रहा है कि अपनी निगाहों को जब्त रखें। अलबत्ता हाँ, जहाँ ज़रूरत और हाजत है वहाँ देखने की ताकीद भी की गई है। हयात तैयबा में वो वाक़ियात भी आते हैं कि सहाबा इकराम ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ ये तस्करा फरमाया कि क्या अगर आप कहें तो अगर मैंने फला औरत के साथ निकाह का इरादा किया है तो आप समझ, क्योंकि ये मशवरा तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ही करते थे ना कि मैंने फला औरत के साथ निकाह का इरादा किया है, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फौरन ही पूछा क्या तुमने उसको देख लिया, उसने कहा नहीं। आपने फरमाया कि मैं तुम्हें ये कहूँगा कि उसको देख लो, क्योंकि एक जगह आपने फरमाया कि वो तुम्हारी बाहमी मवाफिकत के लिए ज़्यादा अच्छा है, तुम्हारी लेटर ऑन तुम्हारी ज़िंदगी में जो म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग है ना आपस में, क्योंकि हो सकता है उसके जिस्म में कोई नुक्स हो, कोई ऐब हो, वो फिर बाद में तुम्हें अच्छा ना लगे। और एक जगह आता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब उस मर्द ने जिस खास कबीले की खवातीन के हवाले से कहा तो आपने कहा कि मेरा ख्याल है कि तुम उसको देख लो, क्योंकि बाज़ अंसारी खवातीन की आंखों में कुछ खलल होता है। तो आपने देखने की इजाज़त दी, लेकिन उस रिश्ते और निकाह की पसंद के लिए इजाज़त दी, और मर्दों को कहा गया कि वो अपनी निगाहों में से कुछ निगाहों को झुका लें और अपनी शर्मगाहों की हिफाजत करें, उनके लिए ज़्यादा पाकीज़ा है, जो कुछ वो करते हैं अल्लाह उससे बाखबर है। आयत नंबर 30 में अल्लाह सुबहाना ताला ने आगे फिर मुसलमान औरतों को हुक्म दिया है, मुसलमान औरतों को हुक्म दिया है, वकुलिल मुमिनाती यगदुदन मिन अबसारिहिन्ना। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इन मुसलमान औरतों को भी कह दो, सिर्फ मर्दों को नहीं औरतों को भी कह दो कि वो अपनी निगाहों में से कुछ निगाहों को छुपा लें, यानी औरतों को भी ये हुक्म है। हयात तैयबा में ना अज़वाज मुताहिरात में से दो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास तशरीफ़ फरमाती और एक नाबीना सहाबी आए और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि पर्दा करो, तो उन्होंने कहा ये तो नाबीना है, तो आपने फरमाया वो नाबीना है, वो नहीं देख सकते, तुम तो देख सकती हो। तो गोया ये यगुद्दु मिन अबसारिहिम, मर्दों के बाद औरतों को भी हुक्म दे दिया गया और फिर औरतों को भी कहा गया कि वो अपने शर्मगाहों की हिफाजत का जिम्मा करें। अब इस आयत नंबर 31 में अल्लाह सुबहाना ताला ने मुसलमान खवातीन को बाहया बनाने के लिए और पाक दामन बनाने के लिए दो डूज बताए हैं और एक डोंट बताया है। ये दो डूज क्या है, मर्दों को तो सिर्फ दो डूज बताए गए थे ना कि एक तो अपनी निगाहों को जब्त में रखें और अपनी शर्मगाहों की हिफाजत करें। तीन को तीन अहकाम हैं, दो डूज हैं कि अपनी निगाहों की हिफाजत करें, अपनी शर्मगाहों की हिफाजत करें, और तीसरा डोंट, वला युबदीना ज़ीनतहुन्ना, वो अपनी जीनतों को जाहिर ना करें। कौन सी जीनतों को, इल्ला मा ज़ुहरा मिन्हा, सिवाय वो जो ना खुद से खुद जाहिर हो जाती। आगे चलने से पहले ये खुद से खुद जाहिर हो जाने वाली जीनतों के हवाले से मुख्तसर सी बात जरूरी कर दूँ
कि खुद से खुद अपनी कोशिश अपनी एफर्ट के बावजूद कि कोई खातून अपनी जीनत को छुपा तो रही है, बनाव सिंघार को रिवील ना करने की पूरी कोशिश तो कर रही है, लेकिन उसकी ख्वाहिश और कोशिश के बावजूद एफर्ट के बावजूद भी कोई जीनत जाहिर हो जाती है। मसलन आप देखें कि खातून ने अपनी चादर अपना अबाया वगैरह लिया हुआ है, लेकिन क्या होता है एकदम से हवा चलती है और उसकी चादर या उसका अबाया पीछे हो जाते हैं और उसके लिबास की जीनत जो है वो नजर आ जाती है। फिर कई दफ़ा छोटे बच्चे साथ होते हैं, वो एकदम से चादर या अबाया खोल पकड़ते हैं और खींचते हैं और बटन खुल जाते हैं तो जीनत जाहिर हो जाती है। तो ये क्या है इल्लामा जोहरा मिना, या फिर एक कोई खातून है वो ऊंची लंबी बड़ी खूबसूरत सी कदावर सी है और उसके जिस्म की एक बड़ी खूबसूरत सी उठान है, उसके जिस्म की एक अपना वकार और ग्रेस है, वो हजार भी कोशिश करेगी अपने पर्दे और जिलबाब के एहतमाम करने का तो वो अपनी उस जीनत को अपनी उठान और वकार की जीनत को नहीं छुपा सकती। तो ये वो इल्ला जोहरा मिन्हा है। बहरहाल अल्लाह सुबहाना ताला ने फरमाया कि वैसे तुम अपनी जीनतों को छुपा लिया करो और फिर अपने घर के अंदर अपनी एक और जीनत को छुपाने के लिए अल्लाह ने क्या बताया, वलयज़रिबना, चाहिए कि वो डाल लें गिरा लें फेंक लें किस को, बिखुमरिहिन्ना उनके खुमर को, खुमर खिमार की जमाए और खिमार कहते हैं हेड ड्रेस को, खिमार कहते हैं हेड ड्रेस को। तो अल्लाह सर की ओढ़नियों और हेड ड्रेसेस के बारे में हुक्म दे रहा है कि उनको डाल लो उनको गिरा लो उनको फेंक लो, कहाँ, अला जयूबिहिन्ना, ऊपर तुम्हारे जयूब के, जयूब जैब की जमा है। जैब किसको कहते हैं, जैब एक खातून के सीने के उस हिस्से को जहां वो गर्दन से मिलता है, जहां सीना गर्दन से मिलता है उस हिस्से को जैब कहते हैं और जयूब उसकी जमा है। जैब की पोजीशन को एग्जैक्टली समझाने के लिए मैं अगर आपको बात मिसाल देकर बताऊं कि जैब जिस्म का वो हिस्सा है जिसको अमूमन हमारे माशरे में खवातीन वो अपनी कमीज का और अपनी शर्ट का एक खूबसूरत सा नेकलाइन नहीं बनाती, पहले खूबसूरत सा नेकलाइन बनाती हैं, फिर उसके ऊपर पाइपिंग या उसके ऊपर लेसें ब्रेडें लगवाती हैं, उसके इर्द गिर्द जो है वो कढ़ाइयाँ करवाती हैं और फिर वो जेब को खोल के उसके ऊपर एक डायमंड का पेंडेंट जो है वो सजा देती हैं ना, तो वो जो हिस्सा है जिसको इतने खूबसूरत नेकलाइन के साथ खोल के उसके ऊपर पेंडेंट सजाया जाता है वो जेब है। अल्लाह ये कह रहा है कि ये भी तुम्हारी जीनत है, ये भी तुम्हारे जिस्म का हिस्सा तुम्हारी जीनत है। तो जब तुम अपने घरों के अंदर भी हो ना तो तुम्हारे महरम रिश्ते, तुम्हारे शोहर के अलावा जो तुम्हारे महरम रिश्ते हैं उनके सामने भी जब तुम हो, तुम्हारे बाप हैं, तुम्हारे बालिग भाई, तुम्हारे बेटे बालिग, तुम्हारे चचा, तुम्हारे मामू भांजे भतीजे अगर वो बालिग हो गए तो उनके सामने भी अपने घर में क्या करो कि जो तुम्हारे सरों की ओढ़नियां हैं इनको अपने जयूब पर डाल लिया करो ताकि तुम्हारे बालों और तुम्हारे सीनों की जीनतें इनके सामने छुप रहे और पोशीदा रहे और ये एक हयादार खातून का लिबास है। असल में अल्लाह सुबहाना ताला ने उस माशरे में जो तरीका कार था ना अरबों का, अरब औरतों का ये अंदाज उनके लिबास का था जो शायद आपने कभी कभी यहाँ पे भी देखा होगा, काम करने वाली खवातीन, गांव की खवातीन, वो फसलों की कटाई कर रही हैं, कोई ऐसा फिजिकल काम कर रही हैं, तो वो अरबों की खवातीन का भी तरीका था कि ये लोग जब अपने सरों की ओढ़नियाँ जो थी वो सरों के ऊपर डालने के बाद उसको बांध के लपेट के कमर के पीछे फेंक देती, या आपको यहाँ भी कई दफ़ा नज़र आता है और गल्फ में तो अभी भी आपको नज़र आता है कि वो खवातीन जो हैं वो अपने सरों को ढांप लेती हैं और अपना सीना खुला छोड़ देती हैं। तो अल्लाह सुबहाना ताला ने दुपट्टा या सर की ओढ़नी लेने का तरीका सिखाया है कि वो जो पहले तुम्हारे सरों की ओढ़नियां थी ना, वो जो तुम्हारे पहले हेड ड्रेसेस थे ना जिनको तुम बांध के समेट के पीछे अपनी कमर के पीछे फेंक देती थी, अब स्टॉप डूइंग दैट, तुम क्या किया करो वो जो तुम्हारे सर की ओढ़नी जिसको तुम सर के ऊपर लेती थी अब उससे अपने जयूब को भी अपने सीनों को भी ढांप लिया करो ताकि सर की जीनत भी छुप जाए और सीने की जीनत भी छुप जाए। इस आयत में अल्लाह सुबहाना ताला ने बुनियादी तौर पर एक मुसलमान औरत को अपने घर की चार दीवारी के अंदर दुपट्टा लेने का तरीका सिखाया है। दुपट्टा लेने का ऐसे लगता है जैसे हाथ पकड़ के उसको दुपट्टा ओढ़ने का सलीका और तरीका सिखाया है। और आगे चलने से पहले मैं ये भी जरूरी हाईलाइट करूंगी कि जो वो लोग बड़े मजे से कह देते हैं मुंह खोल के, पता कुछ भी नहीं होता, कहां लिखे सर में कुरान में कि सर ढांपना जरूरी है, कहाँ लिखे कि कुरान में सर ढांपना जरूरी है, कोई नहीं लिखा दुपट्टा सर पे लेना जरूरी है, यहां लिखा है, यहां लिखा है इस आयत में दुपट्टे का तस्करा है और फिर दुपट्टे को मजीद सर की बजाय सीने पर डालने का भी तस्करा है।
ये सर का दुपट्टा और सर की ओढ़नी लेने का तरीका कार है। ये आयत असल में हर मुसलमान माँ बहन बीवी बेटी को ये समझा रही है कि ये जो तुम्हारे सर के दुपट्टे हैं ना, ये तुम्हारे कंधे के पटके नहीं है, ये तुम्हारे कंधों के पटके नहीं है कि तुम इनको अपने कंधों पे लटका लो, या ये वो चुने हुए दुपट्टे तुम्हारे गलियों के गलों की रस्सियां या तुम्हारे गलों में डालने वाले फंदे नहीं है कि तुम इनको अपने गले में रस्सी बना के डाल लेती हो। ये तुम्हारे सर को ढांपने और तुम्हारे जीव को ढांपने के लिए दुपट्टा लेने का तरीका मुसलमान औरत को घर के दायरे के अंदर सिखाया गया। और फिर अल्लाह ने दूसरी दफा फिर वही ला दोहरा दिया, वला युबदीना ज़ीनता हुन्ना, तुम ऐसे करो कि अपनी जीनतों को जाहिर ना करो। ये कुरान का ला है, ये कुरान का ला है, अल्लाह का डोंट है, लाम अलिफ ला, बिल्कुल वैसा ला जैसे शराब, जुए, जिना, कत्ल, बुत परस्ती और शिर्क का ला है। क्या अल्फाज थे वहां पे? वला तुशरिकु बिही शैया, अल्लाह के साथ किसी को शरीक ना करना। तो जैसा वो लाम अलिफ ला उन सारे कभी गुनाहों के लिए, वैसा ही ये लाम अलिफ ला मुसलमान औरतों के लिए ऊपर नीचे दो दफा कहा गया कि तुम क्या ना करना। एक पूरे का पूरा आगे रिश्तों का, महरम रिश्तों का एक ग्रुप, फिर मेल जोल की औरतें, नाबालिग बच्चे, इन पूरे के पूरे ग्रुप की एक निशानदेही करके कहा गया कि इस हाईलाइटेड वेल डिफाइंड ग्रुप के अलावा तुम अपनी जीनतों को जाहिर ना करना। मुसलमान औरत को मुखातिब करके डायरेक्टली एक डोंट कुरान का बताया गया। सो दिस इज अ डोंट वी रियली एक्चुअली नीड टू अंडरस्टैंड एंड ओबे। वला युबदीना ज़ीनता हुन्ना, तुम अपनी जीनतों का इजहार ना करना। तो गोया फिर जीनतों को समझना, उनको आइडेंटिफाई करना, उनको हाईलाइट करके पहचान के उनका ला इख्तियार करना जरूरी है। जीनत किसे कहते हैं? जीनत कहते हैं हर उस चीज को जो हुस्न में, खूबसूरती में, ब्यूटी में इजाफे का जरिया बन जाए। हर वो चीज जो किसी दूसरी चीज को पहले से ज्यादा खूबसूरत, हसीन और ज्यादा खूबसूरत बनाए, हर वो चीज जीनत है। हर वो चीज औरत में जीनत है जो उसको पहले से ज्यादा खूब, जिसकी वजह से वो पहले से ज्यादा हसीन हो जाती है, उसके हुसन और जमाल में जो इजाफा कर देती है, वो जो उसको प्रिटीएस्ट बना देती है, ब्यूटिफुल, मोर ब्यूटिफुल, मोस्ट ब्यूटिफुल, जो सारी चीजें ये काम करती हैं ना, वो सब क्या है? वो जीनत है। मैं बस औकात I work from head to toe, सर से लेके पांव तक बात करती हूँ और आइडेंटिफाई करने की कोशिश करती हूँ, सो दैट सारे जो सुनने वाले हैं वो एग्री करते जाएं। आई गिव यू एम्पल टाइम टू डिसाइड कि आप मेरे साथ माने और एग्री करें कि ये जीनत है कि नहीं। सो लेट्स स्टार्ट फ्रॉम हेड टू टो। आप मुझे बताएं कि खातून के बाल, उसकी जुल्फें, उसके बाल क्या उसकी जीनत हैं? हमारे बाल क्या हमारे हुसन में इजाफा करते हैं? डू दे मेक अस लुक प्रीटियर बाकियों से ज्यादा, और हमारी नॉर्मल हालत से ज्यादा, हमारी अच्छा हेयर डू जो है वो हमें पहले से ज्यादा खूबसूरत बनाता है? अगर ना बनाता होता ना, तो बिलीव यू मी, ये जो इतने महंगे महंगे कट्स हैं ना, और जो हेयर स्टाइलिंग्स हैं ना, और जो हेयर डूज हैं ना, और जो डाइज हैं, और जो पर्मिंग्स हैं, और जो स्ट्रेटनिंग्स हैं, एंड वॉट नॉट, वो पता नहीं कितने हजारों की वो कैरेटिन ट्रीटमेंट्स और वो रीबॉन्डिंग्स, आज तो किसी के बाल ही नहीं खराब रहे। सारी खवातीन की जुल्फें लहराती फिरती हैं दाएं बाएं, ये औरत का हुसन है जुल्फें। क्या ख्याल, एग्री करती हैं कि नहीं करती हैं? सब एग्री करती हैं। अगर शक है तो मैं रुक जाऊंगी यहीं पे। अच्छा, अब जुल्फें एक औरत की जीनत है, उसके हुसन में इजाफा करती हैं। अब फिर मुझे बताएं मेकअप, कॉस्मेटिक्स, ये सारे के सारे कॉस्मेटिक्स, ये सारे के सारे आई मेकअप्स हैं, और या स्किन मेकअप्स हैं, वो ब्लश ऑन्स हैं, मस्काराज हैं, आई मेकअप्स हैं, वो लिपस्टिक्स हैं, वो सारे के सारे मेकअप्स और कॉस्मेटिक्स क्या औरत के हुस्न में इजाफा करते हैं, उसको ब्यूटिफाई करते हैं? अरे वो जो कुर्बानी का बकरा है ना, जब उसको मेहंदी लगाते हैं तो वो ज्यादा खूबसूरत लगने लगता है। औरत को तो जब कॉस्मेटोलॉजी और ये सब कुछ होगा तो उसके तो हुसन में चार चांद लग जाते हैं। ये सारे के सारे मेकअप, ये सारे के सारे कॉस्मेटिक्स जो हैं, ये औरत के हुसन में इजाफा करते हैं, उसकी जीनत है। फिर ये जो जेवरात है,
ये अडॉर्नमेंट्स, ये जेवरात जो है, वो जो माथे का टीका है, वो झूमर है, वो पेंडेंट्स हैं, वो टॉप्स हैं, ये सारा कुछ क्या है? कुर्बानी की गाय को या ऊंट को जब वो हार पहना देते हैं तो वो खूबसूरत लगने लगता है। ये सारे के सारे जेवरात और हमारी सारी की सारी ज्वेलरीज जो है, ये क्या है? ये हमारी जीनतें हैं ना, ये हमारी खवातीन के हमारे लिए हलाल और जायज़ तो की गई हैं, लेकिन हमारे हुसन में और हमारी जीनत में इजाफे का जरिया बनती हैं। देयर इज एब्सोल्युटली नो डाउट अबाउट इट। अच्छा, चौथी चीज बताएं, खवातीन का लिबास, हमारे कपड़े, हमारा लिबास, हमारा ड्रेस, बताएं क्या ये हुसन में इजाफे का जरिया बनता है? डज इट मेक अस लुक प्रीटियर? अगर हमारा लिबास हमारे हुसन में इजाफे का जरिया ना होता ना, तो मैं आपको बताऊं, जितना माल, जितना वक्त, जितना सलाहियतें औरतें लिबासों पे लगाती हैं, वो कभी भी ना लगाती होती। और अगर ये लिबास हमारे हुसन में इजाफे का जरिया और हमारी जीनत ना होता ना, तो जैसी जैसे दो रंगे कपड़े पहने हुए घरों में बैठी होती है ना, वैसे ही बाहर निकल जाती। घरों से बाहर निकलते हुए कलफ लगे खूबसूरत डिजाइनर जोड़े क्यों पहनती हैं? क्योंकि वो हमारी जीनत है, हमारे हुसन में और हमारी इज्जत और तारुफ में इजाफे का जरिया बनते हैं। और मैं तो कई दफा, जो लोग ये मानने को तैयार नहीं होते कि लिबास भी जीनत है, लो आप पूरी ऊपर इन्होंने बुरकी क्लैडें ऊपर चढ़वा देनी है, बस ठीक है ना, बाल भी जीनत है, मेकअप भी जीनत है, कर लिया हमने, ऊपर ही कहीं थोड़ा सा लपेट लेंगे, लिबास तो जीनत नहीं है, तो बस ठीक है। फिर अगर लिबास जीनत नहीं है, तो फिर तो मैं आपसे यही कहूंगी कि जब अपनी बेटी को दुल्हन बनाएंगी, तो उसको पार्लर भेजना, उसका मेकअप भी करवा लेना, उसका हेयर स्टाइल भी पहनवा लेना, उसको ज्वेलरी भी पहना लेना, और वो जो सुबह से उसने कुर्ती पहनी हुई है ना, वो ही पहना के उसको स्टेज पे बिठा देना। फिर ये लाखों का इतना महंगा डिजाइनर ब्राइडल क्यों बनाती हैं अगर वो उसकी जीनत नहीं है? लिबास जीनत है, वो हमारे हुसन में इजाफा करता है। तो जब कुरान कहता है ना, वला युब्दीना जीनता हुन्ना, तो हमें अपने लिबास की जीनत को छुपाना है, और जिस कपड़े से हम जीनत छुपा रहे हैं, उसको खुद भी मुजय्यन नहीं हो जाना है। आज वो जो ऊपर वाले कपड़े हम पर्दे के लिए इस्तेमाल करते हैं, वो बजाते खुद कई दफा जीनत बन रहे होते हैं, वो खुद कई दफा इतने मुजय्यन होते हैं कि मजीद हुसन में इजाफे का जरिया और हुसन को चार चांद लगाने का जरिया बन रहे होते हैं। डिजाइनर अब आए, लिबास जीनत है। और फिर हमारे जिस्म का सबसे खूबसूरत और हसीन और मुजय्यन जिस्म का हिस्सा कौन सा है? हमारा चेहरा। हमारा चेहरा हमारे जिस्म का सबसे मुजय्यन और सबसे जीनत वाला हिस्सा है। मुझे बताएं, अपने जिस्म के किस हिस्से की हमें सबसे ज्यादा हुसन की फिक्र है? किसके धब्बे, किसकी शिकने हमें सबसे ज्यादा परेशान करती हैं? किसके हुसन को संवारने की और किसको खूबसूरत बनाने की हमें सबसे ज्यादा तड़प होती है? और फिर अपने बेटे के लिए जब बहू तलाश करती हैं, अपने भाई के लिए जब भाभी तलाश करती हैं, तो क्या उसके हाथ पांव देखकर तलाश करती हैं? क्या देखती हैं? चेहरा देखती हैं ना। चेहरा क्या है? चेहरा एक औरत की जीनत है। अल्लाह ने कह दिया कि ये जो तुम्हारी जीनतें हैं ना, जो तुम्हारे हुसन की अलामतें हैं ना, जो तुम्हारे हुसन में इजाफे के सारे तुम्हारे बनाव सिंगार की चीजें हैं, इनको क्या करना? ये कैटेगरी में तुम्हें बता रहा हूं, इस कैटेगरी के बियॉन्ड अपनी जीनतों को जाहिर मत करना। और वो कैटेगरी कौन सी है? अल्लाह फरमा रहे, अपने बनाओ सिंघार को जाहिर मत करो मगर उन लोगों के सिवा सामने जो तुम्हारे शौहर हैं, बाप शौहरों के बाप, अपने बेटे शौहरों के बेटे, भाई भाइयों के बेटे, बहनों के बेटे। ये वो सात महरम रिश्ते हैं जिनका तस्करा हमने सूरह निसा में बड़ी वजाहत से पढ़ा था, और मैंने कहा था मैं इनको रेफर करूंगी जब मैं सूरह नूर में बात करूंगी। ये सात महरम रिश्ते थे ना, हमने बात की थी कि मर्दों के निकाह औरतों से और औरतों के इन मर्दों के साथ मना है। तो ये जो सात महरम रिश्ते हैं, नसब के साथ महरम रिश्ते, रजात के साथ महरम रिश्ते, और ससुराली रिश्तों में से पहले दो, शौहर का बाप और शौहर का बेटा, ये वो अबदी हुरमत के रिश्ते हैं जिनके साथ अंडर नो सेट ऑफ कंडीशंस निकाह का कोई तस्वुर और इजाजत और छूट ही नहीं है। तो ये जो सात पहले, सात रजात वाले और दो ससुराली रिश्ते जो हैं, इन रिश्तों अबदी हुरमत के रिश्तों के सामने जीनतों के इजहार की एक औरत को इजाजत है। वो अपने बनाओ सिंगार के साथ बन के सवर के अपने मेकअप, अपने हेयर स्टाइल, अपने कपड़े, अपना लिबास, अपना जेवर अपने इन रिश्तों के सामने दिखा सकती है। हाँ, वो जो आखिरी
5 रिश्ते थे ना, शौहर का भाई, भांजा, भतीजा, मामू, चचा। हाँ, जब इससे तलाक हो जाएगी या उससे बेवा हो जाएगी तो उन्हीं के साथ निकाह। ये आरजी हुरमत के रिश्ते मैंने आपको सूरह निसा में बताए थे, चूंकि अंडर सर्टन कंडीशंस इनके साथ निकाह पॉसिबल है, तो इनके सामने जीनत का इजहार नहीं है। ये शरई पर्दे का तसव्वुर है, ये शरीयत में पर्दे का तसव्वुर है। इनके सामने बनाव सिंगार का इजहार नहीं हो सकता। और फिर उसके बाद अल्लाह सुबहान ताला ने फरमाया, अपनी मेल जोल की औरतें, मुसलमान औरतों को मुसलमान औरतों के सामने हर किस्म की जीनत करने की इजाजत है। एक मुसलमान औरत दूसरी मुसलमान औरत के सामने अपने बाल, अपने हेयर स्टाइल, अपना लिबास, अपने जेवरात, अपना सब कुछ कर सकती है। और फिर अपने ममलूक और वो जेर दस्त मर्द, और जो किसी किस्म की गर्ज नहीं रखते, और वो बच्चे जो पोशीदा बातों से भी वाकिफ नहीं। मुसलमान औरतों का मुसलमान औरतों से कोई पर्दा नहीं है, लेकिन नॉन मुस्लिम औरतों से भी मुसलमान औरतों का पर्दा है। उससे सैयद अहमद खान का वाक्या है ना, कि सैयद अहमद खान को जब नाइटहुड दी गई थी, उनको सर का लकब मिला था, तो वो जो वाइस रॉय था या जो गवर्नर जनरल था, उसने को बहुत बड़ा सा इशाइया किया, उसने इनको बुलाया और वहाँ पे उनको वो सर का खिताब दिया जाना था और उनको नाइटहुड दी जानी थी। तो जब सैयद अहमद खान तशरीफ ले गए तो गवर्नर जनरल ने पूछा कि क्या बात है, आप अपनी अहलिया को भी साथ ले आते, अपनी बीवी को भी साथ ले आते, यानी आपके लिए इतना इज्जत, आपका इतना प्रेस्टीजियस सा मौका था जिंदगी का, तो बीवी को भी साथ लाना था। तो सैयद अहमद खान ने बड़े खामोशी से कहा कि नहीं जी, असल बात है कि हमारी औरतें पर्दा करती हैं। तो उन्होंने फौरन ही कहा कि आप हमें बता देते, हम खवातीन का बंदोबस्त अलग कर देते। तो सैयद अहमद खान ने कहा कि नहीं, असल बात है कि हमारी औरतों का आपकी औरतों से भी पर्दा है, हमारी औरतों का आपकी औरतों से भी पड़ता है। तो मुसलमान औरत को जहां जीनत के इजहार का इजाजत दी जा रही है, वो सिर्फ मुसलमानों की मेल जोल की मुसलमान औरतों के सामने, या वो छोटे बच्चे जो भी नाबालिग है, अपने बच्चे हैं, बच्चों के दोस्त हैं, भांजे, भतीजे, भाई जो भी नाबालिग हैं, जो खवातीन के पर्दे की बातों से भी आगाह नहीं हुए और बलूग की उन कैफियतों में नहीं पहुंचे, उनके सामने भी जीनत की इजाजत है। और ये जो कहा जा रहा है ना, तुम्हारे जेर दस्त मर्द, जो तुम्हारे मुलाजिम या तुम्हारे मातहत जेरदस्त मर्द हैं, इनके लिए खास सिफ्त बताई जा रही है, गैरी उलिल इरबा। इस जेरदस्त मर्दों से और मुलाजिमों और खादमों से खुदारा, ये जो आजकल के कुक और बटलर और बैरे और वेटर और गार्डनर्स और ड्राइवर्स जो जवान हैं और सेहतमंद हैं, ये वो साबित नहीं है, इससे वो मातहत साबित नहीं है, इससे गैरी उलिल इरबा। मुफस्सरीन इसकी तफसीर बनाते हैं कि इससे मुराद वो सीधा सादा बुड्ढा मुगफ्फिल। दिस इज द प्रिसाइज डेफिनेशन, सीधा सादा बुड्ढा मुगफ्फिल, गाफिल है। उसको ना औरतों में कोई दिलचस्पी है, उसको ना कोई निकाह है, ऐसे मामलात में घर की जो खवातीन है वो सिर्फ रोटी का नवाला और आबला लेने के लिए घर बैठा हुआ है, ऐसा बंदा ये गैरी उलिल इरबा है। इसके सामने जीनत के इजहार की इजाजत है, लेकिन बाकी मातहत इस कैटेगरी में शामिल नहीं होते। असल में अल्लाह सुबहान तआला ने यहाँ पे औरतों को उनकी जीनत की एग्जिबिशन और डेमोन्स्ट्रेशन की हदूद बता दी। सूरह अलिफ आराफ में हमने पढ़ा था ना, मन हर्रम ज़ीनत अल्लाहि अल्लती अख़रजा लिबादी, अल्लाह ने बनने सजने संवरने की फितरत हमारे मिजाज में डाली, फिर अल्लाह ने जीनतों के सारे असबाब इस दुनिया में हमारे लिए पैदा किए, सोने चांदी रेशम हीरे मोती मूंगे सब प्रोवाइड किए, फिर हमें उनका एक्सेस दिया, उनको यूज करने का तरीका सिखाया, कपड़े लिबास रेशम बनाया, फिर रंग और डाइज और पिगमेंट सब कुछ अल्लाह ने फराहम किया। लेकिन और फिर अल्लाह ने कह भी दिया कि सजना बनना सवरना जो है वो हराम नहीं है, आई प्रोवाइडेड ऑल दिस रिसोर्सेज फॉर यू, लेकिन एक कैटेगरी है, एक लिस्ट है, एक हद है जिसके अंदर तुम अपनी जीनत का इजहार कर सकती हो और अपनी जो तुम्हारे बनने सवरने की नेचुरल इंस्टिंक्ट है उसको पूरा कर सकती हो। दीन तुम्हारी फितरी ख्वाहिशों का गला नहीं दबाएगा, लेकिन तुम्हारे फायदे की हदूद और कयूद और तुम्हारे माशरे की हदूद और कयूद फायदे की उनको समझा देगा। असल में अगर आप ये फहरिस्त देखें और ये लिस्ट ऑफ पीपल अराउंड मुस्लिम विमेन देखें, तो ये वो फहरिस्त है जिसके सामने एक मुसलमान औरत का अच्छा लगने पे दिल करेगा, उसकी ख्वाहिश होगी और उसकी डिजायर होगी कि ये सारे पीपल अराउंड मी, मेरा मामू, मेरा चचा, मेरा बेटा, मेरा भाई, दे थिंक गुड अबाउट मी, दे थिंक आई एम वेरी रिफाइंड एंड आई ड्रेस अप वेरी नाइसली। ये वो लिस्ट है जिसके सामने ऑब्वियसली ये खातून का दिल और ख्वाहिश होगी, मुसलमान खवातीन है, उसके ये महरम रिश्तेदार है जो इंपॉर्टेंट है उसके लिए, जिनके सामने जिनके दिल में राय क्या है उसके बारे में वो मैटर करती है। तो अल्लाह ने वो पूरे का पूरा सर्कल उसके लिए जीनत के लिए इजाजत दे दी, लेकिन उसके बियॉन्ड का सर्कल, उसके बियॉन्ड का सर्कल आफ्टर
आफ्टर ऑल व्हाई द हेल शुड बी इट बी इम्पॉर्टेंट और अनइम्पॉर्टेंट फॉर अ मुस्लिम वुमन के एक नामहरम मर्द उसके हुसन के बारे में क्या सोचता है या क्या राय रखता है, उसको क्यों परवाह होगी और उसके लिए क्यों इम्पॉर्टेंट होगा कि जिस स्कूल में वो अपने बच्चे को लेने जा रही उसका चौकीदार उसके बारे में क्या सोचता है और क्या राय रखता है, या वो जूती बेचने वाला या एक रेड़ी वाला, एक छाबड़ी वाला, एक फल बेचने वाला, सब्जी बेचने वाला उसके हुसन को देखे या उसके बारे में कोई राय, उसके लिबास के बारे में कोई राय कायम करते। आफ्टर ऑल व्हाई शुड इट बी इम्पॉर्टेंट, इट इज़ नॉट इम्पॉर्टेंट। और बल्कि ये नहीं कि सिर्फ, उल्टा ये नुकसानदेह भी है उसके लिए भी। ये तो जंगल है, ये तो माशरा जंगल है, उसका नुकसान उसके हुसन, उसके जेबाइश और उसकी नशो, उसकी जो जीनतें उसके दिखाने का, उस खातून को भी नुकसान का इम्कान है और माशरे में भी फितने फसाद का, उस जन के फितने फसाद का, हुसन का इम्कान है। सो जहां तक जरूरत थी, हाजत थी, नेचुरल उसकी ख्वाहिश थी, वहां तक इजाजत दे दी गई, जिसके बियॉन्ड ना जरूरत और ख्वाहिश है और ना हाजत है बल्कि उल्टा नुकसान का एक इम्कान है, वहां मेरे अलीम और हकीम रब ने हिकमत से जीनत की हद मुकर्रर कर दी। मेरे रब के अहकामात में हिकमत मौजूद है। असल में यह आयत मुझे और आपको क्या समझाती है? मौलाना मौदूदी रहमुल्ला के बड़े प्यारे से अल्फाज हैं, ये आयत हर मुसलमान औरत को समझाती है, अपने शौहर की दुल्हन बन के बैठो, पूरे माशरे की दुल्हन बन के ना फिरो। अपने घर का चिराग, अपने घर का चिराग, अपने घर की शमा बन के बैठो, पूरी महफिल की शमा बन के रोशनी ना करती फिरो। हकीकत यही है, अपने हुसन के उस फितने को काबू में रखना, अपनी जीनत को, माशरे को खराब और बिगाड़ करने से बचाने का तरीका सिखाया जा रहा है। और फिर अल्लाह ने आगे बताया, अपने पांव जमीन पर पटखती भी ना चले, ताकि उनकी चाल, उनकी ढाल, उनके पायल, उनके उनके घुंघरुओं की झनकार जो है वो लोगों को अपनी तरफ माइल ना करे, मुतवज्जे ना करे। असल में मुसलमान औरत को पूरे का पूरा ही कोड सिखाया जाता है, जो बहुत से लोग कहते हैं ना कि हमने देखी हैं बड़ी पर्दे वालियाँ, असल में वो पर्दे वालियाँ सिर्फ अगर एक पार्ट ऑफ द पर्दा शरे रही हैं और वैसे निगाहों के तीर भी बरसा रही हैं और पटख पटख के, मटक मटक के चल भी रही हैं, तो वो पूरे शरीयत के कोड ऑफ एथिक्स को नहीं अडॉप्ट कर रही हैं। इस्लाम का तो पूरे का पूरा एक कोड ऑफ एथिक्स है हया का, उसको चलने का तरीका, बोलने का तरीका, देखने का तरीका, इंटरैक्ट करने का तरीका, पहनने का तरीका, यहां तक कि आगे उसको खुशबू तक का तरीका सिखाते हैं। सो ये पूरे का पूरा चार्टर है जो अडॉप्ट करना है। पांव पटख के ना चलें कि लोगों को अपनी तरफ माइल और मुतवज्जे ना करें और अटेंशन ना गेन करें और क्या ना करें, जो जीनतें उन्होंने छुपा रखी हैं उसका लोगों को इल्म हो जाए। पोशीदा जीनतों के इजहार से भी मना किया जा रहा है, पोशीदा जीनतों के इजहार से भी मना किया जा रहा है। और आगे चलने से पहले यह जरूरी बता दूं कि पोशीदा जीनतों में से जीनत जो है वो खुशबू है। मर्दों के लिए तो मस्जिद में खुशबू लगा के जाने का हुक्म है ना, जो जुमे के दिन भी, बाकी दिनों में भी, लेकिन औरतों के लिए, औरतों के लिए नामहरम मर्दों के सामने खुशबू जीनत है और उसकी बुमानियत है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सही हदीस के अल्फाज हैं कि औरतों को मस्जिदों में जाने से ना रोको लेकिन वो खुशबू लगा कर ना जाए। इसी तरह हज़रत अबू हुरैरा रजी अल्लाह ताला ने एक औरत को देखा, वो मस्जिद से वापस आ रही थी और उसने खुशबू लगाई हुई थी, तो उन्होंने फौरन ही पूछा, ए खुदाई जब्बार की बंदी, क्या तू मस्जिद से आ रही है, मतलब विद ऑल दिस परफ्यूम एंड एवरीथिंग, क्या तू मस्जिद से आ रही है? उसने कहा हाँ। तो उन्होंने फरमाया कि क्या मैं अपने महबूब अबुल कासिम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस के अल्फाज ना बता दूं कि जब कोई औरत खुशबू लगा के मस्जिद जाती है तो वो ऐसी और ऐसी है, और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बड़े सख्त अल्फाज इस्तेमाल किए। और एक और हदीस के अल्फाज हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब कोई औरत खुशबू लगा कर रास्ते से निकलती है तो उसकी नमाज उस वक़्त तक कबूल नहीं होती जब तक वो घर जाके जनाबत का गुस्ल ना कर ले। तो ये नापसंदीदगी है, वो खुशबू जिसकी जिसकी लपटें उठती हैं, आगे पीछे लोगों तक पहुंचती है और अपनी तरफ मुतवज्जे करती है, वो खुशबू बजाते खुद जीनत है और उससे बहरहाल जो है वो रोका जा रहा है। लेकिन ये भी मैं बताती चलूं कि हाँ, वो खुशबू जो कई दफ़ा रोल ऑन्स हैं या बॉडी स्प्रेज हैं जिनकी खुशबू हमारे लिबास तक ही रहती है और बाहर नहीं जाती है, तो वो अगर कोई अपनी क्लिनलीनेस के फीलिंग या अपने आप को साफ रखने के एहसास के लिए अगर कोई इस्तेमाल करता है तो वो की जा सकती है। लेकिन वो खुशबू जिसकी महक फैल जाती है वो अपने घर में महरम मर्दों के हद तक तो इस्तेमाल की जा सकती है, लेकिन न महरमों के साथ नहीं। और वैसे भी जब एक लिबास को खुशबू लगा दी जाती है तो आजकल तो कुछ परफ्यूम्स ऐसे कि धोने के बाद भी उसकी, तीन तीन वॉशिंग्स के बावजूद भी उसकी स्मेल नहीं जाती, तो ना महरमों के सामने ये इजाजत नहीं है।
अल्लाह ने ये सारा कुछ लिबास और जीनतें समझाने के बाद क्या फरमाया, तूबू इलल्लाह जमीया वला युबदीना जीनता हुन्ना के अहकामात खोल के बताने और कैटेगरी समझाने के बाद अल्लाह ने कहा कि अब अगर तुमसे इन जीनतों के इजहार में और इन लिबासों के अहकामात में तुमसे कोई कमियां हुई हैं, फर्दन फर्दन घरेलू सतह पे, माशती और कौमी सतह पे हुई हैं, तो तुम क्या करो, तौबा करो। कैसे करो, सब अल्लाह की तरफ तौबा करो। अय्युहल मोमिनूना लअल्लकुम तुफ्लिहून, फला का नुस्खा है कि अगर जीनतों की कमी और कोताहियां होती रही हैं, किसी तरीके में बेहयाई फहाशी उरियानी के मुर्तकिब रहे हो, तो इज्तमाई सतह पर भी और इंफरादी सतह पर अल्लाह की तरफ तौबा करो। अल्लाहुम्मा जालनी मिन अत्तवाबीना वजालनी मिन अल्मुत्तअख्खिरीन। अल्लाह सुभाना ताला तेरी तौफीक से हम कुरान के अहकामात को सुनते और सीखते और समझते हैं। अल्लाह इस कुरान की दूरी के दौर में, इस कुरान की लाइल्मी के दौर में, इसके अहकामात की जहालत के दौर में अगर हमसे कुछ कमियां कुताहियां तेरे रब पसंद लिबास में, लिबासो तकवा में हुई, तो अल्लाह माफ़ कर देना, अल्लाह दरगुजर कर देना। अल्लाह सुभाना ताला जीनतों के इजहार में अगर कुछ हमने आके जिद से कर दिया, कुछ हम ढिटाई से करते रहे या कर रहे हैं, तो अल्लाह उसको दरगुजर कर दे। अल्लाह तेरी बंदियां आज तौबा करके तायब होके तेरी तरफ पलटती हैं, हमारी गुज़श्ता ज़िंदगी की लिबास के पहनने ओढ़ने के हवाले से, गैर सातिर लिबासों के हवाले से अल्लाह जो कमियां जो कोताहियां हुई अपनी नज़र रहमत से माफ़ कर दे। अल्लाह अगर कुछ लिबास कुछ जीनतें पूरे तकब्बुर में आके दिखाते रहे, अल्लाह माफ़ कर देना, अल्लाह दरगुजर कर देना। अल्लाह मुआख्सा न करना, अल्लाह पकड़ ना करना, पूछ गिछ ना करना, हमारे सब ऐबों पे पर्दे डाल देना या अरहमुर राहिमीन। अल्लाह सुभाना ताला ये जीनतों के जो अहकामात पढ़े हैं, अल्लाह इन पर हमें शरा सदर कर दे। अल्लाह हमारे सीने खोल दे, रब्बे श्राह ली सदरी व यस्सिर ली अम्री। अल्लाह इन जीनतों के अहकामात और जीनतों को छुपाना हम सब के लिए, पढ़ने वालियों के लिए आसान कर दे। वाहलुल उक़्दतम मिन लिसानी, अल्लाह जबान के गिरे खोल दे, लोग मजाक उड़ाएं तनकीद करें, वला यखाफूना लौमता लायम करके अतात करने वालियाँ बना दे। अल्लाह रब पसंद लिबास पहनने की तौफीक अता फरमा। अल्लाह मन पसंद अपनी रजा के लिए छोड़ने वालियां बना या अरहमुर राहिमीन। अल्लाह सुभाना ताला अल्लाह फला का नुस्खा सिखा, फला पर जमना हम सब के लिए आसान बना। अल्लाह हम सब की, अल्लाह हम सब को, हमारी बेटियों को, हमारी बहुओं को, हमारी पोतियों को, हमारी नस्लों को, हमारी जुरियत में आने वाली सारी ख़वातीन इस्लाम के, अल्लाह ईमान की, इस्लाम की, हया की, इज्जतों की, आबरुओं की हिफाजत फरमा। रब्बना तुकब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम व तुब अलैना इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम। وَأَنْكِحُ الْأَيَّامَ مِنْكُمْ, तुम में से जो मुजर्रिद लोग हैं यानी अभी जो सिंगल्स हैं जिनका निकाह नहीं हुआ, क्या करो, وَأَنْكِحُ, हुक्म खुदावंदी, निकाह की तरवीज और निकाह करना और करवाना ये हुक्म खुदावंदी है, फरीजा दीन है। अल्लाह फरमा रहे जो तुम में से मुजर्रिद हो, तुम्हारे लौंडी गुलामों में से जो स्वाले हो उनके निकाह कर दो। मैं फिर दोहरा रही हूँ, निकाह हुक्म खुदावंदी है, फरीजा दीन है, फितरत की एक हाजत है जिसके लिए अल्लाह ने इसको फर्ज बना दिया। हया और पाक दामनी के लिए ज़रूरी है जिसलिए अल्लाह ने इसको फ़र्ज़ बना दिया। ये सिर्फ फरीज़ा दीन नहीं है, ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत मुअक्कदा भी है और हदीस मुबारका की ताकीद भी है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को मुखातिब होकर फरमाया था, अली तीन कामों में ताखीर न करना, तीन कामों में ताखीर न करना। फ़र्ज नमाज की अदायगी में जब उसका वक्त आ जाए, कुछ रवायात में आता है जब जमात खड़ी हो जाए। दूसरा आपने फरमाया मैयत के जनाजे के दफनाने में जब जनाजा तैयार हो जाए, और तीसरा लड़की के निकाह में जब कुफ यानी बराबरी का रिश्ता मिल जाए।
आगे चलने से पहले ये भी देखिएगा, गोया शरीयत बहुत प्रैक्टिकल है। कुफ और बराबरी के रिश्ते, हम पल्ला, ये जो बेजोड़ रिश्ते बना दिए जाते हैं ना, ये भी पसंदीदा ने मेंटली जो है वो एक जैसे होने चाहिए। तालीम, घराना, सोशल स्टेटस, इकोनॉमिक स्टेटस, सारी चीजें। कुफ होगा तो ऑब्वियसली मेंटल एडजस्टमेंट और हम आहंगी ज्यादा होने का इम्कान है और मिसअंडरस्टैंडिंग होने का कम है इम्कान। लड़की के निकाह में जब कुफ और बराबरी का रिश्ता मिल जाए, और फिर वो हदीस के अल्फाज तो बहुत ही अहम पैगाम देते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब एक बाप की बेटी बालिग हो जाए और उसके बावजूद वो उसका निकाह न करे और वो लड़की बदकारी की मुर्तकिब हो, तो उसका गुनाह बाप की तरफ भी मुंतकिल होता है। यानी सिर्फ उस बालिग बच्ची को गुनाह नहीं जाएगा, वो अपनी कोशिश ही नहीं कर रहा, उसको परवाह ही नहीं। जैसे आज हमारे माशरे के अंदर बगैर वजह के ताखीर कर दी जाती है ना, तो अगर बगैर वजह के तारीख ताखीर कर दी जा रही है, ये उन वालदैन के लिए नहीं है जो फिक्रमंद हैं, जो ख्वाहिशमंद हैं, जो कोशिश कर रहे हैं अपनी सही, अपनी मकदूर भर कर रहे हैं, उनके लिए नहीं, वो तो अल्लाह की तरफ से हालात और वसाइल नहीं हो रहे। लेकिन जो जान बूझ के ही नहीं कर रहे, जैसे आजकल हमारे माशरे में पढ़ा रहे हैं और बगैर वजह के पढ़ाते ही चले जा रहे हैं। लेकिन ये कि आज के दौर में अगर अपनी बच्ची की हिफाजत कर सकते हैं ना, तो फिर इस निकाह को ताखीर करें। लेकिन अगर आज के इस दज्जाली फितनों के दौर में जहां शैतान बैठा हुआ है अपने जबड़े खोल के इनगल्फ करने के लिए, आज के दौर में हिफाजत बहुत मुश्किल है। ये मीडिया, ये लिटरेचर, ये इंटरनेट, ये सब कुछ सिंगल टैप और कितना कुछ अवेलेबल और एक्सेसिबल, तो लिहाजा फिर बदकारी का गुनाह बाप की तरफ है। अल्लाह सुबहाना ताला ने फरमाया उनके निकाह करा दो, और अगर वो गरीब हो तो अल्लाह अपने फजल से उन्हें गनी कर देगा, वो बड़ी वसत वाला और अलीम है। और जो निकाह का मौका ना पाए तो उन्हें चाहिए कि इफ़त मावी इख्तियार करें यहाँ तक कि अल्लाह अपने फजल से उनको गनी कर दे। बहुत दफ़ा माली वसाइल की कमी की वजह से निकाह नहीं किए जाते, और कई दफ़ा ये इकोनॉमिक मामलात की वजह से बच्चियों को पढ़ा रहे हैं और डिग्रियां और उनकी उनके प्रोफेशनल एक्सलेंस की वजह से कि कमाएगी तो फिर इकोनॉमिकली मजबूत हो जाएगी, और 28, 27, 29 साल की बच्ची महज इसलिए हो गई कि उसको उस माशी रेस में डाला हुआ है। और बच्चों के लिए, लड़कों के लिए तो बहुत दफ़ा ये होता है कि इतनी थी बड़ी उम्र के वो बच्चे 28, 29, 30 साल के हो जाते हैं और फिर माओं से कहें कि इसका रिश्ता क्यों नहीं करते, अभी अपने अपने कदमों पे तो खड़ा हो जाए, अभी तो अपने आप को सपोर्ट नहीं कर सकता, अपने खर्चे नहीं उठा सकता, बीवी के खर्चे कैसे उठाएगा। अरे अल्लाह के बंदो, बीवी के क्या खर्चे है, दो रोटियां ये खाती है, एक रोटी आके वो खा लेगी, ऐसे ही है ना, ये दो रोटियां खाता है दो टाइम, वो एक रोटी खा लेगी और आज की डाइटिंग की मारी हुई खाएगी क्या। लेकिन असल बात है ना, हमने अपनी जरूरियात भी तो बहुत बढ़ा ली है ना, आवे का आवा ही बिगड़ गया, वो आने वाली ने सिर्फ रोटी थोड़ा खानी है, उसने तो डिजाइनर जोड़ा और डिजाइनर बैग का मुतालिबा भी करना है, उसने तो लेटेस्ट ब्रांड का मोबाइल भी मांगना है, उसने तो घूमने फिरने के लिए बाहर के ममालिक में जाने के मुतालिबे भी करने हैं। तो बस यही वो पैमाने हैं जिसकी वजह से हम अपने निकाहों की ताखीर करते ही चले जाते। अल्लाह कहते हैं अगर वो गरीब होगा तो अल्लाह उसे अपने फजल से गनी कर देगा। और वैसे भी वो हदीस दोहरा लीजिए, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था तीन लोग हैं जिनकी मदद का जिम्मा अल्लाह ने अपने जिम्मे ले लिया, इनमें से पहला मुजाहिद फी सबीलिल्लाह, अल्लाह की राह में जिहाद करने वाला, दूसरा गुलामी से आजादी के लिए मकातिबत करने वाला, भी आगे बात होती है, और तीसरा वो नौजवान जो बदकारी से बचने के लिए निकाह करता है। यानी उसकी माली इस्तेआत तो नहीं है लेकिन सिर्फ इसलिए निकाह कर लेता है कि अगर मैंने निकाह ना किया तो किसी बदकारी में पड़ जाऊंगा, तो फिर ऐसी की मदद का जिम्मा अल्लाह ने ले लिया। अल्लाह सुबहाना ताला हम सबको तवक्कुल भी अता फरमाए और ईमान अता फरमाए और कुरान के अहकामात को समझ के इस माशे में बेहयाई के खात्मे में इन अहकामात को थामने की तौफीक अता फरमाए। तुम्हारे ममलूकों में से जो मकातबत की दरख्वास्त करते हैं उसे मकातबत कर लो। मकातबत क्या होती थी, असल में गुलामों को आज़ाद करने का एक तरीका था कि गुलाम वैसे तो आज़ाद किए जाते थे, इंशाल्लाह आगे अगर वक्त हुआ तो गुलामों पे बात करूंगी, लेकिन मकातबत वो तरीका था कि गुलाम अपने आका से ये पूछता था कि अगर तुम मुझे बेचोगे तो तुम मुझे कितनी कीमत पर बेचोगे, मैं तब मेरी सेलिंग प्राइस क्या होगी। और फिर उसे ये कहता था कि अगर ये कीमत जिस पे तुमने मुझे बेचना है, अगर मैं मेहनत मुशक्कत मजदूरी वगैरह करके मैं तुम्हें खुद आहिस्ता आहिस्ता करके अदा कर दूं तो क्या तुम मुझे आज़ाद कर दोगे। गोया एक्चुअली मकातबत वाज व्हाट, एक गुलाम अपने मालिक से अपनी आज़ादी की कीमत देकर अपनी आज़ादी खरीद लेता था। तो अल्लाह ने फरमाया कि अगर वो तुमसे मकातबत करे तो मकातबत कर लो। कब करो, अगर तुम्हें मालूम हो कि उनतर भलाई है, मतलब तुम्हें पता है कि नेक और सवाले और आज़ाद होंगे तो फिर तो ठीक है, लेकिन अगर तुम्हें पता है बड़े बदकिरदार है और माशे में अगर ये आज़ाद हो गए तो बेहयाइयाँ फैलाएंगे तो फिर मत करो, और उनको उस माल में से दो जो अल्लाह ने दिया है। गोया मकातबत के लिए सदका और ज़कात दिया जा सकता है,
वाला तुक्रिहु, और अपनी लौंडियों को दुनियावी फायदों की खातिर कबा गिरी पर मजबूर न करो जब वो खुद पाक दामन रहना चाहती हैं। जो कोई उनको मजबूर करेगा तो इस जबर के बाद उनके लिए अल्लाह गफूर और रहीम है। यहाँ पर अब एक इस्लामी माशरे में इंस्तेदाद बेहयाई का एक अगला लाए अमल जो है वो बताया जा रहा है, कबागिरी प्रोस्टिट्यूशन को रोकना और लौंडियों को मजबूर करना। उस जमाने में ऐसे में लौंडियों को खरीद कर उनसे कबागिरी करवाई जाती थी और फिर उनकी कीमत उनका माल जो है वो खाया जाता था, और ये इन्होंने अपना जरिया माश बनाया होता। तो सबसे ज्यादा मदीना में हमें पता चलता है कि अब्दुल्ला बिन उबई ने तकरीबन 10 उसने खूबसूरत नौजवान लौंडियां खरीद रखी थी और उसका एक चकला और अड्डा बनाया हुआ था, और उनसे कबागिरी करवा के वो माल भी कमाता था और फिर आने वाले जो ताजिर वगैरह उनको ओब्लाइज करके अपनी तजारत में भी होती करता था। तो अब्दुल्ला बिन उबई की एक लौंडी हजरत माजा, इन्होंने इस्लाम कबूल किया था और इनको जब मजबूर किया जाता तो फिर इनके हक में ये आयत नाजिल हुई थी और ये बता दिया गया था, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया था कि इस्लाम हदीस के अल्फाज हैं कि इस्लाम में कोई कबागिरी की गुंजाइश ही नहीं है, दिस नो कॉन्सेप्ट, कोई परमिशन और कोई लचक इस तस्वर मौजूद नहीं है। और हदीस में आता है कि आपने कबागिरी यानी प्रोस्टिट्यूशन से हासिल होने वाली जो आमदनी है और जो सोर्स ऑफ इनकम है इसको आपने खबीस कहा है एक हदीस में, और दूसरी हदीस में आपने इसको शर्रुल मकासिब वर्स्ट फॉर्म ऑफ इनकम का है। और हदीस में आता है कि लौंडी से सिर्फ हाथ पांव की खिदमत ली जा सकती है, आपने हाथ रोटी वगैरह पकाने का इशारा किया। और ये भी हदीस में आता है कि किसी लौंडी पर कोई मालिक जो है वो लौंडी के ऊपर कोई रकम जो है वो मुकर्रर नहीं कर सकता कि मुझे नहीं पता, यू गो बैग बोरो स्टील जो मर्जी कर जैसे कर, मुझे शाम से पहले ये पैसे ला के दे ताकि कहीं वो कबागिरी ना करने लग पड़े। तो ये हदीस की तालीमात उस हवाले से। और फिर हमें ये भी पता चलता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में अगर कोई मालिक अपनी लौंडी को कबागिरी पर मजबूर करता था तो इस्लामी रियासत में फिर वो मालिक की मलकियत साकित हो जाती थी। हमने ये साफ साफ हदायत देने वाली आयात तुम्हारे पास भेज दी हैं और उन कौमों की इबरतनाक मिसालें, किन की कौम लूत ने जो बेखयाई और बदकारी की थी उसकी रुदात तो हम पढ़ चुके हैं ना कि पकी हुई मिट्टी के खिंगर बरसाए गए तो पूरी की पूरी कौम कोई पटक के जेरे जमीन किया गया था। उनकी इबरतनाक मिसालें भी तुम्हारे सामने पेश कर चुके हैं जो तुमसे पहले हो गुजरी हैं, और वो नसीहतें भी हमने तुम्हें कर दी हैं जो डरने वालों के लिए होती हैं। सूरह नूर का 5वां रकू आयत नंबर 35, ये वो आयत जो इस सूरत की वजह तस्मिया और इसका नाम, अल्लाहु नूरु समावाति वल अर्द, अल्लाह जमीन और आसमान का नूर है। क्या मतलब है इसका? मतलब यह है कि जमीन और आसमानों में जितना नूर है उसका खालिक मालिक अल्लाह है, उसका कंट्रोलर, उसको पहुंचाने लेने देने रोकने वाला अल्लाह है। और तीसरा मतलब है कि अगर अल्लाह ना होता तो इस कायनात में कोई नूर ही ना होता। और नूर से मुराद क्या है? कायनात की सारी रोशन चीजों का नूर, वो चाहे कुदरती है, सूरज है, चांद है, सितारे हैं, बिजली है, सायका है, कड़क है, और यहां पर आर्टिफिशियल ये सारे कुमकुमे भी हैं, ये सब क्या है? अल्लाह ही इनका खालिक मालिक है। एक तो इससे मुराद सारी दुनिया की कायनात की रोशन चीजों का नूर है, दूसरा मुराद इसे क्या है? नूरे हदायत, नूरे हदायत जिसके जरिए अल्लाह लोगों को सिराते मुस्तकीम पर चलने का रास्ता सिखाता है, और तीसरा मुराद नूरे बसारत और नूरे बसीरत। इन तीनों चीजों का खालिक भी अल्लाह है, और अगर अल्लाह ना होता तो ये तीनों नूर ना होते। बड़ी प्यारी सी मिसाल है अल्लाह के नूर की। अल्लाह ने फरमाया है उसके नूर की मिसाल, पहले तशबी पढ़ लीजिए फिर मैं आपको समझाती हूँ इस मिसाल को। अल्लाह के नूर की मिसाल ऐसी है जैसे ताक में रखा हुआ चराग, और चराग एक फानूस में है, और हाल ये होता है जैसे मोती की तरह चमकता हुआ तारा, वो चराग जैतून के एक ऐसे मुबारक दरख्त के तेल से रोशन किया जाता है जो न शर्की है न गर्बी है, जिसका तेल आप ही आप भड़कता पड़ता है, जो चाहे उसको आग लगे, रोशनी पर रोशनी बढ़ने के तमाम असबाब जमा हो गए। सो एक सिचुएशन बताई जा रही है कि एक चराग है उसको ताक में रखा हुआ है। पिछले जमाने में यह छतों से और दीवारों पर लगने वाले लाइट पॉइंट्स और कुमकुमे तो नहीं होते थे ना, वो चराग होते थे जिनको दीवारों में वो ताकों में रख दिया जाता था ताकि वो वहां पर स्टैटिक भी रहें और हवा वगैरह की वजह से वो चराग बुले भी ना और दिया भी गुल्ला हो। अब अल्लाह ने फरमाया कि वो चराग जो है ना उसके ऊपर एक फानूस है, फानूस बजाते खुद हवा के झोंकों और थपकों को रोकता है और उस चराग को जलने में मदद देता है, लेकिन अगर फानूस बजाते खुद किसी बहुत ही अच्छे शीशे का और क्रिस्टल का हो तो वो क्या करता है? उसकी रोशनी में मजीद उसके कट्स इजाफे का जरिया बनते हैं और उसकी रोशनी को और बढ़ाने का जरिया बनते हैं। और फिर अल्लाह ने कहा कि इस चराग का जो तेल है ना वो भी
आपको पता है कि चिराग के अंदर जब तेल उतना अच्छा शोला और उतनी अच्छी उसकी लाइट होती है जब उसका तेल अच्छा होता है, जितना सुपीरियर क्वालिटी का तेल हो, जितना ज़्यादा तेल हो, उतना उसका शोला अच्छा और खूबसूरत जलता है। आपने सुना होगा मुहावरा, फलाने ने तो बेटे या पोते की वलादत पर घी के चिराग जलाए, बिकॉज एक आम सरसों के चिराग के मुकाबले में घी का चिराग जो है वो बहुत ज़्यादा अच्छी रोशनी करता है। तो यहाँ पे द बेस्ट ऑयल एंड द बेस्ट फ्लेम जो है ना वो जैतून के तेल का होता है। जैतून के तेल का जो चिराग होता है वो बहुत अच्छा और बहुत खूबसूरत चलता है। और फिर जैतून भी अल्लाह ने बताया है कि वो जैतून का दरख्त जिसके ऊपर ईस से वैसे हर वक्त कॉन्टिन्यूस लाइट जिसके ऊपर पड़ती है, तो जाहिर है उसका फल बहुत ज़्यादा उसके अंदर तेल होगा और उसका उसमें से जो निकलने वाला ऑयल है वो बहुत ज़्यादा उमदा होगा। मतलब अल्लाह ने अल्लाह के नूर के लिए गोया सारे फैक्टर्स एक दूसरे को ऑगमेंट करने वाले, बढ़ाने वाले और पोटेंशिएट करने वाले और एग्जाजरेट करने वाले बता दिए कि अल्लाह का नूर कैसे बढ़ता और फलता जाता। ये मिसाल को ना लोग तीन शक्लों में लेते हैं। जैसे आप अगर कुरान में देखें तो मसलु नूरी ही, उसकी मिसाल, अगर ही की मिसाल ज़मीर अल्लाह की तरफ जाती है तो उसका मतलब पता है क्या होगा? उसका मतलब ये चिराग से मुराद अल्लाह की ज़ात है और ताक से मुराद कायनात है। अगर ही की ज़मीर अल्लाह सुभाना ताला की तरफ ली जाए तो चिराग से मुराद अल्लाह की ज़ात है, ताक से मुराद कायनात है, और फानूस फिर वो गैब का पर्दा है जो अल्लाह सुभाना ताला की ज़ात अक़दस के इर्द गिर्द ऐसे है कि हम अल्लाह सुभाना ताला को उस फानूस की वजह से डायरेक्टली देख तो नहीं सकते, लेकिन वो फानूस ऐसा गैब का पर्दा ट्रांसपेरेंट है कि उस गैब के पर्दे में से भी अल्लाह की तजल्ली, अल्लाह का नूर कायनात की सारी चीज़ों पर आयां और ज़ाहिर होते हैं और हम अल्लाह को, अल्लाह के नूर को, अल्लाह की मखलूक से पहचान लेते हैं ना अपने दिल की बसीरत और बसारत के साथ। और फिर अल्लाह के नूर की मिसालें उसकी कायनात में बढ़ चढ़ के अल्लाह का नूर, एक एक अल्लाह की मखलूक जो है वो अल्लाह के नूर की अलामत है और अल्लाह के नूर का पहचान है, बशर्ते के दिल में नूरे बसीरत और बसारत हो। अगर ही की मिसाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ जाए तो फिर उससे मुराद क्या है? चिराग से मुराद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कल्ब मुबारक, आपका दिल। ताक से मुराद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सीना मुबारक, आपके कल्बे मुबारक के ऊपर कौन सी चीज़ आई थी? वही की मुनव्वर तालीमात ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कल्बे मुबारक को मुनव्वर कर दिया था और फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस सरापा नूर बन गई थी। आपने कुरान में सुना होगा सिराजम मुनीरा, आप सरापा मुनव्वर हो गए थे कुरान और वही की तालीमात से। और फिर आपने क्या किया था? उतर के हिरा से सुए कौम आया और एक नुस्खाए कीमिया साथ लाया, आपकी ज़ात अक़दस से ये नूर सहाबा इकराम पर पड़ा और वो क्या बन गए? वो रोशनी के मीनार बन गए। सहाबियात पर पड़ा, वो रोशनी की कंदीलें बन गई। क्या हो रहा है? नूरन अला नूर, और रोशनी जो है वो दिए से दिया चलता चला गया था। अगर ही की ज़मीर मोमिन की तरफ एसोसिएट की जाए तो फिर इसका मतलब क्या होगा? इसमें चिराग से मुराद मोमिन का दिल है, ताक से मुराद मोमिन का सीना है। इसमें तेल कौन सा है? कुरान की मुनव्वर आयात, कुरान की पुरनूर अहकामात और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सिराज मुनीरा की हदीस और सुन्नत के नमूनों का तेल जब मोमिन के सीने में पड़ता है, उसको कुरान और हदीस की तालीमात का तेल जब मिलता है तो क्या होता है? वो नूरे बसीरत, नूरे बसारत, नूरे हदायत से मुनव्वर हो जाता है और फिर वो नूर एक से दूसरे तक मुंतकिल करता जाता है। और याद रखिएगा, मोमिन के सीने में नूरे ईमान कब होगा? जब उसका ताल्लुक बिल कुरान, मोमिन के इस चिराग का तेल क्या है? उसका ताल्लुक बिल कुरान, उसका इल्मुल कुरान, उसका इल्मुल हदीस, उसका सुन्नत और हदीस का फहम उसका तेल है। याद रखिएगा, चिराग तभी जलता है जब उसमें तेल हो। चिराग का दिया ज़्यादा अच्छा होता है जब तेल आला हो, उम्दा हो, और फिर जब तेल कम हो जाता है तो
दिया टिमटिमाने लगता है, जब तेल ख़त्म हो जाता है तो दिया बुझ जाता है। ये है वो असूल। मैं और आप चाहती हैं कि हमारा ईमान जलता रहे, हमारा सीना ईमान से मुनव्वर रहे, तो ताल्लुक बिल कुरान और हदीस को और मुस्तकिल मिजाजी से जम जाना है। ताल्लुक बिल कुरान में जितनी इस्तकामत होगी, जितना खलूस होगा, जितनी पुख्तगी होगी और जितनी परसवेरेंस होगी, उतना ईमान का नूर रहेगा। और जैसे ताल्लुक बिल कुरान घटता जाएगा, ईमान का दिया भी टिमटिमाने लगेगा। और अगर ताल्लुक बिल कुरान रमज़ान के बाद बिल्कुल ख़त्म हो गया तो क्या होगा, ईमान का दिया भी कहीं बुझ ना जाए। अल्लाह सुबहाना ताला हमें नूर अता फरमा, नूर हदायत अता फरमा, अपने दीन की तालीमात का फहम अता फरमा, नूर बसीरत और नूर बसारत अता फरमा। अल्लाह अपने नूर की तरफ जिसकी चाहता है रहनुमाई फरमाता है। اللهم اجعل في قلبي نورا وفي سمعي نورا وفي بصري نورا وعن يميني نورا وعن يساري نورا وفوقي نورا وتحتي نورا وإمامي نورا وخلفي نورا वजअल ली नूरा। ये वो दुआए नूर जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब दिल सारे दिन की पौ फटने से पहले, ना सूरज का नूर फैलने से पहले, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी फजर की दो सुन्नतें पढ़ने के बाद अपनी दाई जानिब करवट बदल के थोड़ी देर के लिए आराम फरमाते थे, इस्तराहत फरमाते थे, और उस वक़्त आप दिन के नूर के फैलने से पहले पहले अल्लाह से नूर हदायत जामयियत से मांग लेते थे। इस सुन्नत को अपनी ज़िंदगी में राइज कर लीजिए। वो लोगों को बातें मसालों से बातें समझाता है और वो हर चीज से खूब वाकिफ है। इस नूर की तरफ हिदायत, यानी ये नूर कहां से मिलेगा, ये नूर चाहते हो मांगते हो, ये नूर कहां से मिलेगा? किसी शॉपिंग मॉल से, किसी दुकान से, किसी ओवर द काउंटर टीके की शक्ल में नहीं मिलेगा। कहां से मिलेगा? उन घरों में मिलेगा जिन्हें बुलंद करने का और जिनमें अपने नाम की याद का अल्लाह ने इज्जन दी है। ये अल्लाह का नूर कहां से मिलेगा? मसाजिद से मिलेगा। अल्लाह ने मसाजिद को बनाने का हुक्म दिया है। हदीस में आता ना कि जो इस रूए ज़मीन पर अल्लाह की मस्जिद बनाएगा, अल्लाह वैसा उसके लिए मस्जिद आसमान में जन्नत में घर बनाएगा। ये नूर मसाजिद से मिलेगा, मदारिस से मिलेगा, कुरान की तालीम की नशिस्तों से मिलेगा। क्यों? क्योंकि उनमें ऐसे लोग हैं ना जो सुबह शाम अल्लाह की तस्बीह करते हैं और जिन्हें तिजारत और खरीदो फरोख्त अल्लाह की याद से गाफिल और अकामत नमाज और अदाए ज़कात से गाफिल ही नहीं करती। वो उस दिन से डरते रहते हैं जिसमें दिल उलटने और दीदे पथरा जाने की नौबत आएगी, और वे सब कुछ इसलिए करते हैं ताकि अल्लाह उनके बेहतरीन आमाल की जजा उनको दे और मज़ीद अपने फजल से नवाजे। अल्लाह जिसे चाहता है बेहिसाब देता है। इसके बरक्स जिन्होंने कुफर किया, ये नूर से महरूम है, इनकी मिसाल दी जा रही है। कुफर करने वालों की मिसाल, आमाल की मिसाल ऐसी जैसे दश्ते बेआब में सराब के प्यासा उसे पानी समझे हुए था, मगर जब वहाँ पहुँचा तो कुछ भी नहीं पाया, बल्कि वहाँ उसने अल्लाह को मौजूद पाया जिसने उसका पूरा पूरा हिसाब चुका दिया। अल्लाह को हिसाब चुकाते देर नहीं लगती। अल्लाहुम्मा हासिबना हिसाब यसीरा। एक काफिर की साल और कुफर की हकीकत तमसील से समझाई जा रही है। एक सहरा का मुसाफिर, सहरा में जो मुसाफिर होता है, आपको पता है कि जब सूरज उस रेत के ऊपर चमकता है ना, तो और सराब क्या होता है कि वो चमकती हुई रेत ऐसे लगता है जैसे पानी है। और वो प्यासा मुसाफिर सहरा का भागता हुआ सराब की उम्मीद में, पानी की उम्मीद में, जब वहां पहुंचता है तो देन ही रियलाइजेस कि तो कुछ भी नहीं है, ये तो रेत है। और जब वहां पर पहुंचता है तो उसको आगे और रेत चमकती हुई सराब की शक्ल में नजर आती है, और फिर उसको पता वो बस काफिर की जिंदगी कैसे गुजरती है। फ्रॉम वन सराब टू अदर सराब, दुनिया की जिंदगी की रानाइयां, दुनिया की महबूब चीजें एक काफिर के लिए सराब से सराब तक वो जिंदगी गुजारता है, यहां तक के अपनी मौत के वक्त अल्लाह की मुलाकात तक पहुंच जाता है। या फिर उसकी मिसाल किसकी, काफिर की, कुफर की मिसाल ऐसी है जैसे गहरे समुंदर। ये गहरे समुंदर से मुराद क्या है? काफिर का दिल। गहरे समुंदर से मुराद काफिर का दिल है। वो जो कहा गया ना, दिल दरिया समुंदरों डूंगे कौन दिला दिया जाने हु, ये गहरा समुंदर काफिर का दिल है। उसमें अंधेरा किसका है? लाइलमी और जहालत का। उसके ऊपर मौज किसकी है? जिद की, ढिटाई की। उस पर एक और मौज किसकी है? तकब्बुर और अनानियत और ईगोइज्म की। उसके ऊपर बादल किसके हैं? दुनिया की मोहब्बत के।
हाँ, अल्लाह ने फरमाया तारीकी पर तारीकी, यानी सारे फैक्टर्स जो हैं उसके अंधेरे, उसकी जहालत, उसकी कुफर का जरिया बन रहे हैं, और इतनी तारीकी है कि अगर अपना हाथ भी निकाले ना तो देखने ना पाए, जिससे अल्लाह नूर ना बख्शे उसके लिए कोई नूर नहीं। अल्लाहुम्मा जअल फी कल्बी नूरा। क्या तुम देखते नहीं हो कि अल्लाह की तस्बीह कर रहे हैं वो सब जो आसमानों और ज़मीनों में अल्लाह अपने नूर की अलामतें बता रहे हैं, वो जो परिंदे पर फुलाए हैं, हर एक अपनी नमाज और अपनी तस्बीह का तरीका जानते हैं, और ये सब जो कुछ करते हैं अल्लाह उसे बाखबर है। आसमान और ज़मीन की बादशाही अल्लाह के लिए, सबको उसकी तरफ पलटना है। क्या तुम देखते नहीं हो, अल्लाह बादल को आहिस्ता आहिस्ता चलाता है, फिर उसके टुकड़ों को बाहम जोड़ता है, फिर उसे समेट कर एक कसीफ अबर बनाता है, फिर तुम देखते हो कि उसके खौल से बारिश के कतरे टपकते चले आते हैं, और वो आसमान से उन पहाड़ों की बदौलत जो उसमें बुलंद है ओले बरसाते हैं, फिर जिस पर चाहते हैं उसे नुकसान पहुंचाते हैं और जिसे चाहते हैं उससे बचा लेता है। उसकी बिजली की चमक नगाहों को खीरा कर देती है, रात और दिन का उलट फेर वही कर रहा है। इसमें सबक है आंखों वालों के लिए। अल्लाह ने हर जानदार एक तरह के पानी से पैदा किया, कोई पेट के बल चल रहा है तो कोई दो टांगों पर, कोई चार टांगों पर, और इंसान अपनी ज़िंदगी के मुख्तलिफ मरलों में इन सारी चीज़ों में से पास करता है। वो जो कुछ चाहता है पैदा करता है, वो हर चीज़ पर कातिर। हमने साफ साफ हकीकत बताने वाली आयात नाजिल कर दी, आगे सरात मुस्तकीम की तरफ हिदायत अल्लाह जिसे चाहता है देता है। ये लोग कहते हैं हम ईमान लाए हैं अल्लाह और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और हमने अतात कबूल कर लिया, मगर इसके बाद उनमें से एक गिरोह अतात से मुँह मोड़ जाते हैं। ऐसे लोग हरगिज मोमिन नहीं, यानी अतात मोमिन कौन है, जो कुरान को और इसकी भी मानते हैं। जब उनको बुलाया जाता है कि अल्लाह और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ, ताकि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके आपस के मुकदमों का फैसला करें, तो उनमें से एक फरीक कतरा जाता है। अलबत्ता हक अगर उनकी मवाफिकत में हो तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास बड़े अतात केश बन के आते हैं। क्या इनके दिलों को मुनाफिकत का रोग है, या शक में पड़े हैं, या इनको खौफ है कि अल्लाह और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उन पर जुल्म करेंगे? असल बात यह है कि जालिम तो ये खुद है, यानी उनको क्या डर है कि कुरान के अहकामात पर अमल करेंगे तो उन पर कोई जुल्म ज्यादती हो जाएगी। ईमान लाने वालों का काम तो यह है कि जब वो अल्लाह और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ बुलाए जाए ताकि वो उनके मुकदमे का फैसला करें, तो वो क्या कहते हैं? समेना व अतवाना। यही करना है मुझे आपको सूरह नूर और अहज़ाब के सुनने के बाद। ऐसे ही लोग फला पाते हैं, और कामयाब वही हैं जो अल्लाह और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फरमा बरदारी करें, अल्लाह से डरें और उसकी नाफरमानी से बचें। ये मुनाफिक अल्लाह के नाम से कड़ी कड़ी कस्में खाकर कहते हैं आप हुक्म दें तो हम घरों से निकल खड़े हैं, उनसे कहो कस्में ना खाओ, तुम्हारी अतात का हाल मालूम है, तुम्हारे करतूतों से अल्लाह बेखबर नहीं। कहो अल्लाह के मुती बनो, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ताबे फरमान बनो, लेकिन अगर तुम मुँह फेरते हो तो खूब समझ लो उन पर जिस बार का फर्ज रखा गया उसके जिम्मेदार वो है, और तुम पर जिस बार का जिस पर फर्ज का बार डाला गया उसके जिम्मेदार तुम हो। अगर तुम अतात करोगे तो हदायत पाओगे, वरना उनकी जिम्मेदारी इससे ज्यादा कुछ नहीं कि वो साफ साफ हुक्म पहुंचा दे। अल्लाह ने फरमाया वादा, अल्लाह ने वादा फरमाया तुम में से उन लोगों के साथ जो ईमान लाए हैं नेक अमल करेंगे, कि वो उनको इसी तरह ज़मीन में खलीफा बनाएगा जिस तरह उनसे पहले गुजरे हुए लोगों को बना चुका है, उनके लिए उसके दीन को मजबूत बुनियादों पर कायम कर देगा जिसे अल्लाह ने उनके हक में पसंद किया, और उनकी मौजूदा हालत खौफ को अमन से बदल देगा। बस वो मेरी बंदगी करें, मेरे साथ किसी को शरीक ना करें, ना नफ्स को, ना घराने को, ना बरादरी को जीनतों के हवाले से। जो इसके बाद कुफर करेगा तो वो लोग फासिक हैं। अल्लाह हमें इनमें ना बनाना। नमाज कायम करो, ज़कात दो, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अतात करो, उम्मीद है कि तुम पर रहम किया जाएगा। जो लोग कुफर कर रहे हैं उनके मुतालिक इस गलतफहमी में ना रहो कि वो ज़मीन में अल्लाह को आजिज़ कर देंगे, उनका तो ठिकाना दोज़ख है और वो बहुत बुरा ठिकाना है। अब इसके बाद आयत नंबर 8 में फिर घर के अंदर के इस्तीज़ान का हुक्म। पहले घर के बाहर इस्तीज़ान का हुक्म था, अब घर के अंदर इस्तीज़ान का हुक्म है। दो लोगों को 3 औकात में इजाज़त का अदब और सलीका। ए लोगों जो ईमान लाए हो, लाजिम है कौन तुम्हारे ममलूक, तुम्हारे सर्वेंट्स, तुम्हारे खादिम और तुम्हारे बच्चे, कौन से जो अभी अक्ल की हद को नहीं पहुँचे, यानी नाबालिग बच्चे और सर्वेंट्स, 3 औकात में इजाज़त लेकर तुम्हारे पास आए। सुबह की नमाज से पहले, यानी जब हम रात को सोए होते हैं, दोपहर को जब तुम कपड़े उतारते हो यानी रिलैक्स करने के लिए दोपहर का कैलूला, और इशा की नमाज के बाद यानी रात का रिटायर करना, ये 3 वक्त तुम्हारे पर्दे के हैं। इनके बाद वो बिला इजाज़त तुम पर आए तो कोई गुनाह नहीं और ना तुम पर। इनको तुम्हें एक दूसरे के पास बार बार आना जाना ही होता है।
बच्चे छोटे छोटे अगर आप देखें तो बार बार दो दो मिनट के बाद अम्मी ये क्या हो गया, अम्मी ये चोट लग गई, मतलब बच्चों को लगातार कॉन्टिन्यूसली अम्मा के पास आना जाना होता है। और काम करने वाली मुलाजमाएं भी आपने देखा होगा 10-10 मिनट के बाद बाजी अब ये क्या करना है, बाजी अब वो क्या करना है। तो अल्लाह उनको सिखाने के लिए 3 औकात बता रहे। असल में उस दौर में जैसे मैंने आपको बताया ना कि उस बिल्कुल ही प्रिमिटिव से दौर में ना घरों में दरवाजे थे, ना कोई पर्दे, ना कोई कवाड़, ना कोई चौकटें, कुछ भी नहीं था। तो ये जो हुक्म और एथिक्स बताए गए हैं कि घर के अंदर तुम इस्तिज़ान का हुक्म दो, ये क्या है? ये इसलिए सिखाया गया है कि अजवाज की प्रिवेसी को इंश्योर किया जाए, जो अजवाजी ताल्लुकात और मामलात हैं उसकी बेपर्दगी से बचने के लिए और उनकी प्रिवेसी और पर्दे के एहतमाम के लिए यह तरीका बताया गया है कि ये अजवाजी ताल्लुकात का वक्त पर्दे का वक्त है, इस वक्त उनकी तरबियत कर दो ताकि वो, असल में ये इसलिए किया गया है, 2-3 वजूहात हैं इसकी। एक तो ये कि अजवाज की सहूलत और पर्दे के लिए, और दूसरी बात है कि वो जो छोटे छोटे नाबालिग बच्चे हैं उनको इंश्योर किया जा रहा है कि वो अजवाजी मामलात में से कोई ऐसी चीज़ ना देखें ना सुनें जिसको ना वो समझ सकते हैं, ना कॉम्प्रीहेंड कर सकते हैं, और ना उनका जानना उनके लिए ज़रूरी है, बल्कि उल्टा जान लेने के साथ उनका जहन मुंतशिर होगा और बिगाड़ का मामला होगा। तो इसलिए अल्लाह सुबहाना ताला ने ये तरीक़ाकार और अदब और सलीका उनको सिखा दिया। आज के दौर में अगर हम देखें तो हमारे घरों के जो स्ट्रक्चर्स हैं, सिंपल से सिंपल, छोटे से छोटे मकान के अंदर भी दरवाजे भी हैं, कुंडियां चिटकनियां भी हैं, लॉक्स भी हैं, बोल्ट्स भी हैं, तो अजवाजी मामलात में प्रिवेसी को तो इंश्योर कर लिया जाता है, लेकिन एक्चुअली मैरिटल प्रिवेसी को तो इंश्योर कर लिया जाता है, लेकिन जिस वजह से किया जा रहा था उसको निगेट करने के लिए उसी घर के लाउंज में एक इतनी बड़ी LED लगाकर, उस LED के ऊपर या इंटरनेट फराहम करके उनके आईपैड्स, उनके मोबाइल्स के अंदर उनको वो सारा कुछ उससे बहुत ज्यादा बिगड़ी हुई शक्ल में ऑन अ सिंगल क्लिप वो उनको अवेलेबल कर दिया जाता है। उस सारे के सारे इंटरनेट और उस TV के ऊपर जो एक एक नज़ारा है, उनमें से कोई एक नज़ारा, कोई एक सीन एक दफ़ा देख लेने के साथ उस छोटे से बच्चे की शायद सारी जिंदगी की सोच का धारा बिगड़ जाए। असल में ये चीज़ है जो आज के दौर में हमें इन अहकामात के हवाले से इंश्योर करनी चाहिए और इस चीज़ को सर्टन करना चाहिए कि हमारे बच्चे क्या देखना लें, क्या सुनना लें, क्या जानना लें जो उनके लिए जानना देखना सुनना पसंदीदा नहीं, उस चीज़ को प्रोटेक्ट करना ज़रूरी। और दूसरी चीज़ ये कि एक मुसलमान खातून का जो ड्रेस कोड है उसको भी यहाँ पर समझाया और गाइड किया जा रहा है। आज बहुत ही कई दफ़ा इलीटिश हमारे खाते पीते तबके के अंदर ये रुझान है कि खवातीन और बच्चियाँ ख़ासतौर पर अपनी शादी के बाद अपने वो नाइट क्लोज के अंदर और अपने वो जो बेडरूम काले कपड़े हैं उसके अंदर वो अपने बच्चों के सामने, अपनी मेडों के सामने, अपने बेटों वगैरह के सामने उसी ड्रेस कोड में सारा दिन घूमती फिरती नजर आती हैं। वो ड्रेस कोड जो है वो क्या है? वो एक खास हद के लिए, वो एक खास हदूद के लिए, वो ड्रेस कोड बाकी का दिन बाकी लोगों के सामने पहनने का कोई तस्वुर नहीं है। ये वो शरीयत का हुक्म है जो इस आयत से बयान किया गया। अल्लाह कहता है इसी तरह अल्लाह तुम्हारे अपने इरशादात की तौसी करता है, वो अलीम और हकीम है। और जब तुम्हारे बच्चे अक्ल की हद को, यानी बेटे भी जब तुम्हारे बालिग हो जाते हैं तो उन्हें भी चाहिए कि उसी तरह इजाजत लेकर आया करें जिस तरह उनके बड़े इजाजत लेकर आते हैं। इस तरह अल्लाह अपनी आयात तुम्हारे सामने खोलता है, वो अलीम और हकीम भी। एक मुसलमान घराने के अंदर इस्तिज़ान का तरीका कि जब बच्चे बालिग हो जाते हैं, भाई बालिग है तो वो बहन के पास इजाजत लेकर आएगा, बेटा बालिग है तो वो माँ के पास इजाजत लेकर आएगा, बेटी बालिग है तो उसके पास बाप हल्का सा खंगार देगा या अपने आने की कोई खबर दे देगा। क्योंकि हमने पीछे ही देखा कि एक मुसलमान औरत के लिए घर के अंदर भी क्या है, वलयदरिबना बिखुमुरिहिन्ना अला जुयूबिहिन्ना, उसने अपने सर की ओढ़नी का बंदोबस्त करना है, उसने अपने लिबास के सतर का एहतमाम करना है। तो लिहाजा उस हवाले से ये इजाजत और इस्तिजान का अदब और सलीका सिखाया गया, घर के मर्दों को भी सिखा दिया गया कि अपनी इन महरम औरतों के पास भी जाने से पहले किसी ना किसी तरीके से उनको या तो वाजे तौर पर इजाजत ले लो या किसी तरीके से उनको नोटिफाई कर दो। ये घर में एक नॉर्म होता है जो राइज हो जाता है ताकि घर की खवातीन अपने उस लिबास के सतर को कायम रख सके। हाँ जनाब, फिर आयत 60
सूरह नूर की अब पूरे के पूरे जो माशरे के अंदर बेहयाई के रोकथाम और इंस्तदादे बेहयाई के स्टेप्स देने के बाद अब फाइनली आयत नंबर 60 में कुछ खास खवातीन को खास हालतों में कुछ खास शरायत के साथ पाबंद करके अपनी जीनतों के इजहार की इजाजत दी जा रही। कोई इसको समझना पड़ा जरूरी है। अल्लाह फरमा रहे वल कवायदो मिन निसा, वल कवायदो मिन निसा, ये वो औरतें हैं जो निकाह की उम्मीदवार नहीं है। अगर वो अपनी जीनतों को छुपाने वाली जो उनकी चादर थी ना, वो जो आगे हम कल पढ़ेंगे, वो अगर अपनी चादरें उतार के रख दें तो उन पर कोई गुनाह नहीं, बशर्ते के जीनत की नुमाइश ना करने वाली हों। ताहम अगर वो भी हयादारी बरते ना तो उनके हक में अच्छा है, अल्लाह सब कुछ सुनता और जानता है। समी और अलीम रब ने सूरह नूर का पूरा चार्टर देने के बाद, जीनतों का तरीका समझाने और उसकी हदूद बताने के बाद, अब एक खास कैटेगरी ऑफ लेडीज मुस्लिम खवातीन को एक लचक और छूट दे दी। ये कैटेगरी कौन सी है, इसको समझना और इसके मिस कॉन्सेप्ट से बचना जरूरी है। आज इस आयत में बहुत सी खवातीन को आपने ये कहते हुए सुना होगा कि ये हुक्म जो है वो उन खवातीन के लिए है जिनके हैज अयाम महवारी आने रुक गए हैं, यानी पोस्ट मीनोपॉजल खवातीन। मैं आपको बताऊं, ऐसा हरगिज नहीं है, ये हरगिज ऐसा नहीं है। अल्लाह ने अव्वल तो अल्फाज वो नहीं फरमाए। सूरह तलाक में अगर अल्लाह ने पोस्ट मीनोपॉजल खवातीन का तस्करा किया था तो वाज़े अल्फाज थे, याइसना मिनल महीज, वो औरतें जो हैज से मायूस हो चुकी हैं, उनका नाम लेकर सूरह तलाक में बात की गई है उनकी इद्दत के तस्करे में। अगर यहां पर भी वो औरतें मुराद होती तो यहां पर वो नाम लेकर कैटेगोरिकली बताया जा सकता था। अव्वल ने हैज, अल्लाह सुबहाना ताला ने हैज से मायूस औरतों का नाम नहीं लिया, हालांकि एक जगह लिया गया है, यहां पर अल्फाज ही फर्क है। तो इससे मुराद हरगिज पोस्ट मीनोपॉजल खवातीन नहीं है। और वैसे भी अगर आप देखें तो हैज के रुकने की उम्र तकरीबन लाइक 45 से 55 साल, 45 से 58 साल की उम्र की खवातीन, मुझे बताएं आज के माशरे की इस उम्र की खवातीन क्या ख्याल है, उनके उनके जेबो जीनत और उनके बनाव सिंगार का शौक जाता रहता है, खत्म होता है? मैं तो कहती हूँ पूरे अरूज पे होता है, पूरे अरूज पर होता है। ये 45 से 55 साल की खवातीन, उनको तो बनने का, संवरने का, सजने का पूरा शौक भी होता है, बल्कि पूरा शौक पूरा ही इस वक्त हो रहा होता है। ये सारी की सारी एनजीओ बनाने वाली खवातीन की उम्रें कौन सी होती हैं? यही तो उम्र होती है, यही तो उम्र का हिस्सा है कि हमारे माशरे की औरत को पूरी आजादी मिलती है, बच्चों से फारिग हो गई है, शोहर अब उसका माशी तौर पर मजबूत हो गया, खुद भी इकोनॉमिकली स्ट्रांग हो गई है, हाल ही में तो उसके भी साथ गई है, सास फौत हो गई है, गाड़ी ड्राइवर उसको मिल गई है, माली फुर्सत उसको मिल गई है, शोहर की आजादी हो गई है, बच्चों से वो फारिग हो गई है। वो ये उम्र तो उसके सारे के सारे बनाव सिंघार की उम्र है, ये खुदारा वो उम्र नहीं है जिसका तस्करा किया जा रहा है, और ना ही इसमें कोई उस किस्म का जवाज है। ये कौन सी औरतें हैं? वल कवायदु मिनन निसा, बैठ रहने वालियां औरतों में से, ये वो औरतें हैं जो बैठी रहती हैं, बूढ़ी खवातीन जो ना कहीं आती हैं ना जाती हैं, ना घूमती हैं ना फिरती हैं, ना बाजारों में, ना गलियों में, ना चौराहों में, ना वो पार्लर में जाती हैं, ना बुटीक में जाती हैं, ना डिजाइनरों के शौक है, ना शादी ब्याहों में जाती हैं, ना होटलिंग करती हैं, ना मॉल नया खुला है वहां के चक्कर लगाती हैं, ये बैठ रहने वाली औरतें। मैं आपको बताऊं ये कौन सी औरतें? वो एक जमाने में हुआ करती थी ये बुढ़िया, हुआ करती थी घरों के निजाम में वो बुढ़िया, बस जो बैठी रहती थी। जब सुबह होता था, सुबह होती थी, फजर का वक्त होता था, तो फिर उसके बाद फजर अदा करने के बाद अपने छोटे से पोते या अपनी पोती का हाथ पकड़ के ना उसको सहन में लाया जाता था। आज तो वो पोते पोतियां भी नहीं रहे ना, आज तो वो पोते पोतियां भी नहीं रहे, आधे अमेरिका ले गया, आधा ऑस्ट्रेलिया कनाडा ले गया, और बाकी जो यहां पे बचे वो 2.5 साल की उम्र में पैंपर लगा के हमने बस्ते डाल के हमने स्कूलों में भेज दिए। हाँ, दादी को अलबत्ता हमने वो वॉकर पकड़ा दिया। तो वो बूढ़ी दादी जिसको उसके पोते पोतियां जो है वो पकड़ के सहन के सहन में उस तख्त पोश पे बिठा देते थे और बस वो वहीं बैठी रहती थी। उसकी बहू आके कभी लहसुन कभी प्याज दे जाती, वो बैठी बैठी बनाती रहती थी, ना कहीं आती थी ना जाती थी, वहीं पे वुजू करके वहीं नमाज पढ़ लेती थी और शाम को उसको उठा के अंदर ले जाया जाता था। ये बैठ रहने वाली थी,
ये घूमती फिरती नहीं थी, आती जाती नहीं थी, शॉपिंग नहीं करती थी, होटलिंग डाइनिंग आउटें नहीं करती थी, ये बैठ रहने वाली औरत। मैं आपको बताऊं ये कौन सी खातून है, वो जिसके लिए महावरा कहते हैं ना कि जिसके मुंह में दांत नहीं, जिसके पेट में आंत नहीं, ये वो बुढ़िया फूस है जिसको अल्लाह सुभान व तआला कह रहा है कि ये वो जो बैठ रहने वाली औरत है ना, जिसको कोई निकाह की कोई रगबत, कोई शौक, नथिंग, नो कंसर्न इस मामले के साथ है। अल्लाह ने कहा है ना, अगर ये चादर उतार के रख दे, बूढ़ी है, कमर झुक गई है, आंखों से नजर नहीं आता है, हाथ कमर जो है वो कांपते हैं, राशा उसके हाथों में, वो चलेगी उस चादर को संभालेगी या मुंह के बल ठोकर खा के गिरेगी, इस पर कोई हर्ज नहीं अगर वो चादर उतार के रख दे। और ये भी क्या करे, बशर्ते के ये भी जीनत की निगाह से ना करे। मतलब इस बुढ़िया फूस के अंदर भी अगर अभी जीनत का वो शरारा है ना, तो इसको इजाजत नहीं है। इसके अंदर भी अभी तो मैं जवान हूं वाली वो ख्वाहिश और वो जीनत का शौक अभी इसके अंदर भी है ना, तो फिर शी कैन नॉट अवेल ऑफ दिस परमिशन। बशर्ते के वो भी जीनत की नुमाइश करने वाली ना, और इसको भी कहा गया वैसे वो भी ना अगर हयादारी करे ना, दादी है ना उसकी पोतियां तो देख रही हैं, नानी है ना उसकी नवासियां तो देख रही हैं कि नानी ने उतार दिए, मैं उतार दूं तो क्या है। अल्लाह कह रहे हैं अगर वो भी हयादारी बरते ना तो उसके हक में अच्छा है। ये वो हदूद हैं जो मेरा रब सिखा रहा है। इस खातून को इस उम्र के इस हिस्से में इन जज्बात की कैफियत में इन शर्तों के साथ जीनत के इजहार की इजाजत दी जा रही है, जीनत को खोलने की इजाजत दी जा रही है, जिसके अंदर जीनत व्हाटसोएवर किसी शक्ल की दूर दूर तक है ही नहीं है, और उसको भी मना किया जा रहा है। तो मुझे बता दें फिर आज के इस माशरे में जवान, कंवारी, खूबसूरत, ऊंची लंबी खवातीन और बच्चियां जुल्फें खोल के नी मुरिया लिबास पहन के गलियों में, कूचों में, स्कूलों में, कॉलेजों में, यूनिवर्सिटियों में, कैफेटेरियाज में फिरे, क्या ये शरीयत का रंग है? क्या ये दीन का मजाज है? क्या ये मेरे रब की अहकामात है? और क्या ये कुरान की हदूद है? फिर तकलीफें आती हैं, फिर आफतें आती हैं, फिर हम कहते हैं रहमतें हैं तेरी अगियार के काशानों पे, बर्क गिरती है तो बेचारे मुसलमानों पे। बेचारे मुसलमान भी तो अपने रवैये देखें, अपने अंदाज देखें, ये मुसलमान हैं जिन्हें देख के शर्माएं हनूत? तुम मुसलमान हो? ये अंदाजे मुसलमानी है? अल्लाह हमें समझने और होश के नाखून लेने की तौफीक अता फरमाए। कोई हरज नहीं अगर कोई अंधा या लंगड़ा या मरीज किसी के घर से खा ले, और ना तुम्हारे ऊपर कोई मुजायका है कि तुम अपने घरों से खाओ या अपने बाप दादा के घरों से खाओ या अपनी माओं, अपनी नानियों या अपने भाइयों या अपने बहनों के, अपनी चचाओं, अपनी फूफियों, अपने मामों और अपने खालाओं के घरों से खाओ, या उन घरों से खाओ जिनकी कुंजियां तुम्हारी सुपुर्दगी में है, या अपने दोस्तों के घरों से। इसमें भी कोई हरज नहीं कि तुम लोग मिलके, ये महरम रिश्ते हैं ना, इनकी इजाजत दी जा रही है, तुम मिलके खाओ या अलग अलग। अलबत्ता जब घरों में दाखिल हो तो अपने लोगों को सलाम लिया करो, दुआए खैर अल्लाह की तरफ से मुकर्रर फरमाई हुई बड़ी बाबरकत और पाकीज़ा, इस तरह अल्लाह तुम्हारे सामने आयात बयान करता है, तवक्को है कि तुम समझ से काम लोगे। मोमिन तो असल में वही है जो अल्लाह और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बातों को क्या करें, सिर्फ सुने, सीखे, पढ़े, समझे और सरों को मस्त होके झूमे? नहीं, मुसलमान और मोमिन तो वो हैं जो अल्लाह और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहकामात को दिल से माने, उनको माने और उनकी माने। और जब किसी इज्तिमाई काम के मौके पर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ हों तो उनसे इजाज़त लिए बगैर ना जाएं। जो लोग तुमसे इजाज़त मांगते हैं वही अल्लाह और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मानने वाले हैं। बस जब वो अपने किसी काम में इजाज़त मांगें तो जिससे तुम चाहो इजाज़त दे दिया करो, और ऐसे लोगों के हक में अल्लाह से बख्शिश की दुआ किया करो। अल्लाह गफूर रहीम। मुसलमानों, अपने दरमियान रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बुलाने को आपस में एक दूसरे का सब बुलाना ना समझ बैठो। दो तीन मायने आते हैं। एक तो ये कि जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उस दौर के लोगों को समझाया जा रहा है, बाद वालों को भी, कि जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पुकारते हो तो कैसे, अदब से, मोहब्बत से, अकीदत से और एहतराम से पुकारो। और जैसे तुम आपस में पुकारते हो तो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वैसे नहीं कि जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम लिया जाता है तो क्या पढ़ा जाता है, दुरूद पढ़ना लाजिम। किसी और के लिए यह लाजिम नहीं है। जब नबी मेहरबान सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम होगा तो वो आम लोगों की तरह नहीं है, उनके नाम के बाद दुरूद पढ़ना लाजिम है।
जैसे हदीस में है ना कि बखील तरीन शख्स वो है जो क्या करता है, जिसके सामने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम लिया जा रहा है। बखील ही है ना, अल्लाह ने कान दिए जबाने दिए, इतना बखील है दो लफ्ज नहीं जबान से निकाल सकता, सुस्त भी है बखील भी है। हाँ, बखील है वो शख्स जिसके सामने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम लिया जाता है और वो दुरूद नहीं पढ़ता। और फिर आपने वो जीनों के ऊपर आमीन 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 कहा था, लानत की दुआ जो है वो जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने की थी और आमीन मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किया था, कौन सा वो शख्स थे तीन? आपने फरमाया वो जो रमज़ान के महीने को पाते और उसकी बरकतों और सादतों को महरूम रह जाता है। दूसरा वो जिसके सामने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम लिया जाता है और वो उन पर दरूद नहीं भेजता। और तीसरा जो अपने वालिदैन में से किसी एक को या दोनों को बुढ़ापे की हालत में पाता है और उनकी खिदमत करके जन्नत का मुस्तहिक नहीं हो जाता। एक तो ये मतलब है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम पुकारा जाए तो उन पर दरूद व सलाम भेजो, और दूसरा मतलब क्या है कि जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुम्हें पुकारे तो क्या करो, लबैक लबैक या रसूलल्लाह, रिस्पोंड करो, रिएक्ट करो, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अत्तात करो। जब तुम्हें हदीस का हुक्म आए, हदीस के अहकामात पता चले तो अंधे बहरे होके सुम्म बुकम बन के ना उस पे गिरो, तुम उस पे रिस्पोंड करो। और तीसरी बात ये कि जब तुम्हें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की महफिलों के लिए, दीन की तालीम की महफिल, हदीस की महफिल, इंशाल्लाह बुलाऊंगी मैं आपको मैसेजेस के जरिए, बुखारी शुरू करेंगे इंशाल्लाह हम रमजान के बाद, हम सीरत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी शुरू करेंगे इंशाल्लाह ऑनलाइन इन क्लासेस पे, तो क्या है उनको आम महफिलों की तरह मत समझना। आज हमारे माशरे में ये होता है कि एक कुरान क्लास का, एक हदीस क्लास का एक फ्लायर आता है और उसको तो हम फेंक देते हैं, लेकिन एक कॉन्सर्ट का, एक डिजाइनर की एग्जीबिशन का आता है उसको संभाल के रख लेते हैं, किसी सेल का आता है उसको संभाल के रख लेते हैं। नहीं, उसकी महफिल की दावत को आम महफिलों की दावत की तरह मत समझो। अल्लाह उन लोगों को खूब जानता है जो तुम में से ऐसे हैं कि एक दूसरे से आड़ लेते हुए चुपके से सिटक जाते हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म के खिलाफ वर्जी करने वालों को जानना चाहिए, वो किसी फितने में गिरफ्तार ना हो जाएं या उन पर दर्दनाक अजाब ना आ जाए। सूरह नूर के अहकामात की नाफरमानी करोगे, तुम्हारी बेटियाँ करेंगी, तुम्हारी औलादें या नस्लें करेंगी, तो फिर फिक्र करो किसी ना किसी फितने में ना पड़ जाना। और फितने में तो मेरा सारा माशरा है, स्कूल कॉलेज यूनिवर्सिटियां हॉस्टल सब भरे पड़े हैं फितने से। डरते रहना किसी फितने में गिरफ्तार ना हो जाना या दर्दनाक अजाब ना आ जाए। खबरदार रहो, आसमान और जमीन में जो कुछ है सब अल्लाह का। तुम जिस रविश पर हो, जो तुम पहनते हो, जो तुम ओढ़ते हो, जो तुम देखते हो, जो तुम बोलते हो, तुम जिस रविश पर हो अल्लाह उसको जानता है। जिस रोज लोग उसकी तरफ पलटेंगे वो उन्हें बता देगा, वो बता देगा वो क्या कुछ करके आए, तुम क्या क्या पहन के आए हो, तुम क्या क्या ओढ़ के आए हो, तुम कैसे सज बन के आए हो, वो सब कुछ बता देगा कि वो क्या करके आए हैं। वो हर चीज का इल्म रखता है अल्लाह सुभाना ताला। सूरह नूर के अहकामात हमने सुने, हमारे सीनों को इससे मुनव्वर करते हैं। अल्लाह हमारे घर के दरो दीवार को इन अहकामात से मुनव्वर कर दे, हमारे माशरे के गली कूचों को इन तालीमात से मुनव्वर और हदीस और सुन्नत के इत्र से मुअत्तर कर दे। अल्लाह हया की रिदा ओढ़ने की हव्वा की बेटियों को तौफीक अता फरमा दे। अल्लाह जीनतों के इजहार और दिखावे से हमें बचने वालियाँ बना दे। अल्लाह माशरे में औरत के हुसन के जो फितने हैं अल्लाह उनसे बचने की तौफीक अता फरमा दे। यार हमर राहमीन, अल्लाह किसी मलामत करने वाले की मलामत की फिक्र किए बगैर ये अहकाम जो सुने हैं, पढ़े हैं, सीखे हैं, सिखाए हैं अल्लाह उन पर समेना व अतवाना कहने वालियाँ बना दे। अल्लाह मखदूब कौमों की तरह समेना व असवाइना, हमने सुना लेकिन हम ना फरमानी करेंगे, उससे बचने की तौफीक अता फरमा दे। अल्लाह इन अहकाम पर मरते दम तक साबित कदमी और पुख्तगी अता फरमाना। अल्लाह मरते दम तक हमारे दीन ईमान इस्लाम, हमारी इज्जतों आबरुओं हया की हिफाजत फरमाना। अल्लाह सुभाना ताला हमारी मदद और रहनुमाई फरमा, इस रस्ते पर चलना हम सब के लिए आसान बना दे, हमें बेहतरीन साथी मुआविन मददगार अता फरमा दे, हमारे घर वालों को हमारा मुआविन अता फरमा दे, हमारी जो बेटियां हैं जो दीन के लिबादे ओढ़े हुए हैं अल्लाह उन हव्वा की बेटियों को बेहतरीन दीनदार अजवाज, उनके पर्दे के मुआविन मददगार अजवाज अता फरमा दे। अल्लाह सुभाना ताला जो मांगा है वो भी अता फरमा, जो मांगने से महरूम रहे हमारे हक में अंबिया सवालहीन शहदा की दुआएं कबूल फरमा ले।
रब्बना ला तुज़िग़ क़ुलूबना बादा इज़ हदैतना व हब लना मिन लदुनका रहमा इन्नका अंतल वहाब। सुभानकल्लाहुम्मा व बिहमदिका नशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंता नस्तग़फिरुका व नतूबु अलैक। सुभाना रब्बिका रब्बिल इज़्ज़ति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। आमीन सुम्मा आमीन।